Chatterjee on Wednesday said that people deserve to know the truth about what happened to Netaji Subhash Chandra Bose following the air crash in Taiwan. She also tweeted yesterday that on this day in 2015, our government of Bangla declassified 64 Netaji files in possession of Kolkata Police and West Bengal Police. Meanwhile, the PIB of Government of India had made an announcement on August 18 acknowledging Subhash Chandra Bose's death, on which was welcomed by one of his grandnephews, Ashish Ray. He said that investigations by him between 1987 and 1995 had confirmed the charismatic freedom fighter's death in a plane crash in Taipei on August 18 in 1945. But do we really know, or do we really understand, the mystery behind Netaji's death? Namaskar, I, Ankita Deshkar, welcome you to another interesting interactive session on a topic of national interest, Inside the Subhash Bose Mystery by noted author Anuj Dhar. Manthan is a platform in Nagpur created by young professionals of the city to start a discussion and provide a perspective on topics of national interest. Manthan literally means the churning. The word is taken from Samudra Manthan, from Hindu philosophy, and an episode narrated in Bhagavat Purana, in Mahabharata, and in Vishnu Purana. It explains the origin of Amrit, the nectar of immortality. In the past, Manthan had organized interactive sessions on Idea of Bharat by Dr. Manmohanji Vaidya, Joint General Secretary of RSS, For Your Tomorrow, A Soldier Gives His Today by Anuradha Prabhudesai Ji, Founder President of Laksh Foundation, Internal Security, A Challenge Within by eminent journalist Pushpendra Ji Kulasresht, Truth of Jammu and Kashmir by expert on J&K affairs Shri Sushil Ji Pandit, Reimagining Citizenship by eminent lawyer advocate J. Sai Deepak Ji, and last month we organized a session on Temple Architecture, History and Evolution by columnist Shefali Ji Vaidya. And today we have with us noted author Anuj Dhar. Anuj Ji is a former journalist. He is author of Your Prime Minister is Dead and India's Biggest Cover-Up, which are also available in Marathi, and Conundrum, which he co-authored with Chandrachur Ghosh. Anuj Ji gave research inputs in making of Tashkent Files and upcoming movie Gumnami. India's Biggest Cover-Up inspired Ekta Kapoor's Amazon Prime series Bose, Dead or Alive. We'll see the Gumnami's trailer in a bit. And before that, I welcome Satish Ji Sada, our convener of Manthan, to welcome Anuj Dharji on stage and present to him a memento on behalf of Manthan. So before we begin, I would like all of you to see the trailer of the upcoming movie, Gumnami. This trailer is also available on YouTube in both Bengali and Hindi. So if the people who came right now have missed the trailer, they can go home and watch it on YouTube. And meanwhile, I would request that all of you must have gotten a feedback form. So we request all of you to please fill the feedback form. And also in the end, if you want to volunteer with us, there is a field wherein it is written that you have to fill in your educational details. So it is not the education that we are asking for, but the field which you would be interested to work with us. And now Anuj Ji, the stage is all yours. And we request you to please guide, enlighten us on the topic. Thank you so much. बहुत धन्यवाद आप लोगों का पहली बार मैं बहुत बहुत सालों से इच्छा थी कि नागपुर में आऊं, लोगों ने बुलाने की कोशिश भी की थी, लेकिन अब जाकर के इच्छा पूरी हुई है और आप लोगों के सामने बैठने का मौका मिला और बात करने का.
सारे देश में ही नेताजी को लेके काफी लोगों में इंटरेस्ट है, तो उसमें तो कुछ भूमिका बांधने की जरूरत नहीं है, लेकिन महाराष्ट्र में क्योंकि जो हमारा देश का जो फ्रीडम स्ट्रगल हुआ, आपको पता है कि उसके तीन बड़े बड़े सेंटर थे, बंगाल, महाराष्ट्र और पंजाब, तो वहाँ की एक फील कुछ और आती है। और शायद उसी का नतीजा है कि मेरी किताब भी मराठी में ही, हिंदी में तो क्योंकि मैं दिल्ली का हूँ तो हिंदी में तो हो गई थी, लेकिन मराठी में भी निकली और चल रही अच्छी, और ये एक इंडिकेशन है कि लोगों में इंटरेस्ट लेवल शायद थोड़ा ज़्यादा है देश के दूसरे पार्ट से मुकाबले में। अब सुभाष बोस का जो पूरा प्रकरण है नेताजी की डेथ मिस्ट्री का, आपको एक फिल्म का वो ट्रेलर देखा है, तो एक रूपरेखा तो आपके सामने बन चुकी है। एक जो फर्क आया है पिछले, क्योंकि जो आप लोग जो मेरे सामने ऑडियंस है और ज्यादातर लोग मुझसे छोटे उम्र में, कुछ लोग जो है उम्र बड़े मुझसे नजर आ रहे हैं मुझे, लेकिन जो जो बहुत बड़ा फर्क जो कुछ सालों में आया है पिछले 10-20 सालों में, कि पिछले 10-20 साल में दुनिया जहान भर का रिसर्च मटेरियल अवेलेबल हो गया है जो पहले अवेलेबल नहीं था। तो जैसे कि मान लीजिए अगर आपने 70 के दशक में या उससे पहले, अगर कोई इतना बुजुर्ग यहाँ पे है, तो कई चीज़ें आपने सुनी होंगी कि ये किसी ने फला फला आदमी ने ये बोला, उसने ये बोला। अब फर्क ये आ गया कि उस वक्त उस समय पे अगर वो चीज़ एक कंस्पिरेसी थ्योरी की रेल में थी या एक एलिगेशन के रेल में थी, आज उसको साबित करने के लिए पुख्ता रिकॉर्ड्स है। मतलब कई लोग जो अब स्वर्ग सुधार चुके हैं, अगर वो जिंदा होते तो उनकी हम शामत आ जाती, अब क्योंकि वो है नहीं तो हम लोग कोर्ट में नहीं जा सकते, क्लियर कट उनके खिलाफ में केस है कि आप लोगों ने गड़बड़ करी है, क्योंकि वो है नहीं तो हम कोर्ट में नहीं जा सकते। तो बहुत डॉक्यूमेंट्स, और ये डॉक्यूमेंट्स आपके भारत में अवेलेबल हुए हैं, अमेरिका में हुए हैं, इंग्लैंड में तो हुई, इवन ऑस्ट्रेलिया में और जगह, बहुत जगह डॉक्यूमेंट निकले कि बहुत सा मटेरियल जो पहले पब्लिक को एक्सेसिबल नहीं था, चाहे वो क्लासिफाइड रिकॉर्ड्स थे या बाकी चीज़ थी, वो अब अवेलेबल हो गया। तो उससे हमें हमारी जो पूरी जो हमारी जो अंडरस्टैंडिंग है उस पूरे केस की, वो पहले के मुकाबले में काफ़ी अच्छी हो गई है। इतनी अच्छी हो गई है कि अगर कोई आपसे सवाल पूछे कि सुभाष बोस को क्या हुआ, वो कैसे उनके डेथ के बारे में क्या हुई, तो पहले कन्फ्यूजन थी बहुत सारी, अलग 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 किस्म की थ्योरियाँ थी। जैसे किसी ने फ्लोट, किसी मुझे पता नहीं क्यों एक अमेरिकन जर्नलिस्ट ने थ्योरी फ्लोट कर दी कि सुभाष बोस को अमेरिकन से पकड़ के मार दिया, तो वो सिर का पैर पता नहीं क्यों उसने बोल दिया, मेरे को समझ में नहीं आया कि इतना बड़ा आदमी कैसे बात बोल सकता है, कि कोई उसका पीछे बेसिस नहीं था। तो अब जो सवाल कोई आपको पूछेगा कि नेताजी को आप हुआ क्या, सुभाष बोस कब कैसे मरे, तो जैसे वो आपके एग्जाम्स जो स्कूल में हमारे आते हैं वो पूछते हैं कि आप भारत की राजधानी कौन सी है, तो दिल्ली, मुंबई, कलकत्ता, तो आपको उसमें से एक पर टिक करना पड़ेगा। तो आपके सामने ये तीन ऑप्शन है कि आपके इसके अलावा, इसका मतलब ये है कि इन तीन के अलावा कोई चौथा ऑप्शन आपके पास में अब नहीं है, आपको जो बताना है इस तीन में इस पर टिक करना पड़ेगा। आप पहले को कर सकते हैं, सेकंड पे कर सकते हैं, थर्ड पे कर सकते हैं, लेकिन चौथे पे नहीं हो सकता कोई। और उसमें जो पहला क्लेम है, जो अभी मैडम बता रही थी कि कुछ जो सरकारी वर्जन है जिसको काफ़ी लोग सपोर्ट करते हैं, सुभाष बोस की फैमिली में भी करते हैं, इतिहास का ज़्यादातर क्योंकि वो सरकारी बात को ही बोलते हैं तो सरकार वही उसी की बात को बोलते हैं। तो ये जो पहला वर्जन सुभाष बोस की डेथ का है, जो सरकारी वर्जन है, जिसको हम ज़्यादातर लोग डिस्प्यूट कर रहे हैं आज के ज़माने में, कि सुभाष बोस की डेथ एक प्लेन क्रैश में सेकेंड वर्ल्ड वॉर के एकदम बाद हो गई थी, क्योंकि आपको मालूम है कि सुभाष बोस जो थे सेकेंड वर्ल्ड वॉर में वो एक्सिस ब्लॉक में चले गए थे, तो जापान, जर्मनी और इटली के साथ वो थे, और यहाँ पे आपका एलाइड ब्लॉक था, अमेरिकन, ब्रिटिश, हम भी उन्हीं के साथ ही में थे, हमारा दिल जो था, दिल और आत्मा उनके साथ में थे, अंग्रेजों के साथ में, तो हम लोग लड़ रहे थे उनके खिलाफ में जो एक्सिस ब्लॉक के साथ में। सुभाष बोस ने ये नेशनल इंटरेस्ट में सोचा कि मुझे उनके साथ रहना है ताकि उनकी मदद से हम अंग्रेजों को यहाँ से भगा सकते। तो वहाँ पे ये खबर है कि आपके एक प्लेन क्रैश हुआ था, वो आज के ज़माने में जिसको ताइपाई शहर कहते हैं, ताइवान में, ताइवान की जो राजधानी है, वहाँ पे एक प्लेन क्रैश में सुभाष बोस की डेथ हुई है। तो ये पहला दावा या पहली थ्योरी, और जो ऑफिशियल थ्योरी आप उसको बोल सकते हैं, जिसको सपोर्ट करने वाले दुनिया जहान भर के इतिहासकार और सुभाष बोस की फैमिली के लोग और बाकी सब लोग हैं और ये बोलते हैं। तो ये पहली थ्योरी आपके सामने है। ये उस फिल्म का स्टिल है कि वो नेताजी जल के मर गए थे वहाँ पे, उसका एक उन्होंने जो विजुलाइज उन्होंने किया फिल्म में, तो ये हम देखेंगे बाद में। दूसरी जो थ्योरी, जो मेरा मानना है कि भारत की सबसे बदनाम कंस्पिरेसी थ्योरी है, भगवान करे ये सच ना, गॉड फॉरबिड दिस शुड बी ट्रू, और ये कम से कम दिल्ली शहर में जहाँ मैं रहता हूँ, पत्रकार रह चुका हूँ और लोगों से बातचीत होती है, चाहे मंत्री हों या एक्स मंत्री हों, इंटेलिजेंस के लोग हों, कुछ भी हों, ये तो बहुत खुल्लम खुल्ला बोला जाता है कि साहब वो ये कोई प्लेन क्रैश में नहीं मरे, वो तो रूस में थे, वो तो उनको मार दिया गया टॉर्चर करके, और पंडित जी का हाथ था और स्टालिन ने मरवाया उनको, तो भगवान करे ये सच ना। और ये खुल्लम खुल्ला, चाहे आपके जनरल जी डी बख्शी हो, डॉक्टर सुब्रमण्यम स्वामी हो, वो तो खुल्लम खुल्ला बोलते हैं इसको,
उसके अलावा दुनिया जहान भर के लोग प्राइवेटली बोलते हैं इसको, इवन इंटेलिजेंस के लोग खुला बोलते हैं ये तो इनफैक्ट मुझे लोगों ने बहुत डिस्करेज किया जब मैं 2001 से आज इस पर मैंने इंक्वायरी शुरू करी। मुझे बहुत लोगों ने कहा कि तुम अपना टाइम क्यों, मेरे घर के लोगों ने कहा अपना टाइम क्यों वेस्ट कर रहे हो, सबको पता है कि वो आदमी रूस में था, वहाँ उसको मरवा दिया गया, अब इस कहानी बंद करो, इस कहानी को इतनी आसानी से आपने बोल दिया कि रूस में था मरवा दिया, तो वो है। तो दूसरा ये कि ये इसमें एक और है कि जो भी आपको मैं यहाँ पे कागज दिखाऊंगा, जो भी आपको डॉक्यूमेंट्स दिखाऊंगा या कोई पेपर की क्लिपिंग दिखाऊंगा, ये सारे के सारे स्टैंडर्ड होंगे, ये हिंदुस्तान टाइम्स की क्लिपिंग है, तो ये कोई टैबलेट नहीं होगा मेरे पास में, कोई मैं टैबलेट नहीं पढ़ता हूँ, ये कोई पांजन्य ऑर्गेनाइजर की क्लिपिंग नहीं होगी इसमें, ये सारी की सारी स्टैंडर्ड न्यूज़पेपर्स की और गवर्नमेंट की ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स इंडिया के भारत की वो दिखाएं, तो हम लोग टैबलेट पर नहीं, मतलब जिसको भी अब, तो ये सब मेन स्ट्रीम है, तो ये भगवान करे सच ना हो, ये जो लिखा हुआ है इसमें कि एन इंडियन एम्बेसडर मेट नेताजी इन मॉस्को, कि मरने के बाद सुभाष बोस से भारत का जो एम्बेसडर है उनसे मिला था रूस में राधा कृष्णन, तो भगवान करे सच ना हो, क्योंकि इसमें बहुत लोग लपेटे में आने वाले अगर ये कहानी मैंने कहा सच हो जाती है तो ये वो डिपिक्शन फिल्म है कि उनको टॉर्चर के सीन का। जो तीसरी थ्योरी है जो कुछ सालों से निकल के आई है वो गुमनामी बाबा, और वो सुन के बड़ा अजीब, एक तो वर्ड बड़ा अजीब सा है गुमनामी बाबा, बड़ा ऑफ पुटिंग सा वर्ड है ये, तो ये एक दावा निकला है और ये कोई इसको मानने को तैयार नहीं होगा, तो ये कि साहब ये पर एक कहानी है, ये आपके सामने टेबल पे है कि साहब ये कि सुभाष बोस वो एक गुमनामी बाबा नाम के कोई व्यक्ति थे, कोई होली मैन था और वो फैजाबाद में उनकी डेथ हुई है, तो वो सुभाष चंद्र बोस थे। तो हमको ये तीन ऑप्शन हमारे पास में, चौथा ऑप्शन कोई नहीं है, तो आपको इन तीन में से एक को एडमिट करना पड़ेगा, और मैं आपको क्विकली अपना व्यू बताऊंगा कि मेरा व्यू क्या है और मैं उसके रीजंस क्या हैं वो दिखाऊंगा। ये गुमनामी फिल्म का एक ये स्टिल है। पहली बात आती है कि एविडेंस क्या है, मतलब मेरा जो अप्रोच है, हमारा अप्रोच किस किस बेसिस पे मैं बोलूंगा आपको जो दिखा रहा हूँ, प्रेजेंटेशन कर रहा हूँ स्ट्रिक्टली एविडेंस के बेस पे। मैंने कहा ना कि हम लोग टैबलॉइड वगैरह पे वो हीयर्स पे नहीं चलते, फला फला आदमी, अगर वो फला फला की बात हो तो केस फॉलो हो चुका है, मुझे 50 लोगों ने बोला हुआ ऑफ द रिकॉर्ड गवर्नमेंट के लेवल पे, बट दैट इज नॉट एविडेंस। तो आई विल वट एवर आई शो यू आई साइट टू द एविडेंस कि वट ऑन विच बेसिस आई एम टॉकिंग अबाउट दैट पर्टिकुलर मैटर। तो पहली चीज एविडेंस जो है आइडियली आपका होना चाहिए ये जो लीगली टेनेबल हो, कि अगर कोर्ट कचहरी में भी आप जाना पड़ जाए तो आप वहां भी आपको जज बोले कि हाँ ये लीगली टेनेबल है। तो आइडियल एविडेंस तो वो होता है कि आप कोर्ट में भी जाके उसको लेके जाए तो कोर्ट वाले भी आपकी बात को माने। देखिए थोड़ा सा रहेगा क्योंकि हिस्टोरिकल इशू है, बहुत बड़ी बातें हैं, तो या तो आप अगर वो नहीं होगा तो रिकॉर्ड्स होने चाहिए कंफर्म, गवर्नमेंट के रिकॉर्ड्स होने चाहिए, या फिर ऐसी टेस्टिमनी हो जिसको आप इग्नोर नहीं कर सकते कि ऐसे आदमी ने बोला जिस आदमी को झूठ बोलने का मोटिव नहीं था। तो वो स्ट्रिक्ट पैरामीटर लिया कि क्रेडिबल एविडेंस पे ही काम चलेगा उसके बाद, और बिलीफ का कोई मेरे इस पे इस नहीं, बिलीफ मैं नहीं मानता इस केस के चक्कर में पूरा केस बर्बाद होगा, मैं नहीं मानता जी, आप जो मर्जी कर लो, मैं नहीं मानता। ये पूरा केस इसमें आज की प्रॉब्लम ये हो रही है कि हर एक आदमी अपने मैं नहीं मानता अपने ईगो के बीच में लेके आ रहा है कि मेरा दिल नहीं मानता, मैं तो इसको मानूंगा। अब आपके मानने की बात की है, पहले आप एविडेंस को एसेस कीजिए उसके बाद अपना दिल बनाइए, लेकिन मैंने पहले माइंड मेकअप कर लिया फॉर व्हाटएवर रीजन, उसके बाद में मैं इंक्वायरी कर रहा हूँ तो वो कहानी खराब हो जाएगी। तो ये इस तरह से इस पे हम चलेंगे। जैसे एग्जांपल मैंने आपको जो उसमें दिया है कि किसी जैसे गांधी जी का स्टेटमेंट है, कल मैं वर्धा में था, मैंने वहाँ इसलिए वो उनको स्लाइड दिखाई कि गांधी जी ने बोला कि सुभाष बोस नहीं मरे, तो हम लोग गांधी जी की स्टेटमेंट को इग्नोर नहीं कर सकते। अगर मैं चाहूँ तो आधे घंटे का लेक्चर दूंगा इसके ऊपर, इसमें रिपोर्ट्स इंटेलिजेंस की, लेकिन एग्जांपल है कि जो भी चीज आपके सामने अभी आएगी जो मैं दिखाऊंगा उसके पीछे कुछ ना कुछ क्रेडिबल सोर्स है। ये लीगली एडमिसिबल नहीं है कि गांधी जी ने किसी कोर्ट में गवाही नहीं दी, अब लेकिन खुल के बोला है, पेपर्स में छपा है, इवन न्यूयॉर्क टाइम्स के अंदर खबर छपी थी। तो जो भी चीज दिखाएंगे बात करेंगे एक पैरामीटर है कि या तो वो लीगली टेनेबल होगी, अगर लीगली टेनेबल नहीं है तो उसे क्लियर कट सोर्स और एक क्रेडिबल सोर्स के बेस पे वो इन्फॉर्मेशन आपके सामने मैं रखने जा रहा हूं। तो इस लेवल की जो है, अब जो प्लेन कैश की थ्योरी है वो क्या थ्योरी है, क्या वो क्या बोलती है, क्या उसका रिकॉर्ड है। देखिए ये लाइट्स ऑफ कराते हैं, लोग का ध्यान इसमें रहना चाहिए। तो आपको पता है कि 7 और 9 अगस्त 1945 को जापान पे हिरोशिमा नागासाकी पे अमेरिकन्स ने एटम बम फेंके थे, और वो जो एटम बम फेंके थे उसके एकदम थोड़े दिन के बाद में 15 अगस्त 1945 को जापान ने अनाउंस कर दिया कि वो सरेंडर कर देंगे अलाइड फोर्सेस को। तो 15 अगस्त को जब ये खबर आती है कि वो सरेंडर करने वाले हैं अलाइड, उन्होंने डिसीजन ले लिया कि वो सरेंडर कर देंगे, सुभाष बोस जो लड़ाई लड़ रहे थे उनकी सपोर्ट सिस्टम जो बैकअप था वो सारा का सारा आपका जापान से था,
और उन्होंने फिर कहा कि अब हमारा एक्शन क्या है. तो जैसे नीता जी के बारे में कहते कि वो INA के लीडर थे, सुभाष बोस INA का लीडर नहीं था. सुभाष बोस वॉज दी लीडर ऑफ दी प्रोविजनल गवर्नमेंट ऑफ फ्री इंडिया. उस गवर्नमेंट ऑफ प्रोविजनल गवर्नमेंट ऑफ फ्री इंडिया की मिलिट्री विंग का नाम INA था. उसके अंदर बैंक थे, उसके अंदर डिपार्टमेंट थे, उसमें इंटेलिजेंस का डिपार्टमेंट था, पूरी एक फंक्शनल गवर्नमेंट वहां चल रही थी. उस गवर्नमेंट के बैठ थे, इसलिए आजकल कहते हैं कि हिंदुस्तान के पहले प्रधानमंत्री वो थे. तो उसमें जब वो कहा कि इसको कैसे हम लोग सरेंडर करें, क्या मोडालिटीज होनी चाहिए, पूरी पूरी जब फौज सरेंडर करती है या पूरी गवर्नमेंट सरेंडर करेगी कहां करें, सिंगापुर करें कहीं और करें, तो ये सारी बातें डिस्कशन उन्होंने करनी थी. तो ये कहा जाता है कि जब 15 अगस्त को खबर मिली उनको कि जापान ने बोल दिया कि अब हम सरेंडर कर रहे हैं, लड़ाई नहीं कर सकते, दो हमारी सिटी उड़ चुकी है एटम से, तो तब वहां पे उन्होंने कहा कि वो सिंगापुर के आसपास कहीं थे, उनकी गवर्नमेंट का वो टेम्पररी हेडक्वार्टर था, वहां से फिर वो जहाज में बैठे और वो टोक्यो की तरफ को रवाना हो गए. और उनका एम ये था कि वो डिसाइड करेंगे कि कैसे बात करेंगे लोगों से, जापानी जो टॉप लोग लीडरशिप से, कि हम लोग कैसे सरेंडर करें, आपके साथ करें या अलग से करें, बिकॉज हमारी एक अलग गवर्नमेंट है. तो वो मोडालिटीज का डिस्कशन करने के लिए वो जापान की तरफ को उन्होंने जाना शुरू कर दिया. उस जमाने में जहाज जो थे, आपको पता है कि इतनी लंबी फ्लाइट नहीं लेते, तो तोड़ तोड़ के जाते थे कि 200-250 किलोमीटर चलेंगे उसके बाद करेंगे. तो ये उनका जैसे 17 अगस्त 1947 की सुबह जब वो साइगॉन शहर, आजकल का जो होचीमिन सिटी है वियतनाम में, वहां पे लैंड करने के टाइम की उनकी फोटोग्राफ है. ये आखिरी फोटोग्राफ उनकी मानी जाती है. और अपना उनका जहाज था, उसमें कुछ लोग थे और ये कुछ जापानी थे, कुछ सुभाष बोस के खासम खास लोग थे, प्रीतम सिंह थे, गुलजारा सिंह थे, आबिद हसन, हबीबुर्रहमान और इस तरह की जो उनके उस जमाने में जो और उनका सबसे जो मिलिट्री का जो हाइएस्ट रैंकिंग ऑफिसर था वो थे जनरल जे के भोंसले. और भोंसले 16 को हट गए थे, 17 तक वो नहीं थे, लेकिन 16 तक जनरल भोंसले भी उनके साथ में रहते जो INA के चीफ ऑफ स्टाफ थे. तो ये उनके खासम खास लोग और ये सब, ये तो ये लोग इन्होंने जापान की तरफ को मूव करना शुरू कर दिया. और वहां कहा जाता है कि वहां पे जापान में उनकी जब वो जा रहे थे तो उसका रूट जो है वो ताइवान के थ्रू है. तो ताइवान में बीच में प्लेन क्रैश हुआ, वहां पे उनकी थर्ड डिग्री बर्न से जल करके उनकी डेथ हो गई है. तो ये आपकी प्लेन क्रैश की थ्योरी जो है उनकी, और जापान ने ये रिलीज की और ये वो थी. अब मैं आपको उस डिटेल पे नहीं जाऊंगा क्योंकि मेरी प्रेजेंटेशन नहीं तो वो कहीं और चली जाएगी. उस की थ्योरी का जो जो एविडेंस है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का स्टैंड उस पर क्या है. तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो स्टैंड है वो पंडित नेहरू ने 1962 या 1955-56 में लिख दिया था. और एक बार जो उनके श्री मुख से निकल गया, इसको जो आज के जमाने में हम लोग कहते हैं कट एंड पेस्ट मेथड, उसके बाद दुनिया इधर से उधर हो जाए, लेकिन कट एंड पेस्ट ये उसी को चलाए जा रहे हैं. तो पंडित जी का जो ये जो लेख है यहाँ पे, यही आज की गवर्नमेंट का भी स्टैंड है. मोदी गवर्नमेंट का भी स्टैंड यही है, क्योंकि मैंने कहा ना जिस चीज को आजकल आज के जमाने में हम कट एंड पेस्ट कहते हैं, ये उसके गुरु हैं ये कट एंड पेस्ट करने वाले. तो पंडित जी ने ये उसमें लिख दिया. जब इनसे पूछा गया 1962 में कि सुभाष बोस के मरने का क्या प्रूफ है आप लोग के पास में कि उसकी डेथ प्लेन क्रैश में हुई, तो उन्होंने पहली बात एडमिट करी कि कोई डायरेक्ट और प्रिसाइज प्रूफ नहीं है. तो ये वो एडमिट कर रहे हैं डायरेक्टली प्रधानमंत्री भारत के, जो खुद एक उनको वकालत की बहुत उनको उन्होंने पढ़ी थी, कि कोई डायरेक्ट एविडेंस उनके मरने का प्रिसाइज और नहीं है, लेकिन देर इज सर्कमस्टेंशियल एविडेंस एट ए टाइम कि कुछ लोगों ने कहा था हमने वो, क्योंकि ये पूरी कहानी उनके मरने की थी वो बेसिकली वर्बल, कुछ आई विटनेस अकाउंट ने बोली थी, उसका कोई अदरवाइज कोई एविडेंस बाय वे ऑफ पोस्टमार्टम रिपोर्ट या फिजिकल डेड बॉडी की मिली नहीं. डेड बॉडी की फोटोग्राफ दिखाऊंगा आपको मैं, तो उसका सिर्फ एक ही एविडेंस था, वो एविडेंस था कि उनकी जो कुछ वर्बल लोगों ने बोला कि ये प्लेन क्रैश हुआ उसमें डेथ हुई है. तो पंडित जी लिखते हैं जो गवर्नमेंट का व्यू है कि इसमें कोई डायरेक्ट एविडेंस नहीं है लेकिन सर्कमस्टेंशियल एविडेंस है. और एक और रीजन है कि वाई वी शुड बिलीव दिस इज ट्रू, कि अगर वो जिंदा है तो बाहर क्यों नहीं आते. तो इसके बेसिस पे भारत सरकार ने ये कंक्लूड कर लिया कि सुभाष बोस की डेथ प्लेन क्रैश में जैसा बोला जाता है उसमें हो गई थी. और जैसे कि ये अब ये ना कि सारी जो कहानी है, मैंने कहा कि ये अपनी आई विटनेस अकाउंट पे बेस्ड है, इसमें कोई डायरेक्ट प्रूफ नहीं है, कोई फॉरेंसिक प्रूफ नहीं है, बॉडी का पोस्टमार्टम नहीं हुआ था, डेड बॉडी की फोटोग्राफ नहीं लेके एक ली गई वो आपको दिखाऊंगा, और वहीं उनकी बॉडी को क्रिमेट कर दिया गया ताइवान में, उसके बाद में उनकी एशेस को लेकर के उन्होंने जापान भेज दिया, और जापान में वहां पे कोई रनकोजी टेम्पल नाम की जगह थी टोक्यो के पास में, उसमें वहां पे अस्थियों को रखा था, अभी भी वहां पर पड़ी हुई हैं. तो इस तरह से, और ये कि उसके बाद, लेकिन एक प्रॉब्लम है कि उसके बाद में जब ये खबर यहाँ मिली है, और तो पहले दिन से ही उनको डाउट हो गया अंग्रेजों को, भारतीयों को कोई फर्क नहीं पड़ा, वो तो रोना पीटना शुरू कर दिया था लोगों ने. तो उनको ये बेसिकली अमेरिकन और ब्रिटिश ने डाउट स्टार्ट किया कि ये कुछ गड़बड़ है, कि क्योंकि अगर सुभाष बोस 18 अगस्त 1945 को नहीं मरते तो शायद 4-5-6 दिन बाद ये इनके अंग्रेजों के हाथ में चढ़ जाते वो.
तो गलत मरने का टाइम बड़ा गलत था कि आप जिस दुश्मन को ढूंढ रहे हैं और जैसे ही वो आपके हाथ आने वाला खबर आती है साहब वो तो मर गया, तो उसमें बहुत से मल्टीपल पॉइंट थे कि वो खबर उन्होंने बहुत लेट अनाउंस करी और उसमें तो एनी हो, तो उन्होंने इंक्वायरी यहाँ पे एक के बाद उस पर हुई है, अमेरिकन हुई है, ब्रिटिश हुई है, और उसमें से जो मेन इंक्वायरी जो हुई थी जिसको लोग साइट नहीं करते हैं अभी, वो इंट्रोडक्शन में किसी आशीष रे का जिक्र आया था, वो नेताजी के परिवार का, वो आदमी के बारे में इतना ही है कि उसके खानदान नहीं प्रेस में स्टेटमेंट देकर बोला कि कांग्रेस पार्टी का एजेंट है वो, उसके बारे में ये बात है कि उसके खानदान नहीं प्रेस स्टेटमेंट देकर के ये स्टेटमेंट इशू करिए है तो हमारा रिश्तेदार लेकिन कांग्रेस पार्टी का एजेंट है, तो वो क्या कर रहा है आधी कहानी को छुपा छुपा करके जो खुद को सूट करती है वो बता रहा है। सुभाष बोस की डेथ पे जो बेसिक इंक्वायरी हुई थी वो दिल्ली में, यहाँ उसका हेडक्वार्टर था अंग्रेजों का उस जमाने में, जो अपना मिलिट्री हेडक्वार्टर्स, वहां पे एक कंबाइंड सेक्शन बनाया गया था आपके मिलिट्री हेडक्वार्टर्स में, उसके अंदर उन्होंने इंटेलिजेंस ब्यूरो के और बाकी लोगों को लिया गया जिनकी एक्सपर्टीज थी, डोमेन एक्सपर्ट थे वो, सुभाष बोस में एक्सपर्ट थे वो, इंटरोगेशन में एक्सपर्ट थे वो, सिंगल्स के एक्सपर्ट थे, इन्होंने वो टीम जो बनाई है कंबाइंड सेक्शन, वो कंबाइंड सेक्शन जाकर के उसने इंटरोगेशन करनी शुरू करी लोगों की, उसने इंक्वायरी करी और उनकी रिकवरी में बहुत से डाउट सामने आए, मैं आपको उसमें से दो चार दिखाऊंगा कि वो उन्होंने कहा कि ये खबर ठीक नहीं है। इनफैक्ट उन्होंने ये सिग्नल पिकअप करने शुरू कर दिए कि जो ये थ्योरी दी जा रही है कि सुभाष बोस टोक्यो की तरफ को जा रहे थे सरेंडर की बात करने, उसमें तो ये निकल के आ रहा है कि वो आदमी रूस की तरफ को जा रहा था शेल्टर लेने के लिए, तो ये कहानी में कुछ गड़बड़ है, जापानीज जो है झूठ बोल रहे हैं, तो ये सारी बातें रिपोर्ट्स में, लेकिन मैं आपको उसकी रिपोर्ट दिखाऊंगा जो आखिरी वाली, जैसे ये फॉर एग्जांपल ये उनकी डेड बॉडी की फोटोग्राफ है, अब इसे क्या साबित होता है कि इसके मतलब कपड़े के नीचे कौन है, तो इसे तो आप कोई एस्टैब्लिश नहीं कर सकते, जैसे कि मैंने कहा कोई पोस्टमार्टम नहीं, कोई डेड बॉडी की फोटोग्राफ नहीं, कुछ भी अवेलेबल नहीं है। उसी दौरान में पहले आपको मैंने पंडित जी का दिखाया था, और जब ब्रिटिश जो इंक्वायरी इन्होंने करी है यहाँ पे, जिसका मैंने कहा कि जो कंबाइंड सेक्शन जो उसका इंचार्ज था, उसका डब्ल्यू बैकराइट उसका हेड था, उसमें फिलिप फिनी थे, उसमें राय बहादुर बख्शी बद्रीनाथ, तो ये बड़े बड़े उस जमाने के अफसर अंग्रेजों के आईबी के और जिनको बड़ी एक्सपर्टीज थी इन काम में, उन्होंने जब उनको कंक्लूजन उन्होंने ड्रॉ करना शुरू की ये कहानी झूठ है, तो उन्होंने अमेरिकन से कंफर्म किया कि देखो वो जो ताइवान नाम की जगह है ताइपे जहां प्लेन क्रश हुआ है वहां पे आप लोगों ने कब्जा किया। इनफैक्ट जो पहली इंक्वायरी सुभाष बोस की डेथ में वो अमेरिकन आर्मी ने स्टार्ट की थी, वो जो मेन विटनेस, क्योंकि पूरी कहानी इसेंशियली आई विटनेस पे बेस्ड थी, उन आई विटनेस में से जो स्पेशल आई विटनेस था उसका नाम था हबीब रहमान, जो सुभाष बोस का एडीसी था, तो इन लोगों ने ही हबीब रहमान को अरेस्ट किया, उसकी इंटरोगेशन की, उसके बाद उसको हैंडओवर किया ब्रिटिश को, तो इन्होंने उनसे पूछा कि आपके पास में जरा आप लोगों ने तो इंक्वायरी की होगी तो प्रॉपर एविडेंस होंगे तो आप बताइए आपका असेसमेंट क्या है, तो ये आपका जवाब है 20 जून 1946 का वॉर डिपार्टमेंट, इसको आजकल पेंटागन कहते हैं, उस जमाने में वॉर डिपार्टमेंट था, तो ये पेंटागन का स्टूडेंट है 20 जून 1946, इसका मतलब मरने के ऑलमोस्ट 8-10 महीने बाद, आप खुद इमेजिन कर सकते हैं कि माधव सिंधिया के मरने के 8 महीने बाद अगर ऐसा डॉक्यूमेंट निकल गया तो क्या देश में होगा, और ये लिख के बोल रहे हैं यहाँ पे, और सर्च ऑफ द फाइल्स इन द इंटेलिजेंस डिवीजन रिवील्स दैट देयर इज नो डायरेक्ट एविडेंस ऑफ सुभाष चंद्र बोस वाज किल्ड इन अ प्लेन क्रैश डिस्पाइट द पब्लिक स्टेटमेंट ऑफ द जापानीज टू दैट इफेक्ट, सो दैट मींस जो पंडित जी भी एडमिट कर रहे हैं, गवर्नमेंट कर रहे हैं कि डायरेक्ट एविडेंस उसके मरने का नहीं है, जो आजकल जो थाते हैं पीट पीट करके लोग बोल रहे हैं लंदन अमेरिका से बैठ करके जो उनकी कांग्रेस के जो एजेंट हैं अकॉर्डिंग टू देयर ओन फैमिली मेंबर्स, ये कहानी गलत है, सबने ये बोला कि मरने का कभी भी डायरेक्ट एविडेंस नहीं था, इट वाज ओनली बेस्ड ऑन आई विटनेस अकाउंट, और उस आई विटनेस अकाउंट के अंदर बहुत सी प्रॉब्लम्स एक के बाद निकलने शुरू हो गई। अब ये है फाइनल रिपोर्ट जो कंबाइंड सेक्शन जो मैंने आपको बताया उसकी जो अवेलेबल है, और भी रिपोर्ट होंगे लेकिन ये आखिरी रिपोर्ट अवेलेबल है डीक्लासिफाइड। दिस इज वेरी नाइस रिपोर्ट, क्योंकि इस रिपोर्ट को मैंने एक फॉर्मर डायरेक्टर आईबी को दिखाया था, उसने मुझे बहुत अच्छा लेक्चर दिया उसके बाद में, तो उन्होंने एक बात मुझे बताई कि रिसर्च जो हिस्टोरिकल रिसर्च या एकेडमिक रिसर्च हो गई या इंटेलिजेंस के लोग जो काम करते हैं और जर्नलिस्ट हैं उसमें एक चीज कॉमन है कि अगर आपको 3 इंडिपेंडेंट सोर्सेज अलग अलग जिनका आपस में लिंकेजेस ना हो अगर वो कन्वर्ज कर जाए एक पॉइंट पे कि एक आपका कोई भाई बैठा है नागपुर में, दूसरा बैठा है आपका युगांडा में, तीसरा बैठा है आपका पाकिस्तान में, और तीनों का आपस में कोई लिंक नहीं है, अगर वो तीनों एक ही बात बोल रहे हैं तो आपको वो 100% कंफर्मेशन है। इनफैक्ट अगर पूरी आप कहानी पढ़ेंगे जो बिन लादेन को अमेरिकन ने अटैक किया पाकिस्तान में, अगर आप उस ढर्रे पे चलेंगे कि साहब एविडेंस क्या है, कोई एविडेंस नहीं था लेकिन इनपुट्स मिल रहे थे यहां वहां से कि वहां कोई बैठा है, पतला सा आदमी है, रातों घूमता है। इनफैक्ट ओबामा ने ये बात बोली है कहीं पर किसी जगह पे कि फॉर ऑल आई नो देयर इज सम शेख सिटिंग देयर विद हिज वाइफ, दे डिड नॉट नो अंटिल द लास्ट मिनट कि हु वाज सिटिंग देयर। तो लेकिन सारे ऑपरेशंस आपके सिक्योरिटी के इंटेलिजेंस की ऐसी ऐसी लीड्स पे ही होते हैं, आपको वो एक माइंड लगाना पड़ता है, हर चीज को आप कोर्ट कचहरी में साबित नहीं कर सकते। तो इस तरह से इसलिए मैंने कहा कि अगर 3 इंडिपेंडेंट सोर्सेज जिनका आपस में कोई लिंक नहीं है अगर वो एक बात को बोल रहे हैं, इट इज 100% ट्रू,
ओनली थिंग लीगली आप उसको एस्टैब्लिश नहीं कर सकते. दूसरा तो ये इन्होंने क्या किया कि इन्होंने मल्टीपल सोर्सेज से, यहाँ पे ये जो रिपोर्ट है कंबाइंड सेक्शन की, इन्होंने मल्टीपल सोर्सेज से निकाल निकाल के उन्होंने सारों ने कन्वर्ज किया, और ये आपके सामने उसका मैं जिस दिखा रहा हूँ कि क्या वो कंबाइंड सेक्शन की रिपोर्ट बोल रही है. पहली बात ये बोल रहे हैं, इट सीम्स क्लियर दैट बोस एंड स्टाफ वर्क ट्राइंग टू मेक ए गेटअवे टू रशिया, कि सुभाष बोस और उसके जो लोग थे रशिया जाने की, और ये इसका मतलब ये है कि जापान ने वो झूठ बोला कि वो टोक्यो आने की कोशिश कर रहे थे. और ये बहुत अपने आप में बड़ी खतरनाक चीज़ है कि भारत सरकार अभी तक इस बात को एडमिट करने को तैयार नहीं है. इनफैक्ट आपके वो शिवराज जी पाटिल जी जो जिनके मैं होमटाउन में था परसों, उसने इस बात पर बहुत डिबेट की है पार्लियामेंट में. मुझे समझ में नहीं आया कि आदमी होम मिनिस्टर था, इसको आईबी रिपोर्ट करती, आईबी की 50 रिपोर्टें पड़ी हैं कि सुभाष चंद्र बोस रूस में जाने की प्लानिंग कर रहा था बहुत टाइम से. तो आप इस बात को एडमिट ही नहीं करना चाहते, क्योंकि जहां आपने एडमिट करा तब आप फंसोगे आप लोग इस केस में. तो ये बहुत सिग्निफिकेंट है. ये साफ बोल रहे हैं कि उसकी रूस में जाने की, भागने की पूरी प्लानिंग थी. क्योंकि बहुत से लोगों ने ये थ्योरियां फ्लोट करी है, कंस्पिरेसी थ्योरियां, कि साहब ये तो नेताजी के कोई, मतलब कोई बंगाली लोग हैं जो पंडित जी को पसंद नहीं करते और पंडित जी को बदनाम करने के लिए थ्योरियां फ्लोट कर रहे हैं कि वो तो रूस में थे. नहीं, वो तो बहुत बात की बात है, सब रिपोर्ट अवेलेबल है 1945 की, सब वो रूस में जाने की बात कर रहे हैं. ये एग्जाम्पल है. फिर ये यहां लिख रहे हैं कि वो जो सो कॉल्ड विटनेस है, आई विटनेस अकाउंट, उसके बारे में लिख रहे हैं कि हबीबुर रहमान, प्रीतम सिंह, गुलजारा सिंह एंड हसन हैव ऑल बीन एग्जामिन्ड एंड अपीयर टू हैव लाइड, कि वो झूठ बोला. जैसे फॉर एग्जांपल इनमें से प्रीतम सिंह की डेथ 2010 में हुई है, वो जो छाती ठोक के बोला कि नेताजी रूस में क्या कोई प्लेन क्रैश में डेथ नहीं हुई, ही वाज अलाइव, ही डाइड इन 2010, बाकी की अलग अलग कहानी है. तो ये हुआ. उसके बाद उन्होंने बहुत से, उन्होंने और भी डायमेंशनली, जो आखिरी इस पूरी रिपोर्ट का जो आखिरी पन्ना है बहुत इंटरेस्टिंग है, वो इसमें इन्होंने रशियन सोर्स से कोट कर कि रशिया के हाईएस्ट लेवल के जो डिप्लोमेटिक जो सोर्सेस हैं वो भी ये कह रहे हैं कि आदमी जिंदा हमारे पास है. फॉर एग्जांपल यहाँ ये बोल रहे हैं कि इन्फॉर्म बाय द रशियन एम्बेसडर इन काबुल दैट देयर मेनी कांग्रेस रिफ्यूजीज इन मॉस्को एंड बोस वाज इंक्लूडेड इन देयर नंबर, देयर इज लिटिल रीजन फॉर सच पर्संस टू ब्रिंग ब्रोस इनटू फैब्रिकेटेड स्टोरीज. ऑब्वियसली कोई भी आदमी जो एम्बेसडर के रैंक का है वो बाजार गॉसिप पे नहीं इंडल्ज करेगा. नीचे लिख रहे हैं बाद में, मॉड ऑफ द रशियन वाइस काउंसिल जनरल डिस्क्लोज्ड इन मार्च that Bose was in Russia, where he was secretly organizing a group of Russians and Indians to work on the same lines as the INA for the freedom of India. और ये 8/4/46 का ये document है. Can you imagine? Even ये लोग mention कर रहे हैं freedom of India, और ये जबकि intelligence का record है जमाने का. तो इस तरह से, तो इस तरह की मैं, I can show you 100 documents. इवन जेके भोसले की रिपोर्ट अवेलेबल है, क्या उसने बोला, इंट्रोडक्शन बोला उसने. लेकिन इस वेरी क्लियर कि the intelligence agencies who inquired into the whole issue, उन लोगों ने वो, दे वर नॉट क्लियर, इनफैक्ट दे बिलीव दैट दिस मैन डिड नॉट डाई, उसके लिए मल्टीपल एविडेंस है, बट दिस इज वन. अब लेकिन हम उसको कहानी को वहाँ छोड़ दो, जो बात हुई वो बहुत पुरानी बात. अब हम आते हैं हमारे टाइम में क्या हुआ, हम लोग जिसकी हुआ आप और हम लोग डिस्कस कर रहे हैं इसको आगे. इस पूरे केस में जो नया डायमेंशन आया है, जो ये केस पूरा खुलना शुरू हुआ, उसकी कहानी जाती है 97 तक. 97 में हमारे देश में आपको पता है कि आज़ादी के 50 साल पूरे होने थे, और सुभाष बोस के 100 उनकी बर्थ है, वैसे वो 1897 को उनका बर्थ है. तो उसमें वो इन दोनों को लेकर के सरकारों में बहुत से लोगों ने बोलना शुरू करा कि आप कुछ कीजिए, करना चाहिए. तब वहाँ पे एक डिमांड उठती है कि किसी ने बोला कि नेताजी की अस्थियाँ पड़ी हैं जापान में, आप लोग उनकी अस्थियों को लेकर नहीं आते, बड़ा अपमान हो रहा है उनका, वो जो प्लेन क्रैश हुआ था. पहले आप ये असर्टन करें कि ये हड्डी किसकी, उसके बाद लेकर आए, आप किसी और के हमारे मच्छे पे. हुआ ये कहता कि उस जमाने के जो रक्षा मंत्री थे मुलायम सिंह यादव जी, वो शायद आउट ऑफ हिज इग्नोरेंस और व्हाटएवर ही सेड कि मैं लेकर आऊंगा हड्डियां, तो इसलिए वो आप पीआईएल डाल दी. और जब ये कोर्ट केस में गया तो वहां के उस समय चीफ जस्टिस थे कलकत्ता हाईकोर्ट के पवन शंकर मिश्रा जी, अब नहीं है, मैं उनसे मिला भी था बाद में, बट मैं कोर्ट ऑर्डर कोर्ट करूंगा, उन्होंने जो मुझे बोला उसको मैं छोड़ देता हूं. तो पवन शंकर मिश्रा जी ने बोला कि मैंने सरकार के वकील से, उस जमाने में देवी गौड़ा की गवर्नमेंट थी. एक चीज और है जो मैं आपको पहले बता दूं कि जब जब इस देश में एक नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट आई है, चाहे वो देवी गौड़ा की हो, चाहे वीपी सिंह की हो, चाहे मोरारजी भाई की हो, चाहे मोदी की हो, जब जब इस देश में एक नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट आई है या इवन नॉन फैमिली गवर्नमेंट आई है, आप सुभाष बोस के केस में कुछ इंप्रूवमेंट पाते हैं. सबसे बढ़िया, हाँ ये पूरा इसके अंदर जो पूरा जो धमाल हुआ है इस पूरे केस में, दैट इज बिकॉज ऑफ अ स्टेटमेंट मेड ऑन इन पार्लियामेंट बाय मुरारजी देसाई. तो इसमें जब जब इस देश में एक नॉन कांग्रेस गवर्नमेंट आती है, सुभाष बोस वाला केस आगे पड़ता है, चाहे वो देवी गौड़ा हो, चाहे वीपी सिंह हो.
वो कांग्रेस पार्टी पावर में आती है वो केस बैक टू स्क्वायर वन पे आ जाता है। तो उसमें फिर बाबा शंकर मिश्रा जी बोले कि हमने गवर्नमेंट के वकील को पूछा कि आपका गवर्नमेंट का स्टैंड क्या, ये आपको मैं कोर्ट के ऑर्डर से कोर्ट कर रहा हूं, मैंने कहा कोई थ्योरी मेरे नहीं आपको यहाँ पे, थोड़ा समय लगेगा लेकिन आपको पूरी जनरल बात बताऊंगा। तो उसमें ये निकल के आया कि उन्होंने सरकारी वकील ने ऑन रिकॉर्ड पे कहा कि वो क्लेम करते हैं प्लेन क्रैश में मरे थे, लेकिन प्लेन क्रैश की बहुत पूरी कहानी के अंदर बहुत से लूप होल्स हैं, बहुत से कंट्राडिक्टरी वर्जन हैं, क्योंकि उसमें प्रॉब्लम बहुत सारी थी। जैसे फॉर एग्जाम्पल जो रहमान था वो आज कुछ बोल रहा, परसों कुछ बोल रहा, तरसों कुछ और बोल रहा, उसके हर जगह एवरी टाइम ही ओपन हिज माउथ देयर वाज सम प्रॉब्लम, कि जो आज बोल रहे हैं वो कल कुछ और बोलेंगे। इसका मतलब आप जो बात रिकॉल कर रहे हैं वो आपकी मेमोरी के नहीं है, वो मेड अप है। और इनफैक्ट उसने बहुत से लोगों को प्राइवेटली, जिसको जर्नलिज्म में कहते हैं ऑफ द रिकॉर्ड, उसने बहुत लोगों को ऑफ द रिकॉर्ड बोला कि मेरे को जो हुक्म हुआ है मैं वो कर रहा हूं, मैं उनकी जान बचाने के लिए झूठ बोल रहा हूं। लेकिन फॉर्मली वो ये बोलता था कि प्रियंकेश में डेथ होगी, लेकिन एवरी टाइम ही ओपन हिज माउथ। तो सारी रिपोर्ट्स में ये डिटेल्स हैं कि इंटेलिजेंस की आदमी सच नहीं बोल रहा। तो ये तो जब बाबा शंकर मिश्रा जी ने फिर ये जब उनसे पूछा सरकार से, सरकार ने कहा कि ये तो क्लियर नहीं है और कंफ्यूजन है उसमें, तो रेखा जी आप खुद ही बोल रहे हैं कि इसमें लूप होल्स हैं, एविडेंस क्लियर नहीं है, तो डू एन इंक्वायरी अबाउट दिस केस। तो उन्होंने 1998 में एक ऑर्डर कलकत्ता हाईकोर्ट में, बाबा शंकर मिश्रा जी की जो हेडिंग जो बेंच थी चीफ जस्टिस की, उसने ये ऑर्डर दिया कि आप इस पे एक इंक्वायरी कमीशन बनाएं। वो ऑर्डर हुआ और उसके बाद में दिल्ली में मीटिंग हुई। बाय चांस जब तक ये ऑर्डर आता है तो अटल जी की गवर्नमेंट बन जाती है यहाँ पे, क्योंकि केस पहले लग चुका था। ऑर्डर के आते आते अटल जी की गवर्नमेंट थी और दिल्ली में मीटिंग हुई, उसमें आपके अडवाणी जी थे, बिकॉज ये पूरा मुद्दा सुभाष बोस का इंटरनल सिक्योरिटी में आता है, होम मिनिस्ट्री का, तो वो नोडल मिनिस्ट्री मानी जाती है इस केस में। तो अडवाणी जी थे मीटिंग में, आपके उस जमाने के होम सेक्रेटरी थे और सोली सराफ जी, सब लोग। तो उन्होंने डिसीजन लिया कि ये जो है इस पर इंक्वायरी होनी चाहिए और एक कमीशन ऑफ इंक्वायरी बनानी चाहिए। और पहले मेरे ख्याल से नाम था जस्टिस थॉमस का, जस्टिस थॉमस थे वो उनका, कि वो बनेंगे हेडिंग करेंगे, लेकिन बाद में शायद थॉमस अवेलेबल नहीं थे। तो जस्टिस मनोज कुमार मुखर्जी, एक फॉर्मर सुप्रीम कोर्ट जज, उनको बोला गया कि आप इसकी इंक्वायरी की हेडिंग करें। और 1999 में एक जस्टिस मनोज कुमार मुखर्जी कमीशन बनाया गया। इसलिए आपको ये डिटेल दे रहा हूँ कि बहुत से लोग, खासकर मेरे पत्रकार बंधु, ये लिख देते हैं क्लेम में कि बीजेपी ने कमीशन बनाया था। कमीशन बीजेपी ने नहीं बनाया था, कमीशन हाई कोर्ट के ऑर्डर पर बना था। हाँ, ये फर्क जरूर है कि अगर कांग्रेस की गवर्नमेंट होती तो बनने नहीं देती वो लोग, क्योंकि केस पहले हो चुका है सर। हाँ, तो इतना उनको पॉइंट आप देंगे, 50% 100 में से 50 हम मिलते हैं कि उन्होंने कमीशन बना दिया। अगर कांग्रेस के लोग होते तो कभी कमीशन नहीं बनता इस देश में। तो ये जब ये कमीशन 99 बना है तो जस्टिस मुखर्जी ने पूरी इंक्वायरी करी 4-5 साल तक, और उन्होंने ये जो उसका, जस्टिस मुखर्जी साहब पढ़े, तो उन्होंने ये एक उसका उन्होंने कंक्लूजन निकाला दैट मैन मे लाई बट सर्कमस्टेंसेस डू नॉट, आदमी झूठ बोलता है लेकिन परिस्थितियां झूठ नहीं बोलती है। और उन्होंने अपनी रिपोर्ट में वो सब डिटेल डाला कि ये सारी कहानी सुभाष बोस की डेथ की और प्लेन क्रैश की, वो सुभाष बोस और उसके जापानीज फ्रेंड्स ने नकली स्टोरी को प्लांट किया गया था। किसी और आदमी की डेड बॉडी को सुभाष बोस की बॉडी बना करके जलाया गया, तभी उसकी फोटोग्राफ नहीं ली गई, और वो आदमी बेसिकली रूस जाने की प्लानिंग कर रहा था और वो वहां से भाग गया। लेकिन वो रूस में पहुंचा नहीं पहुंचा ये मैं नहीं बोल सकता, क्योंकि वो रशियन के जो इंटेलिजेंस के रिकॉर्ड हैं वो मुझे एक्सेस नहीं, मुझे नहीं कराए गए। तो लेकिन ये कहानी उसने बोल दी कि ये पूरी कहानी प्लेन कशी कहानी, ये प्लांटेड स्टोरी थी, और सुभाष बोस नहीं मरा 45 में और वो आगे निकल गए थे। तो उन्होंने जो कंस्पिरेसी थ्योरी जिसको बोला जाता था उसको पहली बार एक कमीशन ऑफ इंक्वायरी, वो भी एक सुप्रीम कोर्ट के जज, और बड़ा ऑनेस्ट आदमी है, बड़ा कोई उसका पॉलिटिकल लिंकेजेस नहीं है, अगर आप निकालने पे आओगे तो शायद कांग्रेस से निकल आएगा कि उनके छोटे भाई की मिसेज जो है वो किसी मंत्री की लड़की थी, बाकी कोई लिंक नहीं है। और ऑनेस्ट आदमी, अगर आप में से कोई वकालत में हो दिल्ली सुप्रीम कोर्ट में, पूछ ले कि मनोज मुखर्जी जब जज थे तो कैसे जज थे। तो उसने रिपोर्ट दी टू द पॉइंट, कुछ ज्यादा ही टू द पॉइंट थे, तो उन्होंने एक रिपोर्ट फटाफट छोटी सी बना करके बोल दी कि साहब प्लेन क्रैश की थ्योरी प्रूव नहीं हो रही। इसी के कोर्स में बहुत सी बातें हुई हैं एक के बाद एक, जैसे ये मतलब ये हर एक स्लाइड अपने आप में एक सब्जेक्ट मैटर है। वो ये था कि पता नहीं क्या चक्कर है, खैर वो तो हमें समझ आ रहा क्या चक्कर क्या था, कि 1947 के बाद से भारत सरकार को ताइवान के नाम से एलर्जी है कि इंक्वायरी हम करेंगे, मतलब मर्डर हुआ नागपुर में इंक्वायरी होगी रांची के अंदर, कि ताइवान में इंक्वायरी नहीं करनी। तो पहले भी कमेटी कमीशन बनाए थे पब्लिक प्रेशर में, तो वहां इंक्वायरी उन्होंने करने से मना कर दिया। यहां भी कमाल की बात है कि यही इस बार भी जब ये कमीशन बनाया तो ये लोग उसको ताइवान जान से मना कर रहे थे कि वहां मत जाना भैया, वहां इंक्वायरी करने की जरूरत नहीं है। तो उस तो फिर मैं थोड़ा एक्टिव था मैं जर्नलिज्म में, तो अलग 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 बहाने मारते हैं लोग, बड़े बहुत चालू किस्म के लोग हैं दिल्ली में। वो कहते हैं हमारे डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप नहीं है इनके साथ में, ताइवान गवर्नमेंट को रिकॉग्नाइज नहीं करते, ये वो पुराना चाइना है। मैंने कहा भैया क्या तुम किसको पागल बना रहे हो, तुम्हारे मिलिट्री इंटेलिजेंस
रिलेशनशिप है, उनके बैंक यहाँ पे है, सब कुछ काम धाम होता है, क्या बेकार की बातें कर रहे हो, सेकंड वर्ल्ड वॉर का पुराना केस है, इसमें कौन सा डिप्लोमेटिक काम आपको करना है, एनी हो। तो बेसिकली वो चाहते नहीं थे कि इंक्वायरी वहां हो, तो मेरा कुछ मैंने अप्रोच किया और मैंने उनकी गवर्नमेंट के उनके प्रेसिडेंट को चिट्ठी लिखी भारत के बिहाफ पे कि मैं यहाँ के लोगों को बहुत इस इशू को लेकर बहुत प्रॉब्लम्स हैं, अगर आप कुछ इन्फॉर्मेशन दे देंगे। तो उनके राष्ट्रपति महोदय ने शुभियांग उनका नाम था, चीशु मैं उनका नाम भूल गया, बहुत 2002 की बात है, तो उन्होंने उनके जमाने के इन्फॉर्मेशन मिनिस्टर और उनके जो ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर जो रिलेवेंट मिनिस्ट्री थी उसको फॉरवर्ड किया, उन्होंने मुझे ईमेल में आंसर कर दिया कि भैया यहाँ पे तो पूरे महीने में प्लेन क्रैश, कोई क्रैश नहीं हुआ, और वो तो कोई अमेरिकन प्लेन क्रैश हुआ था, उसमें POWs मरे थे, तो ये कन्फर्म नहीं है मरने का। वो फिर मैंने कमीशन को फॉरवर्ड कर दिया, फिर उन्होंने कन्फर्म किया और ये कहानी निकल गई कि जो ताइवान गवर्नमेंट है उसने तो कम से कम मना कर दी कि भैया प्लेन क्रैश वहाँ हुआ नहीं, तो ये इनका तो अगर कोई और देश होता तो इसी में मोबाइल मचा था, लेकिन हमारा कुछ हिसाब कला उल्टा है। उसके बाद में जस्टिस मुखर्जी ने मतलब जैसे कि आपको मैंने बोला कि उन्होंने अपनी रिपोर्ट में ये डिमॉन्स्ट्रेट किया है, और उसके अलावा और भी बहुत डॉक्यूमेंट्स हैं, ब्रिटिश रिकॉर्ड्स हैं, भारत सरकार के रिकॉर्ड्स हैं, उसमें देखिए ये साफ लग रहा है कि ये जो हड्डियां जो बोली जाती हैं ये उसकी फोटोग्राफ्स है, जो सुभाष बोस की सोकल हड्डियां, कि ये हड्डी सुभाष बोस की नहीं है, ये अस्थियां हैं, ये जो जापान में रंगोजी टेम्पल में रखी हैं, ये एक जापानी सोल्जर इचुरो ओकोरो की हड्डियां हैं, उसकी बॉडी को नेताजी की बॉडी बना के फूका गया था, तभी उसको शक्ल नहीं दिखाई उन्होंने, कवर करके फटाफट फूक दिया और बोलते सुभाष बोस मार गए। तो ये जब ये हड्डियों को उन्होंने खोल के फोटो ली, और एक और इसमें टेक्निकल पॉइंट है कि ये हड्डियां जापान के पास में नहीं है, वो हमारी कस्टडी में, हमारा एम्बेसी इस चार्ज में है, 5152 में हमने उसका चार्ज ले लिया था, और प्रीस्ट को हम कुछ पैसा देते हैं, तो फिजिकल पोजिशन उन लोगों के पास में है, लेकिन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इज फुली इन चार्ज ऑफ दिस पर्टिकुलर रिमेन्स ऑफ नेताजी विच आर नाउ इन जापान। उससे सवाल पैदा होता है कि बहुत से लोग बड़े अकलमंद हो जाते हैं कि सब डीएनएस की करवाते हैं, बेकार की इंक्वायरियां कर रहे हैं, हमें भी पता है, हमें थोड़ा बहुत हमको भी पता है साइंस की डीएनए क्या होती है। तो ये जो डीएनए टेस्टिंग की जो बात हुई, तो जस्टिस मुखर्जी ने कोशिश की इसका डीएनए टेस्ट करवाया जाए, तो उन्होंने बॉडी के रिमेन्स को लेकर के उन्होंने ये जो थे इनकी फोटोग्राफ्स ली, कलर कुछ कारण थे, वो उनको दिखाना नहीं चाहते थे ये, जब जस्टिस मुखर्जी खुद गए जापान में मंदिर में गए रंगोजी टेम्पल में, तो कुछ अड़चन आ रही थी, पता नहीं कि वो जानबूझ के की थी मुझे पता नहीं, लेकिन वो देख नहीं पाए फिजिकली। एनी हाउ उन्होंने कहा कि इसकी हाई रेजोल्यूशन फोटोग्राफ ली जाए, तो हमारे विदेश मंत्रालय ने फोटोग्राफ ली, उनको भेजी, ये फोटो वहीं से मैं आपको दिखा रहा हूँ उनकी हड्डियों की, और उन्होंने फिर इन हड्डियों को दुनिया के और भारत के बहुत से डीएनए एक्सपर्ट्स को दिखाया कि क्या इससे, क्योंकि आपको पता है कि हड्डी जलने के बाद में डीएनए का मिलना मुश्किल होता है, आप में से बहुत लोग होंगे जिसे डीएनए की नॉलेज है, मैं तो एक ले पर्सन आपको सब बता सकता हूँ कि मैंने क्या सुना एक्सपर्ट से। तो वो उन्होंने बोला कि हड्डियां जो हैं ये, तो उन्होंने काफी एक्सपर्ट्स को पूछा, तो सबने ये बात बोली कि ये हड्डियां जो है, हमारे लालजी सिंह का नाम सुनोगे, हैदराबाद में CDFD के थे, अब तो नहीं रहे, अमेरिकन था एक, एक, एक अंग्रेज था, एक जापानियों को पूछा एक्सपर्ट्स को डीएनए, सबने ये बात बोली कि इन हड्डियों से डीएनए निकलने के चांसेस नहीं है। और तो ये करते करते जो अमेरिकन जज था उसने कहा कि देखो इसमें, उसने भी ये बात बोली, टेरी मिल्टन उनका नाम था, कि चांस तो नहीं है लेकिन मैं कोशिश कर सकता हूँ कि हड्डियों पे एक हम मिथोकॉन्ड्रियल डीएनए टेस्ट कर दें। तो मिथोकॉन्ड्रियल इज समथिंग विच इज देयर इन योर मदर, मदर से वो सिस्टर में ट्रेवल करता है, तो इसका मतलब अगर नेताजी की बहन की तरफ से कोई मिल जाए तो सैंपल अवेलेबल थे, कि वो माँ से बेटी में वहां से ट्रेवल करता है, तो वो जरा अच्छा पकड़ में आता है, तो वहां नेताजी की बड़ी बहन का लड़की और उनका बच्चे का खून का सैंपल उनको मिल गया था कमीशन को। तो उसने कहा कि मैं मिथोकॉन्ड्रियल डीएनए टेस्ट करने को तैयार हूँ, उम्मीद मुझे नहीं है कि कुछ होगा, लेकिन मैं रेडी हूँ टेस्ट करने के लिए, पहले आप इन हड्डियों का एंथ्रोपोलॉजिकल इवैल्यूएशन करके उसकी रिपोर्ट मेरे को दें। एंथ्रोपोलॉजिकल इवैल्यूएशन क्या होता है? एंथ्रोपोलॉजिकल टेस्ट आप करोगे तो आपको मालूम चलेगा ये हड्डी आदमी की है कि जानवर की है। ये हड्डी 100% आदमी की है, ये बेसिकली क्या है कि आपके और फोटोग्राफी है, आपके स्कल का हिस्सा है ये टूटा हुआ, और ये जाबोन आपको नजर आएगा, ये जाबोन नजर आ रही है इसमें, तो ये फिर आपको एंथ्रोपोलॉजिकल टेस्ट से मालूम चल जाएगा कि आदमी है कि औरत है, ये एशियन है कि इंडियन है, इसकी उम्र कितनी थी, हाइट कितनी थी। एक्चुअली आपको डीएनए टेस्ट करने की जरूरत नहीं है, आपको एंथ्रोपोलॉजी का टेस्ट है, ये सारा सुपड़ा साफ हो जाएगा कि हड्डी किसकी है, इचुरो ओकोरो की, सुभाष बोस की है। तो जिस दिन अब सवाल ये, अब कोई आपसे सवाल पूछे कि नेताजी की हड्डियों का डीएनए टेस्ट क्यों नहीं होता, उसका आंसर है कि भारत सरकार नहीं चाहती है। जिस दिन मुखर्जी कमीशन ने ये बात गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को बोली है, विदेश मंत्रालय को, इन लोगों को सांप सूंघ गया। तो सवाल है कि नेताजी की हड्डियों का टेस्ट क्यों नहीं होता, भारत सरकार नहीं चाहती। मेरे ऐसे लोगों को ये बदनाम मत करो कि हम लोग फेवर में, हम पूरे फेवर में बताऊंगा आपको और डीएनए टेस्ट के बारे में आगे। मेरी सिर्फ एक कंडीशन है, मैं बहुत साल से कह रहा हूं टेस्ट होगा,
तो अमेरिका के लैब में होगा, यूरोप में होगा, कोई देसी लैब में टेस्ट नहीं करवाना भैया ना। और अमेरिका के अंदर भी कोई देसी आदमी मुझे वहां नहीं चाहिए। कितने कांग्रेसियों के बच्चे वहां बैठे हैं अमेरिका में, मुझे उसका बहुत डर लगता है। बिल्कुल कोई डीएनए वीएनए नहीं है, कोई साइंस नहीं है। मैं दिखाऊंगा ये चोर बाजारी करते हैं लोग टेस्टों के नाम पे। टेस्ट कराओ फॉरेन के लैब में, टेस्ट कराओ, देसी लैब नहीं चाहिए हमारे को। ये इनकी हरकत दिखाता हूं। आपके मोदी जी की गवर्नमेंट जो बनी है अपने, जो मैं बताऊंगा फाइल कैसे बाहर निकल के आई, क्योंकि मीडिया में इतना समय नहीं होता, इतना स्पेस नहीं होता कि 250 वोट में क्या समझाएं आपको, हम भी नहीं बता पाते। वो टेलीविजन की डिबेट्स आती है ना, उसमें आधे घंटे का प्रोग्राम में क्या बताऊंगा जी। यहाँ तो आधे घंटे में आदमी को मूड में आने में लगता टाइम, फिर उसके बाद में फिर आपकी अंदर की कहानी निकलती, इतना जल्दी नहीं बोल सकते। सरकार ने कुछ 304 फाइलें पब्लिक करी है, 304 के आसपास, और उसमें से कम 50-60-70 फाइलें ऐसी जिनके टाइटल पे लिखा हुआ है कि नीता जी की अस्थियां रशिया में, जापान में रंगोजी टेम्पल में। और उसमें आपके जेएन दीक्षित से लेकर के डॉक्टर मनमोहन सिंह लेकर दुनिया जहान भर के, मेरे ख्याल से अपने हमारे जो विदेश मंत्री इनका भी कहीं सिग्नेचर है, ये भी एक जमाने में, क्योंकि सब लोग जापान में सब कर चुके, फर्स्ट सेक्रेटरी, सेकंड सेक्रेटरी, तो इवन आते हैं हमारे जयशंकर साहब के भी बहुत इसमें नेताजी के नाम पे बहुत डॉक्यूमेंट्स है। तो उसमें यह है कि उन्होंने कम से कम फाइलों का नाम ही लिखा कि नेताजी की अस्थियां जापान में, और सब जगह वो ये लिख रहे हैं कि नेताजी की अस्थियां तो जापान में पड़ी हैं, हम उनको ला सकते नहीं, क्योंकि कुछ लोग खासकर बंगाल में कुछ लोग हैं वो चाहते नहीं, वो एक्सेप्ट नहीं करते, उनकी फैमिली में कुछ लोग एक्सेप्ट नहीं करते, इसलिए हम ला नहीं पाए, लेकिन अस्थियां नेताजी की हैं। तो ये गवर्नमेंट का रवैया आपको सरकारी फाइलों से नजर आएगा, विदेश मंत्रालय का खासकर। इन लोगों को जब ये बोला जाता है 2003 में कि आप डीएनए टेस्ट करवाओ, तो ये सरकार की फाइल में लिखा मिलता है। तो ये बोल रहे हैं स्लाइट चेंज इन द रिजल्ट मे क्रिएट ह्यू एंड क्राई, If the result is in positive, then the entire issue will be resolved. और ठीक है, अगर result positive होता है तो आपका issue solve हो जाएगा. In case the result comes out in negative, as to the DNA result does not tally with the biological samples connected with relatives, one can imagine the reaction of the nation. कि बेटा अगर proof नहीं हुआ तो मारे जाएंगे सारे. This is the government stand. चोर की दाढ़ी में तिनका. तुम तो छाती ठोक के बोल रहे थे ना, मट्टी उसी की है. कराओ टेस्ट. तो इनको यहां सांप सूंघ गया, ये डर के मारे ये टेस्ट नहीं करवा रहे। तो ये कहानी है कि क्यों मोदी गवर्नमेंट और क्यों गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हड्डियां का टेस्ट करने के राजी नहीं है। उन्हें पता है बेटा अगर ये प्रूव हो गया तो सारे के सारे जिन जिन के सिग्नेचर वहां पे फाइलों में लगे कि साहब वो सब लपेटे में आएंगे सारे के सारे, जितने जिंदा बैठे हैं अभी आज, जो मर गए वो तो बच गए लेकिन जिंदा को हम लपेटे में लेंगे फिर। ये इतनी मतलब कितनी घटिया किस्म की हरकत ये लोग कर रहे हैं उसका मैं आपको एग्जाम्पल का बहुत सारे, लेकिन आपको मैं एक एग्जाम्पल स्पेसिफिक देता हूँ, क्योंकि आप लोगों ने वो भमरी देवी मर्डर केस का नाम सुना होगा। भमरी देवी मर्डर केस को जो क्रैक किया गया था उसका प्रॉब्लम ये थी कि भमरी देवी की डेड बॉडी अवेलेबल नहीं थी। जब तक आप डेड बॉडी फर्निश नहीं करेंगे आप ये नहीं साबित कर सकते कि वो पर्सन मर गया। तो बॉडी मिली नहीं, अब उसने जो जिसने मारा था उसने मार मुड़ के बॉडी को गाड़ दिया किसी जंगल के अंदर। तो ये सीबीआई ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि हमने केस कैसे क्रैक किया था। उन्होंने जाकर के वो बड़ी रिसर्च करी करके और जाके जंगल में जाकर के उन्होंने वो स्पॉट ढूंढा और वहां से उन्होंने हड्डी निकाल करके वो हड्डियां निकाली और निकाल करके अमेरिकन एफबीआई लैब में उन्होंने भेजा और अमेरिकन एफबीआई लैब से रिपोर्ट आई कि हड्डियां डीएनए जो है उसका भमरी देवी का, इसलिए ये केस क्रैक हुआ है। ये पूरे जो पूरा प्रकरण था इन्वेस्टिगेशन करना, हड्डियों को ढूंढना, खोदना, अमेरिकन लैब में भेजना, इस पूरे पूरे के पूरे जो टाइम फ्रेम था उसमें कभी किसी ने ये नहीं बोला कि छोड़ो यार, वो एक बंगला में कहते हैं कि हबो, मेरे हैं बंगाली दोस्त बैठे क्या बोलते हैं कि हबो कि हबे क्या होगा, छोड़ो कल की बात पुरानी, अब तो नई बातें, क्या करना है इन्वेस्टिगेशन, क्यों पैसा खर्च करते हो देश का, जो गया तो गया, आगे की बात सोचो, पीछे की, अरे यार ऐसे करेंगे सारे केस ही खत्म हो जाएंगे, सारा कोर्ट कचहरी इसमें चलता है। तो वो जो बहाने आप मारते हो, जब नेताजी ये जो मुखर्जी कमीशन बना था 1999 में बना, तो शर्म आ रही है कि नेताजी के होम स्टेट में बंगाल में वहां के जो एडिटोरियल्स हैं उसमें उन्होंने उसका मजाक उड़ाया था कि ये पैसा वेस्ट कर रहे हैं पब्लिक का, तुम्हें बड़ी चिंता है तुम्हारे को पैसे की वहां पे, जब बाबा रामदेव ने कहा था ब्लैक मनी तो कोई सामने नहीं आया बोलने के लिए, लेकिन वहां उनको बड़ी चिंता, भाई बड़ा पैसा खर्च हो रहा है, ये तो बेकार की चीजें हैं, आप क्या पढ़े हैं पुरानी चीजों में, ये क्या मतलब आपको, वो टेस्ट हुआ निकल गया केस, ऐसे सारे केस क्रैक होते, पैसे की बात क्या, अरे अरबों खरबों रुपये खर्च होते हैं कोर्ट कचहरी में छोटे छोटे केसेस के ऊपर, तब आपको नजर नहीं आता कि पैसे खर्च हो रहे हैं, आप उस आदमी के लिए बोल रहे हैं, वो कौन आदमी आपको मालूम है उसका क्या बैकग्राउंड है। फिर कमाल की बात है, कि आप ही के सपूत यहाँ पे ये बैठा है जो लातूर में होम मिनिस्टर जमाने में थे अपने शिवराज सिंह पाटिल, आप विश्वास कर सकते हैं कि हाई कोर्ट के ऑर्डर पे एक कमीशन ऑफ इंक्वायरी बैठता है, कमीशन ऑफ इंक्वायरी के चेयरमैन है एक फॉर्मर सुप्रीम कोर्ट के जज, वो इंक्वायरी करते हैं किसकी, सुभाष चंद्र बोस की मरने पे, इंक्वायरी की जो रिपोर्ट आती है
उसको ये एक लाइन में रिजेक्ट कर देते हैं, ये एक्शन टेकन रिपोर्ट है जो पार्लियामेंट में पेश की गई थी, कोई रीजन असाइन नहीं किया। दिस इज व्हाट दे हैव रिड्यूस्ड सुभाष बोस टू, ये उस आदमी की इनके हिसाब से इंपॉर्टेंस है। कोई एरा गेरा नथु खेरा पे इंक्वायरी हो जाए और ऐसे गवर्नमेंट रिजेक्ट कर दे तो आग लगा देंगे देश में लोग उठा करके। और किस आदमी की बात कर रहे हैं आपको मालूम, वो मेरा सब्जेक्ट मैटर अभी नहीं, आज बोलने का टाइम नहीं है उसका। पिछले 10-12 साल में दुनिया जहान भर का डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल हो गया है, एविडेंस अवेलेबल हो गया, वो दिखाने के लिए आपके देश में जो अंग्रेज जो राज कर रहे थे, जो ब्रिटिश राज सस्टेन किया था यहां पर भी और यहां के अलावा फॉरेन कंट्री में, वो करने वाले अंग्रेज नहीं थे, वो हिंदुस्तानी थे। वो जो आप बदनाम करते हो ना कि डायर साहब ने गोली मारी थी, डायर ने गोली नहीं मारी थी, डायर ने हुक्म दिया था गोली मारो, मारने वाले हिंदुस्तानी थे। और हम लोगों ने पेंशन नहीं है उनको इंडिपेंडेंस के बाद में, आपको पता है पेंशन मिलती थी उन लोगों को जो वेटरन थे आपके, जो गुलगीवाला बाग में गोली मारने वाले, ये जो आपको रख करके मारा करते थे ना पुलिस स्टेशन में, जो टॉर्चर करते थे, वो सारे के सारे इंडिपेंडेंस के बाद होम सेक्रेटरी, फॉरेन सेक्रेटरी, ये सारे साहब और उनके बच्चे वहां बैठे हैं गवर्नमेंट की पोजीशंस पे, जिन लोगों को खड़े करके गोली मारनी चाहिए थी 47 में। पहला काम ये होना चाहिए था कि फाइल बनाओ कौन कौन सा आदमी जिसने ब्रिटिश राज से कोलैबोरेट किया है और खड़क गोली मारो के लाल किले के अंदर। दुनिया में हर जगह ऐसी होता है, किसी को उन्होंने हाथ लगा। अंग्रेज का राज चल रहा था इस देश में हमारे ही लोगों के द्वारा, वही लोग मारा करते थे इंडियंस को, पैसा दो पैसे के बदले मां को मार देगा गोली देकर के, उसे पैसे से मतलब है। तो ये आर्मी खासकर जो मिलिट्री थी वो सुभाष बोस की वजह से जो भी उसने काम किया उस आर्मी में, मिलिट्री में रिवोल्ट की पोजिशन आ गई। तो अंग्रेज जो यहां से छोड़ के गए थे वो इस डर से गए थे कि जिस आर्मी की वजह से वो देश पे राज कर रहे हैं वो आर्मी उनके खिलाफ हो गई बिकॉज ऑफ नेता थी। उसके फेवर में 50 एविडेंस है। ये जो पूरी कहानी है ना वो अहिंसा से, देखो अहिंसा से मैं दिल्ली का हूं, किसी किरायेदार को निकाल के दिखा दो, अंग्रेज तो बहुत दूर की चीज है। It is a myth which has been floated to suit the British and Congress leaders. उनका भी मन चमकता, कितने अच्छे लोग थे कि प्यार से कहा चले गए साहब, उन्होंने मूर्तियां लगा दी लंदन में, फिर वहां अमेरिका में लगा दी मूर्तियां, उसके बाद में ये साहब लोगों के बच्चे वहीं पढ़ते हैं, उनका साथ ही जब जो तुमको हो पसंद वही बात करेंगे। जब हमारे बच्चों ने अमेरिका में सेटल होना है तो जो अमेरिका में चलेगा वही हमें चलाएंगे, बुरा नहीं है अमेरिका में, अच्छी बात, मेरे भी दोस्त मैं भी जा रहा हूं अगले महीने वहां पे, तो ऐसा कोई टेंशन नहीं है, लेकिन अपना देश मत भैया छोड़ो ना। अब इसके भी बहुत एविडेंस है, कुछ लोग यकीन नहीं कर रहे होंगे, मैं आपको, मैंने कहा मेरी प्रेजेंटेशन उस पर नहीं है कि कौन आजाद किया। एक चीज है, किसी माइकल आर में हिम्मत होता खड़ा के मेरे खिलाफ बोल के दिखा, क्योंकि बाबा साहब का शहर है। बाबा साहब अम्बेडकर ने 1955 अपने जाने से पहले 56 में बीबीसी को इंटरव्यू दिया, बीबीसी को, कोई टैबलेट नहीं है, बीबीसी को अंग्रेजी में दिया, तो भाषा की प्रॉब्लम नहीं है, आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट नहीं है, पूरा आपको बाइट सुनाऊंगा 2 मिनट का, तो वो अपने आप आपको बताएंगे। और कह रहे हैं कि ये कमाल की बात है, किसी को उम्मीद नहीं थी 1947 में कि क्लेमेंट एटली इंग्लैंड का प्राइम मिनिस्टर भारत को आजाद कर देगा। कांग्रेस पार्टी के रेजोल्यूशन है कि अंग्रेजों का व्यू चेंज नहीं हुआ है भारत की इंडिपेंडेंस के बारे में, 1945 के अक्टूबर तक के कांग्रेस पार्टी के रेजोल्यूशन है। 2 महीने में क्या चमत्कार हो गया, वो रेड फोर्ट ट्रायल चालू हुए थे, उसके बाद में मुंबई में ये म्यूटिनी हुई है, उसके बाद ये लोग गए हैं, तो सडनली जो चेंज आया। तो बाबा साहब की बात में सुनाता हूं कि क्यों वो गए थे यहां से, क्यों क्लेमेंट एटली ने कहा। तो मैंने कहा ना एविडेंस बहुत सा है, लेकिन ये सुनने की भी तो सुनी जा, ये उनका बीबीसी का इंटरव्यू है, उसमें बताएंगे कि कैसे अंग्रेजों ने भारत को छोड़ा। एग्रीड, आई डू नॉट नो हाउ सडनली मिस्टर एटली एग्रीड दिस इज टू गिव इंडिपेंडेंस, दैट्स अ मैटर सीक्रेट व्हिच मिस्टर एटली वन डे आई थिंक विल डिस्क्लोज इन हिज ऑटोबायोग्राफी हाउ ही केम do that, you see, but nobody ever expected. It is such a sudden change of front. Nobody ever expected. It seems to me, from the analysis that I make about it, there are 2 things which I think led, you see, to the Labour Party to take this decision. One is the National Army that was raised by Subhash Chandra Bose. The British had been ruling this country in the firm belief that whatever may happen, you see, in this country, whatever the politician may do, you see, they will never be able, you see, to change the loyalty of the soldier. That was the one prop on which they were carrying on their administration. Now that thing was completely dashed to pieces, you see, when they found that even the soldier was being seduced, you see, and to form a party or a battalion
blow off the British. Humming sound नहीं आ रही चीज़. Then I think the British came to the conclusion. हर अब जो बात ठीक हो दोगे कौन? If they were to rule India, the only basis on which they could rule was the maintenance of the British army. Going back to the year 1857, when the Indian soldier rebelled against the East India Company, and they found that it would never be possible for the British to supply India with enough European troops. तो ये वो बताया उन्होंने, थोड़ा साउंड का प्रॉब्लम था कि वो आर्मी के उसके वजह से वो लोग गए. ये तो इनकी सपोर्ट के अंदर बहुत से डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल हैं, पर वो रिसर्च करने का फायदा कि किसी को लोगों को पता, भैया दो तीन चीज रिसर्च करो कि ग्रांट उसी की मिलती है, नौकरी उसी की मिलती है. तो ये तो ऐसा टॉपिक है कि कोई पूछेगा नहीं आपको. तो प्लेन क्रैश तो नहीं दिखाई दे रहा आपका, मरने का भी सीन नजर, मतलब मेरी, मतलब मैं इस पर चार घंटा बोल सकता हूँ, लेकिन मैं आपको टू द पॉइंट बात कर रहा हूँ कि मैं चाह रहा हूँ कि जो मेन इशू है जितना जल्दी होता जल्दी आऊँ. और ये कि प्लेन क्रैश तो की थ्योरी लगता है कि ठीक नहीं है, हड्डियाँ उनकी नहीं है, वो उसके वो है डीएनए ये लोग करवाना चाहते नहीं है, और सरकार की नीयत में खोट नजर आ रहा है. तो कहानी आती कि चलो फिर वो रशिया में फिर थे, वो क्या उसका प्रूफ क्या? पहली बात, अगर आप उसमें मुझे सवाल पूछेंगे अनुज इसका रूस में नेताजी थे, तो क्या उसका कोई क्लिंचिंग एविडेंस आपके पास में है जो कोर्ट कचहरी में आप दे सकते हैं? नहीं, मेरे पास नहीं है. मैं कैसे दे दूंगा जब तक वहां की गवर्नमेंट एडमिट नहीं करेगी? मेरे पास कोई क्लिंचिंग एविडेंस नहीं. लेकिन दुनिया लीगल और क्लिंचिंग एविडेंस पर नहीं चलती, ये भारत सरकार को मालूम है. आपको एग्जाम्पल देता हूँ, दाऊद इब्राहिम पाकिस्तान में बैठा हुआ है, आपको मालूम है उसका लीगल एविडेंस क्या होगा? दाऊद इब्राहिम आकर के एफिडेविट फाइल करे किसी मजिस्ट्रेट के सामने कि साहब मेरा नाम दाऊद इब्राहिम है, मैं पाकिस्तान में रहता हूँ. जब तक वो नहीं करेगा कोई एविडेंस नहीं है. आप कोर्ट में नहीं साबित कर सकते कि ही इज देयर, लेकिन आपका पता है, मुझे पता कहां बैठा हुआ है. और आपको पता है कि जितने फिल्म एक्टर जिनको आप देखिए, हमारे जो यंग लोग बड़े खुश हो रहे हैं, इनके माँ बाप उसकी पार्टी में थूक मारा करते थे. दुनिया को पता हो कहां बैठा है, लेकिन आप साबित नहीं कर सकते. हमारी भी कहानी आती है ना कि वो हमने इंटेलिजेंस के डॉजिए दिए पाकिस्तान गवर्नमेंट को, और पाकिस्तान उनका भी कोर्ट हमारे जैसा है. आखिर हमारे माँ बाप ही थे अंग्रेजी बना के कहते सिस्टम द्वारा, तो वहां जाके उनके कोर्ट में कहते हैं जिसमें कोई एविडेंस नहीं है. तो जब तक कसाब अगर वो फोटो में नहीं आता, जिंदा पकड़ में नहीं आता, तो आपका मुंबई भी प्रूफ कुछ नहीं होना था मुंबई वाला, क्योंकि वो जिंदा हमने पकड़ लिया उसको, वीडियो में आ गया बंदूक लेकर के कि वो वीटी से चलता आया था तो पकड़ा गया वो. नहीं तो इसमें इंपॉसिबल है प्रूफ करना किस में. कितने आतंकवादियों को फांसी हमारे देश में हुई है? तो लेकिन अदरवाइज कॉमन सेंस, हजार लोगों ने इंडिकेशन दिया वहां पे थे, उसमें कोई रीजन नहीं कि उसको डिस्प्यूट किया जाए. अब उसमें एक आता है कि एक रिसेंट, जैसे कि हमारी, हम जब मोदी गवर्नमेंट, बताऊंगा कि हम जब उनसे मिले थे मोदी जी से, हमने इनसे अप्रोच किया था और उनसे बोला था कि आप जो है रशियन गवर्नमेंट से बात करें इस केस के बारे में. तो रिसेंटली हमारी गवर्नमेंट ने हमारे मतलब सुभाष बोस के परिवार और हम लोग के मिलने के बाद में उनसे बात करी है. तो ये उसका जैसे बाइट है हमारे विदेश मंत्रालय के उस जमाने के स्पोक्सपर्सन का. Any information in Russia which could be shared with us? Foreign Minister said he would see whether there was any information available in Russia on this particular matter. वैसे ये बोलता अच्छा है, इसकी भी जवान थोड़ी अटक गई है इस पे, बोला नहीं जा रहा, अटक के बोल रहा है. वैसे बोलता बहुत अच्छा है, किताबें भी लिखी है उसमें बड़ी अच्छी अंग्रेजी की, पर देखिए वो कॉन्फिडेंस आपको दिखा देगा. इज वेवरिंग इन कॉन्फिडेंस की उनको बोले में इशारा मारी थी कि हमने बात की उनसे. एनी हो, ये रीजन, ये आपका जुलाई 2019 में खबर आई है, और मेरे अगर कोई मीडिया का बंधु बैठा हुआ है यार, जो पीटीआई में खबर है आप वो उठा के चेप देते हो, कोई दिमाग, कोई गूगल सर्च कर लो, देख लो कि क्यों लिखा है, किसने लिखा है. तो वो खबर आ गई साहब, रशिया ने मना कर दिया कि हमारे पास में कोई डॉक्यूमेंट नहीं है, वो सारे मेरे पीछे पड़ गए साहब, ये तो तुम्हारी कहानी खत्म हो गई, वो तो सरकार ने, रशियन गवर्नमेंट ने मना कर दिया. सर्च थोड़ी कर लो, आज तो गूगल ने बड़ा आसान कर दिया काम. रशिया हैज कन्वेड इट वाज अनेबल टू फाइंड डॉक्यूमेंट्स ऑन नेताजी, दैट मींस ही इज डेड, दैट मींस ही वाज नॉट देयर. रशियंस आर सेइंग कि दे हैव नॉट बीन. मैं आपको इसका समझाता हूँ, कारण क्या, इसका क्या चीज है. 2009 में मैंने भारत सरकार से ये पूछा कि लाल बहादुर शास्त्री जो मरे थे आपके ताशकंद में, उसके रिकॉर्ड आप मुझे दो. तो मुझे आरटीआई में इन्होंने ये जो सत्यमेव जयते और ये जो अहिंसा के और ये सत्य के जो पुजारी हैं, उन्होंने क्या आंसर दिया कि द कंसर्न डिवीजन हैज कन्वेड दैट दे डोंट हैव इंफॉर्मेशन ऑन द सब्जेक्ट मैटर. आप मान सकते हैं, भारत का प्रधानमंत्री एक फॉरेन कंट्री में जाके मर गया, अब भारत का विदेश विभाग कह रहा है कि हमारे पास में इंफॉर्मेशन नहीं है. अभी जब आर्टिकल 370 वाला जब बड़ा अच्छा कार्य हुआ था अभी देश में, वो आपको याद है गवर्नर साहब से लोग मिलने गए थे, मतलब ये शायद अगर मंडे को किया संडे को मिलने गए तो उनसे पूछा था, उसने कहा जी मेरे पास कोई इंफॉर्मेशन नहीं है. तो उसका मतलब क्या होता है, वी हैव नो इंफॉर्मेशन टू गिव टू यू, है तुझे नहीं देंगे. दिस इज व्हाट रशियन गवर्नमेंट,
So this is what it means in diplomatic terms. Ki information, Russian government says we have no information to give to you. वो टू को उन्होंने निकाल दिया, बाकी भी समझा दिया। देखिए ऐसा हमारा, मैं आपको उस मुद्दे पे लेकर आऊंगा, सिक्योरिटी इंटेलिजेंस में आने वाला हूं, कि आप भारत सरकार, हम लोग जो दुनिया में बातें करते हैं सत्य की अहिंसा की, हम लोगों ने, हम पहले दिन से बोल रहे हैं कि इंटेलिजेंस के डॉक्यूमेंट सुभाष बोस की सारे बाहर आने चाहिए। आज तक एक कागज बाहर नहीं आया। द गवर्नमेंट हैज नॉट रिलीज इवन अ सिंगल इंटेलिजेंस फाइल। एमईए की, पीएमओ की, एमएचए की जो रूटीन फाइल्स होती है, मेरा भी नाम बहुत में लिखा है, वो फाइलें बाहर आई है। हाँ अच्छा है, निकली है, एक कागज निकलेगा हम तो खुशी होती है कि चलो कागज गवर्नमेंट निकाल दिया। तो मैं उसको क्रिटिसाइज नहीं कर रहा, बहुत अच्छा काम किया, जिस तरीके से किया वो तो बहुत ही अच्छा। मोदी जी हमें घर बुला के आपको बहुत प्यार से इज्जत से फाइल निकाली, लेकिन इंटेलिजेंस की फाइल आपने नहीं निकाली है। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर सत्य और अहिंसा के पुजारी ही अगर अपनी इंटेलिजेंस की फाइल नहीं निकाल रहे हैं, तो रशियन गवर्नमेंट ने क्या वहां पे वो दुकान खोल रखी है कि आओ हमारे केजीबी के रिकॉर्ड ले लो? वो क्यों नहीं है आपको बताइए मुझे? व्हाई शुड रशियन गिव अस एनी रिपोर्ट? व्हाई शुड यू एक्सपेक्ट अमेरिकन्स एंड ब्रिटिश इंटेलिजेंस टू गिव यू देयर रिकॉर्ड्स? आपका आदमी, आपने खुद के निकाले नहीं है, आप खुद कह रहे हो प्लेन क्रैश में मर गया। रशिया वाले बेवकूफ है जो आपको बोल देंगे जी हमारे पास में था, वो दुश्मनी मुंह मिलने का कांग्रेसियों के, कांग्रेसी सात जनरेशन उनको माफ नहीं करेंगे। पहले आप खुद एडमिट करें कि आपके वो आदमी आपके पास हो सकता है, हमारे पास में इन्फॉर्मेशन है, तभी वो फाइलें खोलेंगे। जब आपका खुद का स्टैंड यह है कि वो प्लेन क्रैश में मर गया, तो रशियन गवर्नमेंट क्यों आपको इन्फॉर्मेशन देगी? तो दिस इज, तो यू हैव टू अंडरस्टैंड कि ये बड़े बड़े कॉम्प्लेक्स मैटर होते हैं, उठा के जो डाला पीटीआई ने वो चेप दिया, वो नहीं चलना चाहिए। ये मैंने मजाक में, मैंने मीम बनाकर डाली थी फेसबुक में। तो ये पुतिन जी बोल रहे हैं मोदी जी को, यू रियली एक्सपेक्ट अस टू गिव यू केजीबी रिकॉर्ड्स अबाउट सुभाष बोस व्हेन योर ओन आईबीएन लॉ रिकॉर्ड्स आर स्टिल सीक्रेट? लेकिन हमारा कुछ निकला, दिखाऊंगा आपको। फिर कहानी आती है, चलो मान लो फॉर द सेक ऑफ द आर्गुमेंट की जो मैं कह रहा हूँ रशियन की रशिया में थे मान लिया जाए, तो फिर सुब्रमण्यम स्वामी तो पब्लिकली बोलते हैं, जनरल जी डी बख्शी बोलते हैं, मेरी तो क्या उनके सामने औकात क्या, मैं उनको पसंद बहुत करता हूँ स्वामी जी को, बख्शी जी के साथ तो मैंने लेक्चर दिए इकट्ठे हमने कई बार, तो जनरल साहब को तो वैसे ही मैं आई एम वेरी अटैच्ड टू हिम, वेरी फॉन्ड ऑफ हिम। स्वामी जी से मिल चुके हैं, इनके साथ बैठ के दो डिस्कशन हुई है दो तीन बार इनके साथ में। तो स्वामी जी, डॉक्टर स्वामी बोलते हैं कि नेताजी को रूस में मार दिया गया, तो उसके पीछे क्या मतलब, व्हाट इज माय स्टैंड एंड हाउ डू आई लुक एट इट? मेरी प्रॉब्लम ये हो रही है कि विद ड्यू रिस्पेक्ट, मैंने कहा कि मैं सुब्रमण्यम स्वामी को बहुत पसंद करता हूँ, लेकिन डॉक्टर स्वामी 2000 चीजों के एक्सपर्ट है। मैंने 20 साल से कोई सुभाष बोस के अलावा कोई काम नहीं किया, और मेरा मानना है कि मेरे को सुभाष बोस की केस की उनसे अच्छे समझ है, बाकी दुनिया में सब चीज वो जानते होंगे, लेकिन इस केस का शायद मुझे अंडरस्टैंडिंग से ज्यादा है। पहली बात, ये पूरी कहानी कि नेताजी को रूस में मार दिया गया, इसका कोई एविडेंस नाम की कोई, बेसिकली बेस्ड ऑन हियर से सुनी सुनाई बात, उसने कहा मेरा चाचा गया था, उसने कहा आई एम सॉरी। दूसरा, ये वो जो एविडेंस भी निकल के आ रहा है उसमें वो सिर्फ यही कह रहे हैं कि नेताजी को रूस में देखा गया था, मरने वाली बात कहीं नहीं है। लेकिन जहां वो ये बात आ रही है कि वो रूस में थे, आप उसका इंटरप्रिटेशन कर रहे हैं कि उनको मार दिया गया होगा, ये एक अजम्पशन है। रूस में होना और रूस में मार देना, ये अलग अलग चीजें हैं। तो रूस में थे ये बात तो मुझे लोगों ने बताई है, जो मेरे सोर्सेस हैं, ये जो मैं साइट कर सकता हूँ रिपोर्ट्स इंटेलिजेंस की या और बातें, सब रूस में होने की बात कर रहे हैं, मरने की बात नहीं कर, लेकिन उनका शायद इंटरप्रिटेशन जो है कि मार दिया। जैसे मैं आपको एग्जाम्पल सुनाता हूँ, एक ये डॉक्टर स्वामी का एक स्टेटमेंट है, इसमें वो दो तीन बातें बोलेंगे। पहली बात वही बोलेंगे जो मैं कह रहा हूँ कि गवर्नमेंट ने सब रिकॉर्ड पब्लिक नहीं किए, और उसके बाद कुछ आपको सुनेंगे कहानी, 5 मिनट की सुनिए, फिर उसका मैं आपको जवाब दूंगा। Even the declassification of records have not yet been completed. There's still a very high percentage which is still under the government archives, I mean secret archives. When I was minister in 1990-91, I was minister, senior most minister of the Chandrasekhar government, and a request had come to our government from the Japanese that there are some ashes in Rinkoji temple in Tokyo, and it is said to belong to Subhash Chandra Bose, and it should be taken away by India. So the question was referred to me in my capacity as law minister whether it would be correct to accept the ashes. At that time I was shown some of the secret files which are still not come out, which led me to recommend to Mr. Chandrasekhar, no, we don't take it, because there is no evidence that he was cremated and there is no evidence that the ashes were taken to Tokyo. But more importantly, I found a letter written by an affidavit by one
Shyamlal Jain of Meerut, who was stenographer of Mr. Jawaharlal Nehru during the 1945 period, and also to Asaf Ali, Aruna Asaf Ali's husband. And in that letter, in that affidavit, he said that on 26th December 1945, that is several months after Subhash Chandra Bose's alleged death in an air crash, he was called up by Jawaharlal Nehru to say, come right away. So he said, I am about to go to sleep and I am in my pajamas. So Jawaharlal Nehru said, come in your pajamas, but bring your typewriter, carbon paper and some white sheets. So he went running and he had gone to an office of Asaf Ali in Daryaganj, where Jawaharlal Nehru was walking up and down in great agitation. And he told him to sit down and said, take my dictation. And he said that first Jawaharlal Nehru gave me a piece of paper which was handwritten and looked like a translation of something from Russian, because along with it was attached the Russian message. And that was signed, that note said was signed by Stalin to Jawaharlal Nehru, saying that Subhash Bose has come into my custody following his escape via Manchuria, which was that time under Soviet control after World War II, and therefore what shall I do with him? Jawaharlal Nehru, he said, then dictated a letter to Clement Attlee, who had then become Prime Minister of Britain, saying, I am enclosing with this an English translation and a original Soviet, Russian language note, which I have just received. And that rascal Stalin, this is the exact words of Jawaharlal Nehru, that rascal Stalin has got the custody of Subhash Chandra Bose alive. And he wants to know what is to be done. I think that because Britain declared Subhash Chandra Bose as a war criminal, it is your responsibility to deal with him. आप लोग तो बैठ के सुन रहे हैं, तब तक आप डेढ़ दो घंटा बैठ के नहीं सुनोगे केस समझ में नहीं आएगा। 10 मिनट की टीवी के डिबेट में आप ये केस नहीं समझा सकते। एक और चीज निकली उसी टाइम पे, किस्मत इनकी खराब थी कि जब ये दिल्ली में ये काम चल रहा था 15 में, लंदन में एक फाइल खुली, और इस फाइल की इंपॉर्टेंस जो बुजुर्ग है उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आप लोग को याद हो, इवन मेरे से जो 40-40 क्रॉस करके उन सबसे उनको सबको बात याद होगी, हम जब छोटे थे ना तो एक हमको याद है एक अफवाह उड़ती थी कि ये जो ट्रांसफर ऑफ पावर हुआ है 1947 में, जिसको आजकल बच्चे इंडिपेंडेंस डे बोलते हैं, उसको कहते थे ट्रांसफर ऑफ पावर, कि साहबों ने आपको पावर दे दी, जो जो उनको भेजते थे ग्रीटिंग कार्ड क्रिसमस के उनको बिठा दिया गद्दी पे। तो वो जो ट्रांसफर ऑफ पावर हुई है उसमें कुछ सीक्रेट क्लॉजेस थी। जब मुनीम पैसे देगा तो कुछ लिखा पढ़ी करता है ना, तो अंग्रेज कौन से कम थे। तो कहते हैं कि कुछ सीक्रेट क्लॉजेस थी, ये अफवाहें जिसको कहते हैं कंस्पिरेसी थ्योरियां, ये हमने भी सुनी है अपने बचपन में कि साहब वो जो ट्रांसफर ऑफ पावर हुआ था ना उसमें कुछ सीक्रेट क्लॉजेस थी। तो अब उसके कोई प्रूफ तो है नहीं, सरकार को बताएगी नहीं आपको। अब क्या हुआ कि 2015 में हो रहा था, और ये भी कहा जाता है कि अगर सुनो अगर मैं वो कि सुभाष चंद्र बोस को हैंड ओवर कर देंगे अंग्रेजों के पास में, ये भी उनका आपसे अंडरस्टैंडिंग था, ये भी सुनने में आता था बचपन में। तो वो तो मुझे पता नहीं, लेकिन एक चीज 2015 में कंफर्म होगी कि सीक्रेट क्लॉजेस थी। अंग्रेजों ने एडमिट कर लिया कि जब हमने इनको, ये जो सत्ते के जो पुजारी हैं, इनको जब दी है हमें पावर, तो हम लोगों ने सीक्रेट क्लॉजेस लगाई थी। उसमें से एक क्लॉज जो है वो हमको उन्होंने रिवील कर दिया। वो क्लॉज क्या थी जी? ये जो डॉक्यूमेंट है ये लंदन से आया, ये लिखा हुआ है SLO न्यू दिल्ली,
तो मिस्टर बॉर्न है जो SLO, SLO क्या होता है, सिक्योरिटी लियाजन ऑफिसर, तो उनकी जो सीक्रेट क्लॉज थी उसके अंतर्गत एक पुराने जमाने का, अंग्रेजों के जमाने का जो इंटेलिजेंस का ऑफिसर है उसको यहाँ स्टेशन किया गया और ये 1968 तक यहाँ पे रहा SLO। और SLO जो था उसका ये था कि हमारे जो IB के डायरेक्टर थे वो जाके साफ सलूट लेके उसको फैले दिखाते थे, साहब देखो जी ये हमारे पास है, यू वर टेक्निकली रिपोर्टिंग टू देम सीक्रेटली। और नॉट ओनली दे वर स्पाइंग ऑन सुभाष बोस एंड हिज फैमिली, दे वर स्पाइंग ऑन सुभाष बोस एटसेट्रा, वो इन्फॉर्मेशन इकट्ठी करके वो अपने उसको साहब को पकड़ा दी। ये देख ये डॉक्यूमेंट है, ये SLO लंदन में जो ब्रिटिश आर्काइव है, क्यों अगर है तो जाकर चेक कर लो, मैं जाकर फिजिकली देख कर आऊँ। ये डायरेक्टर जनरल को, जो MI5 के डायरेक्टर जनरल को मिस्टर बॉर्न जो दिल्ली में बैठे हैं वो एक चिट्ठी भेज रहे हैं कि हमको इंडियन गवर्नमेंट ने ये इन्फॉर्मेशन दी है। इन्फॉर्मेशन क्या दी है, ये लेटर आया है आपके कोई IB का, इसकी डेट है 6/10/47, भारत आजाद हो चुका है। और ये मिस्टर SB बाला शेट्टी जो सुभाष बोस की इंक्वायरी में लगे हुए थे, 50 के दशक में भी लगे हुए थे, इसकी फाइल निकालना बहुत जरूरी है। लेकिन ये लिख रहा है, बोल रहा है कि द अटैच्ड इज अ लेटर डेटेड 1947, अगेन 1 month आफ्टर द इंडिपेंडेंस ट्रांसफर पावर, फ्रॉम AC नाम्बिया। AC नाम्बिया ने चिट्ठी लिखी उमेनाथ बोस को, AC नाम्बिया सुभाष बोस के साथ था जर्मनी में, उमेनाथ बोस सुभाष बोस का नेफ्यू था। तो ये लिख रहा है यहाँ पे, द लेटर वॉज सीन ड्यूरिंग सीक्रेट सेंसरशिप एंड वॉज पास्ड ऑन, कि देश में सीक्रेट सेंसरशिप लगी हुई है और वो पकड़े में आया। और नीचे लिखता है कि वी शुड बी ग्रेटफुल फॉर योर कमेंट्स ऑन द लेटर। टेनर और टोन लिखने का ऐसा, चाचा की शादी की इन्फॉर्मेशन दे रहा है उसको, जिंदा नहीं है तो क्या कर सकते हैं, इसका मर गया नहीं तो इनको तो प्रिजन में इनको अंदर करना चाहिए लोगों को। तो ये था कि ये लोग पास कर रहे थे। और वही मेन स्ट्रीम मीडिया, नो बडी वॉज एनरेज इन BJP अबाउट इट, बाय द वे नो बडी पेड अटेंशन टू इट, आई एम सॉरी, नाइदर इन द सन, बट ऑल द लोक मेन स्ट्रीम मीडिया, इंडिया टुडे एक्सेट्रा, IB शेयर्ड इन्फो ऑन बोस स्किन विद MI5। अरे भैया फेसबुक की पोस्ट ना शेयर करी है, IB की रिपोर्ट दी है, उसको मुखबरी कहते हैं, उसको गद्दारी कहते हैं, ये शेयरिंग नहीं है, ये शेयरिंग वर्ड गलत यूज किया उन्होंने मेरे भाइयों ने, वो तो फेसबुक की पोस्ट शेयर करो तो शेयरिंग होता है, ये तो तुम तो जासूसी कर रहे हो उसके ऊपर, आदमी के ऊपर। तो ये लोग हरकतें कर रहे थे और ये सारा का सारा, तो यू कैन अंडरस्टैंड कि हाउ सीरियस दिस मैटर इज। हमने बहुत कोशिश की, पहली बात है कि जितने डॉक्यूमेंट मोदी सरकार ने निकाले हैं उसमें से किसी डॉक्यूमेंट में से ये सवाल का जवाब नहीं मिल रहा कि तुमने जासूसी क्यों की थी, बताओ। दूसरा ये कि हमने उनको रिक्वेस्ट भी की है पर्सनली कि आप इंटेलिजेंस की फाइल पब्लिक कीजिए, नहीं की, रिजेक्ट कर दिया। तो ये प्रॉब्लम इनकी यहाँ रही। तो ये कहानी यहाँ पे ऐसे आपके सामने आती है कि प्लेन क्रैश की कहानी नहीं हो पा रही है ठीक, और रशिया में होने के प्रूफ मिल रहे हैं, मरने का नहीं हो रहा है, इसका मतलब ओ माय गॉड, इन तीनों स्टोरी में से पहला उड़ गया, दूसरा उड़ गया। और जिस स्टोरी को कोई सुनने को राजी नहीं है, कम से कम मैं तो सुनने को राजी नहीं था, जब पहली बार मुझे किसी आदमी ने बोला कि कोई गुमनामी बाबा, जो नाम सुनने बड़ा अजीब लगता है मेरे को, ऑफ पुटिंग नहीं बोला, गुमनामी बाबा सुभाष चंद्र बोस था, मेरा तो मन उसको धक्का देके फेंक दो बिल्डिंग के बाहर, क्या पागलपंती की बातें कर रहे हैं, सुभाष चंद्र बोस गुमनामी बाबा फैजाबाद में, आर यू मैड, 85 में राजीव गांधी वॉज अ प्राइम मिनिस्टर, नेताजी तो वो गांधी जी के जमाने के थे, फिर यार गांधी जी की उम्र कितनी थी, सुभाष चंद्र बोस गांधी जी कंटेम्प्रेरी नहीं थे, हम लोग समझते नेताजी और गांधी जी कंटेम्प्रेरी, गांधी जी वॉज एल्डर, ओल्डर देन सुभाष हिज फादर, सरदार पटेल वॉज 22 ईयर सीनियर टू सुभाष बोस इन एज, पंडित जी वॉज 9 ईयर ओल्डर देन सुभाष चंद्र बोस, मुरारजी भाई वॉज 1 ईयर ओल्डर देन नेताजी, ही बिकेम अवर प्राइम मिनिस्टर इन 1977, और जब PM बने थे तो शक्ल पे एक झुर्री नहीं थी, अब क्यों नहीं थी वो फिर बच्चे बैठे हैं तो फिर बताऊंगा नहीं। तो यकीन नहीं होता इतने साल के बाद भी कि ये इतने, माय गॉड, ये स्टोरी घूम फिर के जो मैं समझता था मेरे दादा के टाइम पे खत्म होगी, ये कहानी हमारे टाइम पे आ रही है। और ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड और बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है इसको समझना, बिकॉज इसमें इवेंट्स, करेक्टर्स, प्लेयर्स ऐसे जिसके बारे में आप किसी को नहीं पता, तो पहले मुझे इवेंट्स बताने पड़ेंगे, आपको करेक्टर्स इंट्रोड्यूस करने पड़ेंगे, तब आपको लगेगा कितना क्रेडिबल है। अब प्रॉब्लम यह है कि ये हमारा जो पीछे ये प्लेन क्रैश की थ्योरी और ये रशियन एंगल पीछा नहीं छोड़ रहे, तो मुझे आधा टाइम इसमें बताना पड़ता है। मन तो करता है कि सीधा आपको सीधा वो कौन सा वो फिल्म थी आपकी माला माल वीकली, कि झाड़े झाड़ू से जाले हटाना छोड़, सीधा मकड़ी पे देके मार, कि मन तो करता है सीधा इसी पे अटैक करें, लेकिन पॉइंट ये कि इस पर आप मुझे बोलोगे साहब वो तो प्लेन क्रैश में मर गए थे, वो तो नेताजी का कोई नेताजी का वो है रिलेटिव है आशीष रे, वो तो लंदन में रहता है, बड़ी अच्छी अंग्रेजी बोलता है, वो बोलता है आपको इतने में रह गए मैं कांग्रेस में मेरा लिंक है, आपको ये नहीं बताना कि हम लोग कांग्रेस पार्टी में लिंक है हमारे साथ में,
झूठ बोल रहे हैं आप लोगों को, तो ये कहा, तो ये सभी की ये कहानी घूम फिर के यहां आ रही है। इट्स वेरी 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 कॉम्प्लिकेटेड मैटर। पहली बात ये कहा जाता है गुमनामी बाबा सिर्फ फैजाबाद के लिंक नहीं थे, ये बड़ा कोई अजीब आदमी था जो शायद 1951 या 52 के आसपास पहली बार हिंदुस्तान में एंटर किया है नेपाल की साइड से, और वो मैनपुरी में था, वो लखनऊ में थे 55-56 में, वो नीमसार में थे, फैजाबाद में थे, अयोध्या में थे, आखिर में फैजाबाद में थे 83-85 से। और ये आदमी जो था बड़ा अजीब किस्म का, किसी को शक्ल नहीं दिखाता था, अपने कमरे में घुसा रहेगा, कभी गायब हो जाएगा तो पूरे पूरे महीना भर गायब, बीच में आप कमरे में जाएंगे तो अपना मुंह ढक लेगा, मंकी कैप्सी होगी वो ढक लेगा मुंह, आपको कुछ हैंड रिटन नोट नहीं देगा, कुछ लिखा होगा प्लेट में लिख के दिखा देगा, बोलेगा नहीं आपसे। लेकिन धीरे धीरे बीच में अफवाहें होनी शुरू होंगी, किसी ने देखा कि बात कर रहे बाबा जी तो अंग्रेजी बोलते हैं, बड़े अच्छे एक्सेंटेड इंग्लिश बोलते हैं, बाबा जी बंगला बोल रहे हैं, किसी ने बोला बाबा जी इज अ फॉर्मर ICS ऑफिसर, खबर आ रही कि रात को मुख्यमंत्री की गाड़ी यहाँ पे आई थी। तो जब इस तरह की अफवाहें उड़नी शुरू होती थी हल्की हल्की, और जैसे ही किसी को शक हुआ वो जगह छोड़ के भाग जाए, तो ऐसे करते करते उसने 10-15 जगह चेंज की। तो हम तो आज ईजी होने के लिए बोलते हैं फैजाबाद, बट इफ यू आस्क मी ही स्पेंट मोर टाइम इन बस्ती इन अयोध्या, 10-10 साल वहां रहे हैं, लेकिन अलग अलग मकान चेंज करना और सिक्योरिटी रहना करके, तो वो इस तरह का, तो वो ये इस तरह का आदमी था। और अब आपको मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ तो आपको वैसे बजाक में लेकिन आपको समझ में आ जाएगा। एक ज्वाला दुर्गा प्रसाद पांडे जी थे, अब नहीं रहे, पांडे जी मुखर्जी कमीशन के सामने गवाह के तौर पर आए थे, मैं भी उनको जानता था, उनसे मिला था, पर कमीशन ने बोला कि इस आदमी को डिस्प्यूट करने का रीजन नहीं है, क्रेडिबल विटनेस है। 1939 में नेताजी 39 में ये इलाकों में गए थे, बस्ती में और फैजाबाद तो पता नहीं, बस्ती में थे, सुल्तानपुर में उन्होंने टूर किया था, लखनऊ में गए थे, तो दुर्गा प्रसाद ने उनको देखा था लखनऊ में, उसने कहा कि वो यहाँ बहुत कहते, मैंने उनसे यहाँ से बैठ के उनको 2-3-4-5 घंटे से बातचीत कर लिया था। एनीवे तो वो कह रहा है कि इसने क्या किया दुर्गा प्रसाद पांडे ने, उसने 1962-63 के आसपास उसी टाइम पे गुमनामी बाबा को चिट्ठी लिखी जो रिकॉर्ड पर आ गई है। उस चिट्ठी में उसने लिखा कि उसने नाम नहीं दिया उसने, लेकिन उसने इम्प्लाई कर दिया कि मेरा लिखने का मोटिव क्या। उसने कहा कि मेरा कोई ज्वाला प्रसाद मिश्रा जी जो आपके घर के पास में रहते हैं उनकी डेथ हो गई है, मरते टाइम उन्होंने मुझे बुलाया और उन्होंने मुझे बता दिया कि आप कौन हो, एंड देन ही गेव ऑल द हिंट्स कि मेरा नाम दुर्गा प्रसाद है क्योंकि मेरे माता पिता दुर्गा के पुजारी थे, मैं तो हिमालय पर्वत में ढूंढने गया था आपको, वो अभी भी मुझे दिन याद है कि देश में जय हिंद का नारा लगा, पर उसने नाम नहीं यूज किया, लेकिन ही मेड इट वेरी क्लियर कि वाज प्रसाद ज्वाला प्रसाद मिश्रा ऑन हिज डेथ बेड कॉल्ड मी एंड टोल्ड मी कि यू आर सुभाष चंद्र बोस, ही सेड आई वांट टू मीट यू, सो ही वांटेड टू हैव एन एक्सेस। तो अभी ये जो गुमनामी बाबा था उसने उसको मना कर दिया कि मैं आपको एक्सेस नहीं दूंगा। तो जो उसको रिस्पॉन्स में उस टाइम पे बाद में दिया था, जो रिस्पॉन्स में जो उन्होंने लेटर डिक्टेट किया गुमनामी बाबा ने, ये उस डिक्टेशन का हिस्सा है। तो उन्होंने आंसर दिया कि आई एम अ बोनाफाइडी दशनामी सन्यासी एंड यू विल नो दैट अ मैन अंडर द होली ऑर्डर्स इनकर्स डेथ अकॉर्डिंग टू द सिविल लॉज एंड अ सन्यासी इज डेड टू हिज फॉर्मर लाइफ, इट इज इन द कीपिंग ऑफ डिवाइन मदर दुर्गा एंड फादर लॉर्ड शिवा, इन पासिंग यू शैल फाइंड कोजेंट आंसर्स टू ऑल योर हाइपोथेसिस क्वेरीज थॉट्स बोथ एज एक्सप्रेस्ड इन योर लेटर एंड विच रिमेन अनएक्सप्रेस्ड इन योर हार्ट, पर्स्यू विद योर हार्ट कामली क्वाइटली लविंगली ईच वर्ड फ्रेज सेंटेंस एंड द कंस्ट्रक्शंस ऑफ पॉइंटर्स फॉर यू दे प्रेग्नेंट विद पॉसिबिलिटी सीक एंड दाउ शैल फाइंड। अगर यूपी में चार बाबे ऐसे पैदा हो जाए हम तो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी खोल देंगे आप अंग्रेजी की, ये तो ब्यूरोक्रेट के लिखने का स्टाइल है, ये कौन से बाबे लिखते हैं अंग्रेजी। जिस बाबे ने अंग्रेजी मास्टर कर ली उसका पता क्या होता है, वही बाबा जिसको अंग्रेजी बोलनी आती है उसके आश्रम लंदन अमेरिका भी खुलते हैं। आप लोगों ने सुना होगा महेंद्र मशी का नाम सुना होगा आपने, ये उनको बच्चों को नहीं पता होगा, सबसे मशहूर दुनिया के गाना सुनाता हूँ अंग्रेजी आपको मैं, उसने रखा हुआ बीटल्स से बड़ा कोई बैंड नहीं था, उनसे मशहूर कोई लोग नहीं थे, तो जो बाबा अंग्रेजी बोलता है उसके पास में बीटल्स जैसे लोग आते हैं, बस ये तो कौन पूछता है ये बॉलीवुड वालों को। Somebody asked गुमनामी बाबा what महेंद्र महर्षि and he said he knows the ABCD of yoga but not the XYZ of it। जो भी गुमनामी बाबा था the very fact he had such mastery over English, Sanskrit and Bengali that been calls for some introspection की ऐसे बाबे नहीं होते हैं यूपी में कम से कम ऐसे लोग, अगर होते हैं तो उनका स्टाइल होता है। जैसे ये उनका हैंडराइटिंग सैंपल है उन लोगों का गुमनामी बाबा का, इसमें ये लिख रहे हैं बहुत जबरदस्त, मतलब मैं तो वॉर के बारे में बहुत अच्छा बोला, लड़ाई कैसे होती है, मैंने कुछ उनके ऐसे पेपर्स देखे हैं, मुझे लगता है कि उस जमाने का डायरेक्टर आईबी भी ऐसा नहीं,
जो उन्होंने पूरी थ्योरी कंस्ट्रक्ट की कि लड़ाई कैसे लड़ी जाए, वो चाइना वॉर को लेकर कुछ उन्होंने कमेंट्रीज दी हैं। तो जैसे फॉर एग्जांपल वो यहाँ लिख रहे हैं कि वेदर वॉर शुड बी ब्रूटल और कैथार्टिक और ह्यूमन बिजनेस इज डिजाइन टू फाइट, एवरीवन नोज दैट नो वॉर कैन बी कंडक्टेड एंड फॉट विद किड ग्लव्स, मॉडर्न वॉर स्पेशली टेक्स एन अपॉरिंग टोल बोथ इन ह्यूमन लाइफ एंड प्रॉपर्टी, नो सिविलाइज्ड नेशन रिस्क इट lightly, but when it is forced on, it has to be waged in a manner that makes the opponent wins. This is done not in any vindictive spirit, but in a cold, calculated manner to break the opponent's morale, so that he is so forced to sue for peace. Abstract principles have nothing to do with the waging of war. So this is your Gurnami Baba. And जब बात करते थे अपने बारे में, his pet phrase for himself was "Your dead man," तुम्हारा मरा हुआ आदमी, your भूत, मृत भूत, बंगला में बोलेंगे. और बेसिकली जो यूज किया, योर डेड मैन, सन ऑफ मदर इंडिया, वट एवर, इसने कि सुभाष का नाम भी लिया, लेकिन बात की बात है, लेकिन जब रिस्पेक्ट फ्रेज फॉर हिमसेल्फ वाज योर डेड मैन, तो जब भी अपना हिस्ट्री रिकॉर्ड करते थे तो बोलते थे योर डेड मैन. एग्जांपल है कि व्हेन योर डेड मैन वाज इन बर्लिन, अ ग्रेट जर्मन डॉक्टर साइंटिस्ट बिकेम वेरी फ्रेंडली, एंड इन द कोर्स ऑफ हिज टॉक्स ही सेड दैट हिज लैब ही फाउंड आउट दैट रडार बीम पार्टिकल्स डू नॉट बाउंस बैक इफ दे स्ट्राइक समथिंग. And the doctor felt astonished. The doctor could not inform any of the government or agencies or other scientists. He was a bombing great casualty. In one secret place, your dead man tested about the truth of the German scientist finding found to be true. He said, "Log stealth technology ko risk ko nahi maarunga. Americans ne kar li thi, lekin secret tha." So he is talking about stealth. कि अगर कुछ तरह कपड़ा है, उस कपड़े को रखेंगे, तो वो रडार बीम के पार्टिकल्स को इवेट कर जाता है. उससे कि बहुत सारी कमेंट्रीज हैं उनके अलग-अलग विषयों पर, जो एक उसका एक ही कंक्लूजन निकलता है कि यू आर नॉट डीलिंग विद एन ऑर्डिनरी बाबा हियर, इज समबडी हू इज एक्स्ट्राऑर्डिनरी, डजंट प्रूव एनीथिंग मोर देन दैट. अब तो ये बंगला में लिखा, तो बात की उन्होंने कि व्हेन द न्यूज ऑफ द प्लेन क्रैश विद द स्मोक स्क्रीन, तो ही हैज टॉक्ड अबाउट देयर वाज नो प्लेन क्रैश. एक एक मुंह से जब बात निकली है, स्टालिन डिड नॉट ट्रीट मी लाइक एन एनिमी, माय ओन पीपल डिड. ही हैज टॉक्ड अबाउट सो मेनी थिंग्स. ही टॉक्ड अबाउट, जैसे एक कहानी थी बड़ी अच्छी, रात के टाइम पे एक पंडा रामकिशोर जी, जो उनके किराएदार उनके थे, सर्दी का टाइम था तो वो अंगीठी लेके बैठे थे. तो उनको लगा कि वो बूढ़ा आदमी अंदर बैठा, उसको ठंड लग रही बाबा को, तो जाके बोले कि क्या आपको चाहिए, ठंड लग रही है तो ये अंगीठी दूँ आपको. कह रहा ये शरीर साइबेरिया में रह चुका है, इसको ठंड की आदत है. तो देन ही फैंटास्टिक कमेंट्रीज अबाउट साइबेरियन प्रिजन कैंप्स, टॉर्च, वहाँ पे साइबेरिया में क्या क्या होता है, कैसे वो डील करते हैं. जैसे ये उनके उनके वर्ड्स हैं, ये बंगला में है, ये बंगला से इंग्लिश में हमने ट्रांसलेट किया. कंसंट्रेशन कैंप ऑफ सेंट्रल साइबेरिया कंटेन मेल एंड फीमेल लेबर्स, फार्मर्स, क्राफ्टमैन, ऑथर्स, साइंटिस्ट, टीचर्स, 5,000 to 24,000, एंड दे मैन्युफैक्चर अल्ट्रा मॉडर्न गुड्स फॉर डेली यूज. एंड ही इज टॉकिंग अबाउट हिज प्रेजेंस. फॉर एग्जाम्पल यहाँ ये लिख रहे हैं कि एक बार वो कैंप कहीं बन रहा था नया, तो 10,000 प्रिजनर्स को वहाँ लोग लेके चले गए और उनको बोला कि आपको जमीन खोदनी है. प्रिजनर्स को बोला, keep your body warm by heavy work, anyone who does not will follow and will freeze and die. इतनी ठंड होती है साइबेरिया में कि आप नहीं बॉडी करोगे आप जम के मर जाओगे. फिर बोलते हैं कि योर डेड मैन हैज एक्सपीरियंस्ड ऑल दिस. इस तरह की बहुत सी बातें उन्होंने रशिया के बारे में, कंसंट्रेशन कैंप की मारे में, देर वॉज नो प्लेन क्रैश, इट वॉज प्लेन क्रैश के 1.5 महीने पहले आई वेंट टू सीक्रेटली टू रशिया एंड एवरीथिंग वॉज प्लान इन एडवांस. देयर कमेंट्रीज ऑन एटम बॉम्ब, व्हाई अमेरिकन्स चोज हिरोशिमा नागासाकी, उनकी अपने आइडिया थे. ही स्पोकन अबाउट मेनी थिंग्स, कि बहुत लड़ाई खत्म होने से बहुत पहले जापानीज वर सेंडिंग अमेरिकन सिग्नल्स की वी वांट टू सरेंडर, ही सेड विदाउट एनी रीजन एंड राइम दैट ड्रॉप द एटम बम ऑन द जापानीज. तो बहुत सी बातें उन्होंने वॉर के बारे में, गांधी जी के बारे में, सबके बारे में दिखाऊंगा. एनी हाउ, बट ये गुमनामी बाबा की स्टोरी रिमेन टॉप सीक्रेट. लोग इनसे मिलने आते थे चुपचाप, जो बातें थी ये कभी पब्लिक लाइफ में, पब्लिक डोमेन में नहीं आई. It was only after he died in September 1985 that and he was फटाफट, उसकी जो उनकी वहाँ पे चेले थे डॉक्टर मिश्रा जी, बाकी वो उन्होंने लेकर बॉडी को फटाफट लेके उन्होंने जला दिया एक पब्लिक ग्राउंड में, वहाँ पे जो प्लेस है कैंटोनमेंट का एरिया है. ऑब्वियसली यू कैनॉट बर्न अ ह्यूमन बॉडी इन कैंटोनमेंट विदाउट परमिशन. और इस जगह का नाम है गुप्तार घाट. गुप्तार घाट है मतलब ये अयोध्या में जगह है, यहाँ भगवान राम ने जल समाधि ली थी, तो मंदिर भी वहां पर है. तो उसी जल उस स्थान के सामने ही उन्होंने इसकी समाधि को उन्होंने जला कर उसको डिस्पोज ऑफ किया. और उसके बाद जब ये वहां पे जब उनको जलाया, तो उसके बाद जो उनकी जो उनके फॉलोअर थे लोकल, उन्होंने बोलना शुरू किया, साहब वो तो नेताजी थे और हमको उन्होंने मना किया था कि पब्लिक को नहीं बोलना है, देश हित में नहीं है, तो अब हम बता रहे हैं वो नेताजी थे. तो वहां पे यूपी में लोकल बवाल मचना शुरू हुआ. फिर उनका उन्होंने जब कमरा खोला
तो कमरे से सामान निकलना शुरू हुआ बहुत सारा, जिनको लोग लगे इसका लिंक सुभाष बोस से हो सकता है. तो दिस इज हाउ द स्टोरी गॉट पिक्ड अप इन लोकल मीडिया एंड दिस इज एट दिस टाइम द लोकल मीडिया कॉइन्ड दैट टर्म कॉल्ड गुमनामी बाबा. ही वॉज नॉट नोन बाय दिस नेम. द टर्म बाय विच पीपल यूज टू कॉल हिम एंड आई कॉल हिम, वी ऑल कॉल हिम भगवान जी, विच वॉज अ वे ऑफ एड्रेसिंग समबडी. But he was never known by the term Gumnami Baba, which is very off-putting. But this Gumnami Baba was a term coined by local media in 85 after he was gone. और ये फिर सामान वहाँ से जो निकला उनके कमरे से, वो सारा ये लंबी चौड़ी कहानी है. तो आपको थोड़ा सामान दिखाते हैं, स्मोकिंग पाइप, घड़ियाँ, गोल. नेताजी को गोल घड़ी पहनने का था, उसकी मम्मी ने उनको वो दी थी एक ओमेगा गोल्ड वॉच राउंड. तो यहाँ ओमेगा गोल्ड वॉच राउंड मिली है और चीज़ें मिली हैं. बट दैट डजंट प्रूव एनीथिंग. बट स्मोकिंग पाइप से कोई बाबा नहीं था सर, ये कोई बाबा की छोड़ दीजिए. तो आपके दिमाग में इमेज है गुमनामी बाबा. गुमनामी बाबा वॉज ए पर्सन. कर्टन होगा, कर्टन के पीछे एक आदमी बैठा होगा और मुंह में उसकी या तो सिगार या स्मोकिंग पाइप, और वो बैठ के अंग्रेजी में या बंगाली में या फिर हिंदी जो बहुत फॉल्टी थी उस पर बहुत से उर्दू के और संस्कृत के वर्ड थे, बंगाली के वर्ड थे, वो नेशनल इंटरनेशनल पॉलिटिक्स ये वो फ्रांड हमें बातें करता. तो जो भी था बाबा नहीं है. उनका पाइप, घड़ियाँ, चश्मे, म्यूजिक भी सुनते थे पुराने जमाने के थे. कलेक्शन बहुत, किताबों का बहुत अच्छा कलेक्शन सारे उनकी. जो आज मान लीजिए कि जैसे वो बस्ती में रहते थे एक टाइम पे, आज के जमाने में, मैं आज की बात कर रहा हूँ, मान लीजिए कि आप, हम पुलिस के, हम इंटेलिजेंस के डिपार्टमेंट में बैठे हुए हैं और हमें खबर मिलती है कि कोई बाबा रहता है कुछ कमरे में और बाबा टाइम मैगजीन पढ़ता है. बाबा आपको दिखाते हैं, कौन बाबा आ गया टाइम मैगजीन पढ़ना, शाम को डालो घर में रेडियो स्पीकर. तो उस जमाने में बैठ के टाइम मैगजीन, रीडर डाइजेस्ट, पी जी वुड हाउस, चार्ल्स डिकेंस एंटायर कलेक्शन, इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका सारे वॉल्यूम, सुपर से कमेंट मारे ऊपर नीचे, हिस्ट्री ऑफ सिविलाइजेशन, विल डोरेंट, एरियल डोरेंट का, जो पूरे क्लासिकल हाई की जो किताबें भी पढ़ते हैं बड़े पढ़े लिखे लोग, इंग्लिश में, हिंदी में, संस्कृत में, बंगाली में, बहुत सारा, मतलब इट्स बेसिकली हाउस, बेसिकली वर्चुअली लाइब्रेरी, वो सब लेके चले हुए हैं. नेताजी के माँ बाप की बहुत सारी फोटोग्राफ्स वहाँ से मिली हैं, बहुत सारी, और ये डिस्प्ले नहीं की गई थी, ये छुपा के रखी गई थी. मतलब जब बाद में, जब मरने के बाद में देखा तो बड़े ध्यान से कपड़े में लपेट करके एक छतरा मिला, तो उसके साथ में चिट थी कि पूजनीय पिताजी का छतरा भेजा गया. तो आइडेंटिफाई किया कि तो नेताजी के फादर का छतरा हो सकता है. जो फोटोग्राफी उनको भेजी गई थी, ये जिन्होंने भी उनको भेजी कलकत्ता से, वो इस इंप्रेशन में भेजी कि भगवान जी के फादर की फोटोग्राफ है, मदर की फोटोग्राफ है. डिस्प्ले कभी नहीं किया. तो ये तो कोई साइकोलॉजिकल पेशेंट ही करेगा ना, किसी और के माँ बाप की फोटो लेके अपने घर में छुपा कर रखेगा. तो ये बहुत सी फोटोग्राफ उनके माँ बाप की मिली वहाँ पे. ये नेताजी के फादर की फोटोग्राफ है, ये जो गुमनामी बाबा के पास मिली. फिर वहाँ पे नेताजी की एक दो, एक भांजा और एक नेताजी की भतीजी वहाँ पर आए, जो सुभाष से बड़ी, जो उनके उस जमाने में बहुत बड़े फैमिली वर्क करती, तो 14-12-13 लोग थे फैमिली में. सबसे छोटा भाई सुभाष का था शैलेश, वो आपका मुंबई में था, वो बिजनेसमैन था, वो धेंदु बोस का फादर, जो बॉम्बे डैंग का मॉडल था आपका 70s में, वो उसका धेंदु का फादर. तो ही वो सुभाष इज यंगेस्ट ब्रदर. और सुभाष कैसे था, सुभाष, तारूबाला, सुरेश एंड शरद. तो तारूबाला की शादी जो थी वहाँ पे गोरखपुर में थी, जो जगह से बहुत दूर, तो उसका लड़का आया था वहाँ पे, वो कुछ बोला नहीं. लेकिन ये जो उसकी भतीजी आई थी, सुरेश की लड़की, इसने जाकर के इसने रोना पीटना शुरू किया कि ये तो मेरे अंकल का सामान है, ये मेरे दादू का सामान है. तो इसने आइडेंटिफाई किया, बाकी लोगों को तो, लोगों को पता भी नहीं था कि बंगला में क्या लिखा हुआ है. तो इसने जाके बोला, उसने फिर जाकर के पब्लिक में लोगों से बातचीत की कि इस पर इंक्वायरी होनी चाहिए, ये तो मेरा अंकल का दिखाई दे रहा है मुझे. तो जब उसने देखा रेजिस्टेंस है पब्लिक की तरफ से, वहाँ गवर्नमेंट की तरफ से. सो शी कॉल्ड मेनी प्रेस कॉन्फ्रेंस, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस बोल रही है कि टॉकिंग अबाउट द बाबा, ललिता बोस सेड he was of the same age, whoever Gumnami Baba was, he was born, he claimed to have been born on 23rd January 1897, 12:15 PM, which is Subhash Chandra Bose's age and date and time of birth, of the same size. He was, Netaji was 5'5", 9½, something like that. So he was 5 of the same height, बड़ा पे हम लोग shrink करते हैं, very fair in color, body में बाल नहीं थे बहुत ज़्यादा, यहाँ कट का mark था, दांतों में gap है, take a look at Subhash Bose's photograph. क्लोजअप में उनके दांतों में गैप है. इस आदमी के गैप थे, आवाज़ बहुत भारी थी, सारे खानदान की आवाज़ बहुत भारी है. और कुछ और चीज़ें थी टेम्परामेंटल जो फैमिली में दिखा जाता, आर्थराइटिस की प्रॉब्लम. और कुछ वर्ड्स हैं बंगला में जो मैं तो बंगाली नहीं बोलता, मेरा दोस्त होता बताता आपको कि कुछ नेताजी जी बंगला बोलते थे, कुछ वर्ड्स में हल्का सा ड्रॉल आता है, हल्का सा स्ट्रेच करते हैं,
similar style was noted in his speaking when he used to speak in Bengali. ये लिखे his accent was Bengali. उसका accent अगर basically Calcasian Bangla accent, जो कलकत्ता में पढ़े लिखे जो अपर मिडिल क्लास के जो लोग हैं उस तरह की भाषा उनकी बंगाली की, बंगला की भी अलग अलग वेरियंट है, तो जो कैलकुलेशन एक्सेंट है वो उनका एक्सेंट था। इसका मतलब वो आदमी कलकत्ता में रहा है और एक हाई सोसाइटी का आदमी रह चुका है। और तो ये उन्होंने बातें सब बोली और उन्होंने फिर क्या किया कि ललिता बोस ने जब उसका काम चलाने मुख्यमंत्री से मिली, मुख्यमंत्री ने कहा कि ये हमारे प्राइवेटली बोला कि ये मेरे कंट्रोल से बाहर है, वीर बहादुर सिंह जी मुख्यमंत्री थे, तो उसने कहा कि कोर्ट में केस करते हैं। तो वो उन्होंने कोर्ट की केस की तैयारी शुरू कर दी। और एक बड़ी अच्छी घटना घटी है जो मैं आपको, किसने मुझे कल पूछा था, मैं आपको फॉर्सल ललिता बोस ने फरवरी में कोर्ट में केस कर दिया हाई कोर्ट में कि ये सामान जो है मेरे अंकल का दिखाई हो सकता है और अगर मेरे अंकल का तो मेरी बाबत मैं उनकी फैमिली हूँ मुझे दिया जाए। और कोर्ट ने उसको एक्सेप्ट भी किया और ये सामान बच गया, इसलिए मैं आपको फोटो दिखाई कोर्ट के ऑर्डर पर सब सील हुआ करके। एक बड़ी कमाल की बात है कि जब ये घटना घट रही थी सब लोग, मैं एक प्रोग्राम में गया था तो जगमोहन जी जो फॉर्मर गवर्नर थे उन्होंने मुझे बोला मेरी किताब पढ़ के कि यार ये बड़ी कमाल की बात है, हमने कभी इस गुमनामी बाबा कहानी का, ये बड़ी हैरानी की बात है, इतनी किताबें वगैरह इवन ऑल्सो अमेज्ड कि हमने कभी सुना नहीं इसके बारे में, ये कैसे हो गई बात, कितनी बड़ी बात घटना घट जाए लखनऊ में, हमें नहीं पता दिल्ली वालों को, वो भी जगमोहन जैसे जो गवर्नमेंट के अंदर मशीनरी में इतने सीनियर लेवल पे थे। हुआ क्या था कि जब 10 फरवरी जब ललिता बोस वो केस को लगाने वाली थी उसी महीने में, आपको पता है कि राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद का जो कॉम्प्लेक्स है वहां पे एक डिस्प्यूट है अभी। ये डिस्प्यूट का स्टार्टिंग पॉइंट 1986 माना जा सकता है कि 48 में वहां कुछ मूर्तियां निकली थी, उसके बाद में वो केस वो पूरा इलाका ताले मार के बंद कर दिया गया था, वो ताला बंद पड़ा हुआ था। और उसके बाद में 86 में कहते हैं कि कोई आदमी जो आज सबको पता है, अगर आप इलाहाबाद हाईकोर्ट का ऑर्डर पढ़ेंगे, अब तो नया आने वाला सुप्रीम कोर्ट का, जो पिछला ऑर्डर मैंने पढ़ा हुआ है उसमें ये मेंशन इनडायरेक्टली हिंट किया है कि कोई इंस्पायर्ड पार्टी आई थी जिसने कोई पिटीशन लगाई, सबको मालूम है कि राजीव गांधी गवर्नमेंट ने किया था काम ये, और उन्होंने उसके वो दरवाजे खुलवा दिए। अब वो जो दरवाजे खुले हैं तो लोगों ने वो बाबरी मस्जिद कंपाउंड में घुस के भगवान राम की पूजा स्टार्ट कर दी। और ये इस इशू का कम से कम हमारे टाइम में स्टार्टिंग पॉइंट है। ना हमें जो बताया जाता है, जो मेरे को मैंने सुना कि वो कहते हैं कि राजीव गांधी ने ऐसा क्यों किया था, तो कहते हैं कि वो शाहबानवालो केस में राजीव गांधी जी गवर्नमेंट कांग्रेस की गवर्नमेंट ने वो शायद मुस्लिम तुष्टिकरण की नीति की थी, शायद उसको ऑफ उसको बैलेंस करने के लिए उन्होंने थोड़ा हिंदू खुश करने के लिए उन्होंने ये काम कर दिया। मुझे इसमें दो सीरियस ऑब्जेक्शन है एज ए जर्नलिस्ट। पहली बात तो ये कि अगर कोई कांग्रेस का भाई यहाँ बैठा हो तो वो मेरे से एग्री करेगा कि इस दुनिया में राजीव गांधी से बड़ा सेक्युलर आदमी कभी पैदा नहीं हुआ आज तक, है ठीक है जी। दूसरा ये, मैं मेरे खुद का मामा कांग्रेस में था, मतलब सपोर्ट करता था, मैंने जिंदगी में आज तक कोई कांग्रेस ही देखा नहीं जो मंदिर बनने के फेवर में हो अयोध्या में, वो सारे मस्जिद जाते हैं वहां पे, उनका खुद का वकील लड़ रहा मस्जिद के फेवर में। तो कोई मुझे ये समझा दे कि जो लोग वहां मस्जिद बनाने के फेवर में थे वो जाकर के ये टेम्पल का गेट उन्होंने क्यों खुलवाया। ये मैं जो शाह बानो वाली थ्योरी मुझे हजम नहीं, क्योंकि राजीव गांधी से बड़ा सेक्युलर आदमी दुनिया बता सक नहीं हुआ। मेरा ये वहां के लोगों ने मुझे बताया, पत्रकार ने, मुझे नहीं पता कि मैं 86 में वहां नहीं था, मुझे नहीं पता। लेकिन एक चीज है, मान लीजिए यहां पर एक आग लग जाती है और उस आग को आप छुपाना चाहते हैं, उसका एक बड़ा सेट फॉर्मूला कि आप यहां बड़ी आग लगाओ, तो शायद ये एक तरीका हो सकता है और ये कैपेबल है कि आपने इस चीज को छुपाने के लिए बड़ी चीज को खड़ा कर दिया कि जब भी आपके दिमाग में फैजाबाद आएगा राम टेम्पल इशू, एंड ये फॉरगॉटन कि वहां इतना बड़ा बवाल सुभाष बोस के लेके मचा था। तो एनीवे दिस इज वन थ्योरी विच आई हर्ड। अब मैं आता हूं सीधा एविडेंस पे फटाफट। गुमनामी बाबा सुभाष बोस हो सकते हैं, उसके लिए एविडेंस तीन के चार कैटेगरी के। पहला है आई विटनेस अकाउंट, कुछ ऐसे लोग जिनकी आप क्रेडिबिलिटी पे शक नहीं कर सकते, जिनको झूठ बोलने का कोई मोटिव नहीं था, चाहे वो ऑर्डरी हो या एक्स्ट्राऑर्डरी हो, मैं कुछ एक्स्ट्राऑर्डरी का नाम दिखाऊंगा आपको इसमें, वो उनसे सीक्रेटली कॉन्टैक्ट में थे, उनसे मिलते ये मानना था कि वो सुभाष बोस हैं, तो उसके फेवर में उनके लेटर वेटर अवेलेबल हैं, या उनके बच्चों ने उन्हें लेटर दे दिया, उन्होंने एडमिट कर लिया, या उसमें से एक दो ने कमीशन में एडमिट कर लिया था। जैसे फॉर एग्जाम्पल ये आदमी है पवित्र मोहन राय, तो पवित्र मोहन राय, डॉक्टर पवित्र मोहन राय द फॉर्मर MLA ऑफ डमडम असेंबली सीट इन कैलकटा डॉक्टर, इसके बहुत से लेटर वहां से मिले हैं फैजाबाद में गुमनामी बाबा के पास करके। ये डॉक्टर पवित्र मोहन राय वाज INA सीक्रेट सर्विस के आदमी थे और इनका नाम हिस्ट्री किताब में आता है। इन्होंने सुभाष बोस ने बहुत से सीक्रेट एजेंट यहाँ भेजे थे ऑपरेशन करने के लिए, तो एक पूरी टीम भेजी गई थी, जैसे फॉर एग्जाम्पल इनकी थी इसमें अमरीक सिंह गिल, पवित्र मोहन राय ये उनका लीडर था, ये सुहिन मुखर्जी, ये सब आए थे, पकड़े गए,
अरेस्ट हो गए, उनको फांसी की सजा हुई, कई लोगों को मार भी दिया गया था। और उनके बारे में, क्योंकि उनके साथ में नेताजी की भतीजी का हस्बैंड भी फंसा था, तो उनकी फैमिली ने अप्रीच की, तो गांधी जी कहने पे कहा जाता है कि ये लोग छूटे थे। तो ये इनका, तो ये इस आदमी का नाम हिस्ट्री बुक में। फिर ये बाद में एमएलए बन गए वेस्ट बंगाल में आजादी के बाद में। डॉक्टर थे मेडिकल, लेकिन वो रेवोल्यूशनरी फ्रीडम फाइट में इन्वॉल्व थे, और ये आईएनए सीक्रेट सर्विस का आदमी था। और ये बाद में जाकर के, लेकिन मैं भी के टच में, फिर उन्होंने पॉलिटिक्स छोड़ दी। मल्टीपल ये आदमी अनिल दास जो था आईएनए सीक्रेट सर्विस का आदमी था। ये डॉक्यूमेंट जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये डॉक्यूमेंट 97 में डीक्लासिफाई हुआ है, तो इसका मतलब पब्लिक डोमेन में नहीं था। गुमनामी बाबा के होते होते, उनके जिंदा होते होते, वो 85 मर चुके हैं। तो इस डॉक्यूमेंट में लिखा हुआ है कि सुभाष चंद्र बोस जब मरने के एक दो दिन पहले वो कुछ लोगों से मिला था, और उसमें से एक आदमी अनिल दास नाम का भी, एसी दास नाम का आदमी भी था। तो ये इस डॉक्यूमेंट में लिखा है, जो डॉक्यूमेंट नेशनल आर्काइव से लिया गया, और ये 1997 में डीक्लासिफाई हुआ है। और डॉक्यूमेंट जो डीक्लासिफाई, जैसे ये डॉक्यूमेंट डीक्लासिफाई हुआ है, ये सुभाष बोस का एक लेटर है, जो सुभाष बोस लेटर लिख रहा है हिकारी किकन को। हिकारी किकन का एक जापानीज इंटेलिजेंस ऑर्गेनाइजेशन है, जो आईएनए और जो सुभाष बोस की गवर्नमेंट और जापान गवर्नमेंट के बीच में लियाजन करती थी, वो उसका नाम था हिकारी किकन। तो हिकारी किकन को लेटर लिख रहा है, वो कह रहा है कि ये अनिल एसी दास को मैं आपके पास भेज रहा हूँ, इसको लड़ाई के बाद जो पोस्ट वॉर वर्क के लिए कुछ, इसको रिवॉल्वर, इसको हैंड ग्रेनेड, इसको कुछ करेंसी गया दी, क्योंकि अंडरग्राउंड जाने वाला आदमी। तो एसी दास अंडरग्राउंड हुआ था, बाद में वो आया करके। ये एसी दास जब इस गुमनामी बाबा से मिलता है, तो गुमनामी बाबा उसको पूछता है कि जब बैंकॉक में मिले थे तो उसके बाद क्या हुआ। और जो उसके लेटर हाउस के पास जा रहे हैं, तो ये बंगला में लिखा है पर कि आई रिसीव टू वायरलेस सेट्स एंड फ्यू रिवॉल्वर्स पिस्टल्स एंड स्टैंड गन फ्रॉम हिकारी किकान। तो वो जो उनकी लास्ट मीटिंग थी, उसके बाद से वो अकाउंट शुरू, एंड ही वांटेड टू नो किस किस आदमी ने सरेंडर के बाद क्या क्या स्टेटमेंट दिया आईएनए के लोगों ने। तो एंड इसमें बहुत सी बात है, तो वो एग्जाम पूरे उनकी जो पहले के कनेक्शन थे वो रिवाइव होने शुरू हो गए लोगों के साथ में। फॉर एग्जाम्पल इस आदमी का नाम है लोकेनाथ चक्रवर्ती महाराज। कुछ कांग्रेसी इनका नाम लेते हैं सावरकर जी को बदनाम करने के लिए, कई बार एक दिखाने के लिए। इसकी महान आदमी का मानता यह है त्रिलोकीनाथ महाराज की, कि ये 30 साल तक जेल में रहे, इनका इतना खतरनाक आदमी मान सकते हैं जमाने में। तो रेवोल्यूशनरी फ्रीडम फाइटर 30 साल तक जेल में रहा, वो मंडले जेल में था, वो काला पानी में। तो ही वाज विद सावरकर जी ऑल्सो, और सावरकर के छोटे भाई का बहुत अच्छा दोस्त था, तो ये उनके सब जान मित्र से जानने वाले। इन्हीं को यूज करके नेताजी वो कोशिश कर रहे थे जान से पहले कि सारे लोग एक होकर लड़ाई करें, तो इन्हीं की मोडेलिटी थी कि थ्रू हिम ही वाज रीचिंग। गणेश सावरकर के छोटे भाई का नाम था, हाँ, तो वो हाँ उनके साथ, क्योंकि इनकी उनसे बहुत अच्छी दोस्ती थी वहाँ पे इनके साथ, बिकॉज ये वो काला पानी में थे। तो कुछ कांग्रेसी बोलते हैं कि जब ये काला पानी में थे तो उन्होंने कभी माफी नहीं मांगी, तो जो पूरा आर्गूमेंट है कि महाराज को बहुत तंग किया गया था लेकिन कभी बोला नहीं, एनी वो अलग इशू है। पॉइंट ये है कि महाराज जेल में रहे, काला पानी में रहे, और मंडले, दो जेलें थी जो बहुत खतरनाक मानी जाती थी, मंडले की जेल और काला पानी। किसी कांग्रेस के नेता को ना मंडले भेजा गया ना यहाँ भेजा, सिर्फ आपके तिलक गए थे मंडले जेल में और सुभाष गए थे मंडले के जेल में, जब वो और बड़ी खुशी से गए थे कि वहां जा रहा हूँ, जहाँ तिलक गए थे उस जेल में। बाकी लोग वो तो महल मूल में ढाते थे, वहाँ पे बढ़िया खाने पीने का इंतजाम होता था, वो चिट्ठी पिट्ठी से लिखते थे। तो ये जो खतरनाक जेलों में ये लोग गए, तो ये आदमी को जब बताया गया, वो बताया गया बड़ी अच्छी कहानी, लेकिन जो उसकी चिट्ठी वहां से मिली है फैजाबाद से गुमनामी बाबा के पास से, तो इसने नाम नहीं लिखा। मैंने नेताजी के भतीजे को लिखा, उसने कहा नाम नहीं लिखा लेकिन महाराज का लिखने का स्टाइल पूरा कि मेरे अंकल को चिट्ठी लिख रहा है। जैसे एग्जाम्पल है, द पर्सन विद हुम आई वॉज लॉज इन मैंडले जेल, सुभाष बोस प्लेड टेनिस एंड पार्टिसिपेटेड दुर्गा पूजा। एक नेताजी का खानदान का आदमी मुझसे बहस कर रहा है कि सुभाष बोस ने कभी टेनिस नहीं खेला, एक्चुअली ही डिड प्ले इन मैंडले जेल, वहां सीखा उन्होंने। आई हैव नॉट फॉरगॉटन हिम, आई एम स्टिल विद हिम इन दिल्ली इन 1948 शंकर लाल रेजिडेंस, आई वॉज विद हिम। शंकर लाल वॉज अ जनरल सेक्रेटरी ऑफ फॉरवर्ड ब्लॉक। आई वॉज विद हिम व्हेन वी टूर्ड यूपी ऑन अ चिली नाइट इन आगरा ग्राउंड, हंड्रेड्स ऑफ पीपल आर वेटिंग फॉर हिम टिल 9 एट नाइट। इनफैक्ट व्हेन आई वेंट टू आगरा फॉर अ टॉक, व्हेन आई वाज गिविंग दिस लेक्चर, समबडी टोल्ड मी कि हिज ग्रैंडफादर वाज प्रेजेंट व्हेन नेताजी गिव अ लेक्चर इन आगरा, तो दे हैड गॉन टू आगरा, सुभाष बोस वाज देयर इन आगरा, व्हाटएवर। आई एम ईगरली वेटिंग फॉर द सेम पर्सन, द ऑप्रेस्ड एंड टॉर्चर्ड पीपल ऑफ ईस्ट पाकिस्तान आर वेटिंग फॉर हिम। ये जो महाराज थे ये ढाका ईस्ट पाकिस्तान के साइड में थे, वहां बहुत से रेवोल्यूशनरी आए, तो इन्होंने वो जगह नहीं छोड़ी, तो वही रहे, और इन्होंने पाकिस्तान गवर्नमेंट को बहुत तंग किया है वहाँ, बहुत जबरदस्त। तो उसकी इस मामले में वहाँ भी लोग इज्जत करते हैं बांग्लादेशी आज के जमाने में, कि उसको भी ये फ्रीडम फाइटर मानते हैं। और ये सन 70 में भारत आए थे, इनको पार्लियामेंट में फेट किया गया, बहुत बड़े आदमी थे, इंदिरा गांधी मौजूद थी वहाँ पे, और उनको कहते अपने हाथ से इंदिरा गांधी ने उनको मिष्टी खिलाई, जब मीठा देने को दिया, सर्व किया खाना, और यहाँ हार्ट अटैक से दिल्ली में उनकी डेथ हुई है।
तो ही वाज अ वेरी वेल नोन फिगर, बट क्योंकि उनके नाम किताबों में नहीं आते तो हमें लगता कि ये कौन थे. तो ये बोल रहा है कि द ऑप्रेस्ड एंड टॉर्चर्ड पीपल ऑफ ईस्ट पाकिस्तान आर वेटिंग फॉर हिम. और ये आपको सेंटीमेंट सब लेटर में दिख रहा है कि हम लोग बुड्ढे हो गए, बाहर निकले कितना टाइम रहेगा, कितना हमको इंतजार करना पड़ेगा, इस तरह के लेटर. और वो जो भाषा यूज उनके लिए कर रहे हैं उसे कंपेयर कर रहे हैं भीष्म पितामह के साथ में, इस तरह का आपका स्ट्रेचर है. सो एंड सो फॉर नाउ दी इन एसेंस व्हाट ही सेइंग कि दैट इन देयर वाज अ जेंटलमैन कॉल्ड श्यामलाल जैन ऑफ मेरठ हु अपीयर्ड बिफोर खोस्ता कमीशन 1970-73 एंड इन अ डिपोजिशन बिफोर द कमीशन ही स्टेटेड दिस थिंग अकॉर्डिंग टू हिम दैट ही पंडित जी रिसीव सम इंटेलिजेंस फ्रॉम सम सोर्स and that and then Pandit ji asked Shyamlal Jain to he dictated a letter which he sent Pandit ji was wanted to send to Clement Attlee and that Subhash Bose has escaped in front of hum logon ne record nikal diye sare national hum logon ne access kiya to this is the record on the basis of which Swami is talking about. So this for example witness this is a court proceeding before the Khosla commission and he said Mr. Nehru began to take then he mentions this thing, he is recalling from his memory. Please understand he is It's not exactly what Swami is saying. He's putting his own spin on it. What he's writing is that Russian territory and he has, war criminal has been, Stalin has given him shelter. He has been given shelter. Subhash Chandra Bose is not a prisoner, something, he's been given shelter and he's in breach of treaty with you. So he is not talking about Netaji being killed as such. He's only talking about Netaji being given shelter by Stalin, which is exactly what happened. And then, if you believe, I don't put much credence to Shyamlal Jain's testimony because too late, and I would rather believe the testimony of an IB man who said a similar thing but a different time, different context. But I won't put much faith on Shyamlal Jain's testimony. You cannot bring down a man like Pandit ji like this so easily and with this kind of evidence. The only problem that if you believe Shyamlal Jain's testimony, Shyamlal Jain never said Netaji was killed in Russia. He's only quoting one part of his testimony. The second part of testimony, the same Shyamlal Jain said that I met Netaji in UP in 67. So Dr. Swami is not quoting this testimony in right in this context. So Shyamlal Jain's evidence, if you were to believe, then you should believe that he claimed that Netaji was alive and he was in UP and he had met him. But you are quoting some other part of it where it you are saying something else which was not implied. Anyway, all the same. Now, with this we come to, so I am of the belief that he did not die in the plane crash, he was in Russia, but unfortunately we have found no evidence to show that he was killed in Russia. Now comes the part, the reason why you and I are sitting here and talking to each other. I mean, I was in Wardha last night and then Latur, I'm going to Calcutta, then I'm going outside and I've been going everywhere. What is why this sudden interest in Subhash Bose in this age and time, 2019? Primarily young crowd, most of the time we get young people. I've done the same sessions in IITs and even MIT Boston and so many other places, universities, etc. Why this sudden so much of interest in Subhash Bose in a country which has no little sense of history? I mean, we've had so many tragedies. I mean, in 47 we lost about 1 million people. After 1 year, nobody remembered them. इतने आए इतने चले गए इतनी कंट्रोवर्सी ये सब भूल जाते हैं लोग आजकल. तो लोगों को ये नहीं पता नरसिम्हा राव कौन था, वो हमें पता है ना कि भैया नरसिम्हा राव की उनसे पहले हमारी हालत क्या थी. आजकल तो बच्चों को बहुत आसान हो गया कि वो सारे फोन फान सब गैजेट मिल जाते हैं, हमें पता है हमने क्या जिंदगी बिताई है जमाने में, है ना सर, कितना बुरा टाइम देखा हम लोगों ने. तो वो था कि तो लोग सब भूल जाता लोग इतना वो कहाँ 1945 में मरा हुआ बाबा दम जमाने के ग्रेट ग्रैंड फादर के टाइम की इतना क्यों क्या चलता आ रहा है अभी क्यों हम डिस्कस कर रहे हैं सामने. तो रीजन था कि एक ग्रुप हम लोगों ने हुआ कहता कि 2005-06 में जब ये मुखर्जी कमीशन काम कर रहा था नेताजी इंक्वायरी पे तो इलेक्शन हुए, इलेक्शन के बाद कांग्रेस ही पावर में आ गए तो तब हमको समझ में आ गया कि भैया ये केस क्या कम से उनका एक ट्रैक रिकॉर्ड है. मैं उस रिकॉर्ड के बेसिस पे कह रहा हूँ, मेरे को पर्सनल खुद किसी के साथ नहीं है कि उनका एक ट्रैक रिकॉर्ड है कि ये पावर में आ गए तो ये केस खत्म होगा, रिपोर्ट रिजेक्ट कमीशन की होगी जो भी अगर उनके एडवर्स आएगी. तो मैं और मेरे कुछ दोस्त इकट्ठे हुए तो उसमें से हम लोग विशाल शायंतन और मैं तो दिल्ली में थे, चंद्रचूड़ टाइम पर लंदन में था और श्रीजीत जो है वो या पत्रवेंद्र में रहता है. तो हमने कहा और भी लोग थे तो हम लोग सारे पार्ट्स में इकट्ठे हुए, हम लोगों ने कहा कि क्या करें क्या ना करें. अब हमको बड़ा इंटरेस्ट था, हमें लगा लेकिन पब्लिक को इंटरेस्ट नहीं है. पब्लिक को इंटरेस्ट करने के दो ही तरीके हैं, या तो आप उसमें किसी पॉलिटिकल पार्टी को ले जाएं, किसी ऑर्गेनाइजेशन के पास जाएं, कुछ भी करें, लेकिन ये जब तक ये मुद्दा पहले पन्ने पे अखबार में नहीं आएगा, मीडिया में हाईलाइट नहीं होगा, तब तक इस केस का कुछ काम नहीं होगा. और हालत ये थी कि कोई पॉलिटिकल पार्टी इसमें इंटरेस्टेड नहीं ना आज तक. पहले ये जो कहानियां लोग दे रहे हैं कि पॉलिटिकल मुद्दा, कोई पॉलिटिकल मुद्दा नहीं, किसी को देने का इंटरेस्ट इस बार में उसमें नहीं है,
कोई मंत्री मंत्री किसी पॉलिटिकल पार्टी का 2 मिनट टाइम देने को तैयार नहीं है इस केस में, कोई किसी को इंटरेस्ट नहीं है। मीडिया की प्रॉब्लम, मैं खुद मीडिया में रह चुका हूं, कोई मीडिया का जो सीनियर रिपोर्टर बात कर लेगा वो किसी एडिटर के पास फालतू का टाइम नहीं कि बैठ के 2 घंटे से बात बात सुनेगा आपकी, वो किसी का टाइम नहीं। वो कोई अगर स्टोरी आती भी थी पहले तो संडे के एडिशन में लगा दी 4 कॉलम की स्टोरी, उसमें उससे बात कर ली, उससे बात कर ली, कंक्लूजन नहीं देना कोई, या डर के मारे जो है सेंसिटिव बातों को डिस्कस नहीं करना, या कोई बातें आती भी थी तो टैबलॉइड में आएंगी तो वो लोग बिलीव करते नहीं। अब ऑर्गेनाइजर में क्या छपा, पंजने में क्या, उसको मेन स्ट्रीम वाले उसको नहीं मानते, उसको क्रेडिबल नहीं मानते। तो इस तरह से ये सारी कहानी दबी हुई थी। अब चक्कर है किसी को इंटरेस्ट नहीं है। तो मैं तो मीडिया का था तो हम तो नेताओं का नहीं जानते थे, हमने कहा पॉलिटिकल की पार्टी के पास कैसे जाएंगे, पहले हमें मीडिया में बात करनी पड़ेगी। तो मीडिया में करने के लिए कैसे उनको हम फॉर्मेट दें कि वो उनको समझ में आए, तो ये बात तो हमें समझ में आ गई थी कि सुभाष चंद्र बोस तो को किसी में इंटरेस्ट नहीं है, तो वो तो मीडिया वाले हमारे नहीं लेंगे, मतलब जो सीनियर जर्नलिस्ट है, और ले भी लेंगे तो उसको ऐसे क्लोज करेंगे कि वो उसका फायदा नहीं, वो जब तक प्राइम टाइम डिस्कशन ना होगा, अर्णब गोस्वामी ना उस पर चीखे तो मजा नहीं आता। ये तरीका समझाएगा लोगों को, जब तक आप उस लेवल पे नहीं जाएंगे कि प्राइम टाइम पे डिस्कशन हो तो कोई इशू नहीं होता हो। तो उसमें फिर हमने कहा कि सुभाष बोस तो नहीं चलेगा, लेकिन वो सूचना का अधिकार RTI 2005 में आ गया था, तो हमने कहा कि वो हिंदी में कहा था कि कान पकड़ने के 2 तरीके, यूं पकड़ने का और यूं पकड़ने का, कि उल्टा कान पकड़ो, आप नेताजी की बात मत करो, हम बात करेंगे ट्रांसपेरेंसी की, सीक्रेसी की, और सीक्रेट फाइल बाहर आनी चाहिए, डीक्लासीफाई करो। और डीक्लासीफिकेशन की जो चीज है, ये जो जिस चिड़िया का नाम है डीक्लासीफिकेशन, ये यूरोप अमेरिका बहुत मशहूर है, और जो दिल्ली में जो साहब लोग बैठे हैं, आधे अंग्रेज जो है, काला अंग्रेज को कहते हैं, ये दिमाग तो उनका नहीं होता, चमड़ी यहाँ रहती है, शरीर यहाँ होता है, आत्मा तो उनकी वो न्यूयॉर्क में घूमती होती है उस पार्क के अंदर, वो सेंट्रल पार्क में, कि जो चीज वहां पे हिट है वो यहाँ लोगों को समझ में आती है। आपको एग्जाम्पल देता हूँ, मान लीजिए कि आप सब लोग समझ आ रहे हैं नागपुर के निवासी हैं, तो इसके बैकग्राउंड है आप लोग का कि यहाँ थिंकिंग पैटर्न है, लोग सोचते हैं, बहुत पढ़ते लिखते हैं। आप मुझे बताइए कि अगर मैं आपके सामने भारत में कहीं भी जाऊं और मैं लोगों के सामने 2 तरह के एविडेंस पेश करूं कि मैं पटना गया था, पटना में मुझे प्रोफेसर प्रसाद मिले, उन्होंने मुझे बोला कि सुभाष बोस की डेथ लंकेश में नहीं हुई, ये एक एविडेंस है मेरे हिसाब से। दूसरा मैं बोलूं कि मैं कंटैकी में गया था, मैं उधर लुईविल के अंदर अमेरिका में, वहां मुझे मिस्टर एंडरसन मिले, एंडरसन ने मुझे बोला कि सुभाष बोस की डेथ नहीं हुई थी। इन दोनों में से अगर मैं पब्लिक के सामने, किसको मानेंगे वो, चाहे वो एंडरसन वहां घास क्यों ना काटता हो, तो वो ठीक बोल रहा है क्योंकि वो उसकी चमड़ी सफेद है उसकी। आधी तो हमारी चमड़ी ने धोखा दे दिया, नहीं तो वो किताबें जितनी आपकी मिलती है एयरपोर्ट में कोई नहीं पढ़ता भैया, वो सब दिखाने के लिए स्टीव स्पेलिंग, तुम्हारे को पता नहीं स्टीव जॉब के कभी जिंदगी में, अगर ढाका तो मैं देखा नहीं हो तुम किताब पढ़ोगे ओबामा की बीवी के बारे में, तो तुम्हें पता क्या उसमें लिखा क्या, उसमें अजीब अजीब सी कहानियां देश में रिव्यू आ रहे किताबों के, रैकेट अपना जबरदस्त कि वो आपकी वो पाकिस्तान के फॉरन मिनिस्टर ने किताब लिखी है, मुझे क्या मतलब, मुझे मैं पागल हूँ जो पैसे खर्च करूंगा उसने, वो भुट्टो की ग्रैंड, वो जो बनीजर भुट्टो की बदनीस जो थी वो फातिमा भुट्टो ने किताब लिखी है, तो मैं क्या करूँ उससे, मुझे क्या मतलब उससे, उसमें इंडिया के बारे में कुछ नहीं है, सारे रिव्यू बड़ा अच्छा जी, बड़ा अच्छा जी बोलती है, बड़ी सुंदर है, तो ये ऐसा तरीका नहीं होता, मतलब लोग जो ये टशन में जो किताबें पढ़ी जाती है ना, लेकिन धंधे से चलता है, किताबें कंटेंट पर नहीं चलती है, मार्केटिंग पे, ब्रांडिंग पे। आप जाइए एयरपोर्ट में देखिए कौन कौन सी किताबें रखी वहां पर, इसने मुझे बोला वो पढ़नी, मैंने वो कौन सी, वो अपनी हैरी पॉटर, समबडी इन माय फैमिली, तो मैंने कहा जी हैरी पॉटर जो किताब है वो बेसिकली एक उस बच्चे के लिखी गई है जो यूरोपियन कंट्री में पला बड़ा हुआ है, तेरे को तो अंग्रेजी के 2 सेंटेंस लिखने नहीं आते, तू क्या पढ़ेगा हैरी पॉटर, ऐसी टशन में वो लेके पढ़ के 400 पन्ने के हैरी पॉटर बनेंगे, क्योंकि वो अंग्रेज, जब हम छोटे थे आपको याद होगा ऑन दैट लाइन, हम जब छोटे थे ना ये फिल्म आती थी स्पाइडरमैन स्टार वॉर्स, कहते बच्चों की फिल्म है कैमेट्रिक है, तो आज वही स्पाइडरमैन हिट होती है, क्यों, क्योंकि उसको पता है, वो फौरन आ गया ना क्या ये तो बड़ी अमेरिका बड़ी फिट पिक्चर है, बेटा हिट पहले भी थी पर आपको दिमाग नहीं समझने का कि उस जमाने में कैसे उन्होंने क्रिस्टोफर रीव को उड़ता दिखाया उन्होंने बिना स्पेशल इफेक्ट्स के उस जमाने के। तो ये परसेप्शन होता है कि जो वेस्टर्न कंट्रीज में चलता है जो तुम को पसंद वही बात करेंगे, कम से कम ये रवैया आपकी एलीट क्लास का जो कंट्री चलाती है, कंट्री आपको मैं नहीं चलाते, तो उसके हिसाब से डी क्लासिफिकेशन की बात करो, चाहे तुम्हें सुभाष बोस पसंद हो चाहे ना हो, तुम चाहे बैठे कम्युनिस्ट पार्टी के लोग अंदर बैठे उसको गाली देंगे, लेकिन पब्लिकली उनको बोलना पड़ेगा कि हाँ फाइलें पब्लिक होनी चाहिए, कोई आदमी अपना उल्लू नहीं बनाएगा पब्लिकली बोल के यहाँ भी फाइल सीक्रेट होनी चाहिए। तो उसको हमने स्टार्ट किया और हम लोगों ने RTI सूचना का अधिकार इस्तेमाल किया और हमने पहली, मेरे को अवार्ड मिलना चाहिए जो हमने काम किया उसके लिए, बाद में कोई और किसी को तो अवार्ड मिल रहा था। तो हमने क्या किया कि हम लोगों ने, क्योंकि सरकार ने आपको बताया कि इन लोगों ने ये जो बनाई थी गृह मंत्रालय, अपने पाटिल जी ने मुखर्जी की रिपोर्ट डिसमिस कर दी बिना कारण बताए, तो हमने उनको उनको बोला कि आप हमें कुछ डॉक्यूमेंट हमको दिए जाए
जो सुभाष बोस के मरने से जुड़े हुए हैं। तो छूटते ही आंसर आ गए कि नेशनल सिक्योरिटी हम नहीं देंगे आपको, ठीक है। फिर आपको पता है एक आरटीए में प्रोविजन होता है कि अगर आप सरकार से सवाल पूछते हैं और आप सवाल से आप खुश नहीं है तो आप लोग पहले सरकार में कंप्लेन करते हैं, हायर मिनिस्टर लेवल पर होता है। नॉर्मली गवर्नमेंट आपको आंसर जो दे दिया उसके बाद में वो दुनिया बदलता है, वो चेंज नहीं करते कभी। वो ये ब्यूरोक्रेट बड़े पक्के होते हैं, ये अपनी जात बिरादरी होती है इनकी। एक बार एक फॉरेन सेक्रेटरी लिख दिया उसके बाद जो भी आएगा वो कहेगा भैया लकीर की फकीर है, मैं चेंज नहीं करूंगा, तुम जो मर्जी कर लो। तो ये चेंज नहीं करते लोग। तो उसके बाद में होता है कि आप हमारे में फायदा होगा कि वो आदमी ने डर के मारे हमको जो आंसर दिया उसने कहा हम रिकॉर्ड नहीं देंगे और आगे उसने कुछ लिखा नहीं, तो हमने सीधा कंप्लेन कर दी सेंट्रल इन्फॉर्मेशन कमीशन में, क्योंकि जब आपको पसंद मतलब आप सेटिस्फाई नहीं हो तो आप सीआईसी में, तो सीआईसी में ही जाके केस एजिटेट हुआ। और जब ये सीआईसी में गया तो पहले मेरे दोस्त ने मुझे बोला चंद्रचूड़ ने किया तुम क्यों नहीं इसको आरटीए फाइल करते, मैंने कहा यार वो तो देंगे नहीं आपसे, क्या बेकार में टाइम वेस्ट करना, मैं जर्नलिस्ट था तो हमारे तो मेंटेलिटी सिनिकल हमारे तो हम वैसे ही नेगेटिव सोचते हैं। मैंने कहा वो इन्फॉर्मेशन देंगे नहीं, क्या करना है देख, क्या फायदा जाने का वहाँ पे। फिर मेरे को समझ में आया कि यार नेगेटिव खबर तो अच्छी खबर होती है, वो तो वही पहले बनने में आएगी कि वो नहीं देंगे, तो वही बात हुआ, वो मना कर दिया उन्होंने। वो हमने उठा के सोरिया टाइम्स ऑफ इंडिया में सब जगह पहले पन्ने में कि गवर्नमेंट के पास रिकॉर्ड है देने को तैयार नहीं। Now in 2006 onwards this entire process started of Netaji secret files, family ने नहीं किया था, हमने किया था। और उसके बाद में जब ये हम लोग काम कर रहे थे, जिन लोगों को ये काम करना चाहिए था हमारे इतिहासकार, वो बैठ करके ये हरकतें कर रहे थे, वो पब्लिकली, हिम्मत देखिए, पब्लिकली बैठ के मजाक उड़ा इस केस का। कौन आदमी जो अपने आप को हिस्टोरियन है, मेरे तो नंबर नहीं आया था, मैं तो बड़ी मुश्किल से पास हूं हिस्ट्री के अंदर, कौन आदमी जो इतिहासकार है वो ये बोलेगा कि रिसर्च करना वेस्ट ऑफ टाइम है। मेरा आपको राजीव गांधी की मृत्यु में इंटरेस्ट हो आप रिसर्च कीजिए, मैं आपको रुकूंगा नहीं। और मैं ये नहीं बोलता कि वो बेकार है, उसका वो आदमी का इंटरेस्ट सब करेगा, हर एक चीज सर्च होती है। आपको मैं पेपर दिखाऊंगा जो इंडियन काउंसिल ऑफ हिस्टोरिकल रिसर्च में क्या क्या पेपर सर्च, हिस्ट्री का मतलब ये है, रिसर्च तो कॉकोच पेपर भी होती है, रिसर्च तो लोग मक्खी भी करते हैं, रिसर्च को आप नहीं रोक सकते, नॉलेज का ऐसा होता है। इस तरह की बातें सारे वो लेफ्टिस्ट टाइप कांग्रेस पार्टी हिस्टोरियन की प्रोब इनटू नेताजी केस इज अ वेस्ट ऑफ टाइम एंड वेस्ट ऑफ मनी। मैं नौकरी तुम्हें ले रखी है, तुम लोगों ने पार्टी का नाम ले लेके तुम्हें प्रॉब्लम हो रही है। और शर्म की बात यह है उसमें कि जो अपने खास को जो नेताजी का होम स्टेट है बंगाली हिस्टोरियन, वो सबसे आगे बढ़ चढ़ के उल्टी सीधी बातें बोलते, उन्होंने बहुत पूरा केस खराब किया। जैसे ही हमारे हिस्टोरियन सुमित सरकार, इनका नाम है कोई मशहूर कर दूंगा पूरी दुनिया में आप जाकर के, हाँ वो इनके मेरे बीच में कॉमन फ्रेंड है, वो उनको पता मैं बोलता हूँ, और तुमने कहा ये तुम्हारा स्टेटमेंट छपा इंडियन एक्सप्रेस में, द सब्जेक्ट ऑफ नेताजी'स डेथ इज सो बोरिंग एंड अनइम्पॉर्टेंट दैट आई डोंट इवन फील लाइक रिएक्टिंग टू इट। डेढ़ घंटे से बैठ के आप मुझे सुन रहे हो, कह रहा है सब्जेक्ट बोरिंग है, बोरिंग तो कम से कम नहीं है ना, क्योंकि तुझे पसंद नहीं है तुम्हारे में तो लाल सलाम पत्री कौन सा, मुझे पता नहीं लाल सलाम टाइप कौन, तुम्हारे को इंटरेस्ट नहीं है, मत कर रही है, तेरे देख करने से क्या होता है। हमारे तो एकता कपूर मैडम ने फिल्म बना दी उस पर, हम तो उससे खुश है, मुझे कोई मतलब नहीं हिस्टोरियन से, आई एम नॉट ए हिस्टोरियन, आई डोंट वांट टू बी, आई एम अ जर्नलिस्ट, आई डोंट गिव अ डैम टू हिस्टोरियंस। हमारी वजह से डॉक्यूमेंट बाहर आ गए, तुमको तुम क्या बताओगे मुझे हिस्ट्री। ऑल बालाजी बोस डेड एंड लाइव गार्नर हाफ ए मिलियन व्यूज इन 10 डेज, सब यंग लड़के लड़कियां देख रहे हैं दुनिया भर में, तुम कहते हो इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट नहीं है, ये लोग पढ़ाएंगे, इन लोगों ने कितना लोग का ब्रेन वॉश किया होगा ऐसी मेंटेलिटी लेकर के। आप ये बोलो क्यों मर गए प्लेन क्रैश में, आप बोलिए कि सारी गलत, पर ये नहीं आप बोल सकते कि इंटरेस्टिंग, यार इंटरेस्टिंग तो मर्डर मिस्ट्री सबको मजा आता है। एक ये किसने कह दिया, एक मुझे भाई मिला वो उधर कोई पार्टी का, उसने कहा जी तो लोग को अच्छा लगेगा, मैंने कहा मैं तो पाकिस्तानियों को इंटरेस्ट डालूंगा, आप तो माशाल्लाह हिंदुस्तान के लोग, ये तो पाकिस्तानी इसमें इंटरेस्ट ले रहे आजकल, तो ये किसने बोल दिया कि इंटरेस्टिंग नहीं, इंटरेस्टिंग सबको मजा आएगा। आप डिसएग्री कर सकते हैं कि भाई वो जो बात बोल रहा है मैं एग्री नहीं करता, इंटरेस्टिंग तो है यार। इतना मैंने बोलती है मुझे क्या मतलब, समय से क्या बोलता है जी। उसके बाद मैंने 2012 में किताब लिखी इंडियाज बिगेस्ट कवर अप, जिसपे ये सीरीज बनाया था, उन्होंने सॉरेज पैक किया था, तो मैंने सारा डाटा लेकर के उसमें डाला समझाया करके, और फिर हम लोग कलकत्ता में गए, अब वहां लोगों में शौक इंटरेस्ट है, आफ्टर ऑल सडनली लोगों में इंटरेस्ट वहीं पे जाता है, उनका होम स्टेट है, सारे नेशनल आइकन जो है नेशन के होते हैं, शिवाजी महाराज हमारे भी हैं जैसे आपके, लेकिन आप में जो अटैचमेंट होगी वो हम सड़क, क्योंकि आप लोग ज्यादा क्लोज में, वही सुभाष बोस का है कि सुभाष बोस हमारे भी हैं, लेकिन जो उनका क्लोज में है फैमिली वाले हैं और उनके जो उनके स्टेट के लोगों में ज्यादा अटैचमेंट है, चाहे वो परसेंटेज 10% 15% क्यों ना हो। तो वहां जाकर के हम लोग नेताजी की फैमिली से मैं मिला, मेरे दोस्त मिले, उनको जाके बोला कि जब तक आप लोग सड़क में बाहर निकल के नहीं आओगे, इवेंट्स क्रिएट करने पड़ेंगे, प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी पड़ेगी, इवेंट करने पड़ेंगे, एक अवेयरनेस करनी पड़ेगी, तब तक ये इशू गर्म नहीं होगा, और इसी बहाने आपको कभी ना कभी इशू पॉलिटिकल क्लासों की डॉक्यूमेंट डिक्लासिफाई मैं अपने करेंगे। ये जो लोग बोलते हैं ना पॉलिटिकल इशू नहीं, पॉलिटिकल नहीं तो धार्मिक है, डॉक्यूमेंट डिक्लासिफाई करने के लिए मैं किसी मंदिर में जाऊंगा क्या,
वो तो पॉलिटिकल पार्टी तो करेगा, कौन करेगा, वही बनाएंगे ना मंत्री, तो उसके करने के लिए आपको किसी के ना करना पड़ेगा, तो इशू कर रहे। तो हम लोगों ने वो इशू बिल्डअप करना शुरू कर दिया, रैलियां निकालनी शुरू करी और हमारे मीडिया के बंधुओं ने काफी मदद की उस टाइम पे हमारी, सारे मिलके सुभाष। अब ये अजीब सी मतलब है कि अगर मैं पब्लिक को बोलूं कि मैं चाहता हूं कि नेताजी की फाइल पब्लिक हो तो बोलेंगे पैसे कमाने के लिए कर रहा है, लेकिन सुभाष बोस की फैमिली को आप ये नहीं बोल सकते कि वो तो उनका ब्लड रिलेटिव है, चाहे वो लोग किसी और खान से कर रहे हो, लेकिन हम लोग को नहीं मानेंगे लोग, हमारा कद इतना बड़ा नहीं था उस टाइम पे, अभी भी नहीं है, लेकिन कहा कि ये हमने रैलियां निकाली और उसका रिजल्ट ये हुआ कि पहले जैसे अभी आपने बोला था कि आज ही के दिन ममता बनर्जी गवर्नमेंट ने 64 इंटेलिजेंस फाइल, अरे ऐसा देश जहां पे कागज का टुकड़ा बाहर नहीं आता था, ये वो देश है जनाब जहां पे हेंडरसन बुक की रिपोर्ट पब्लिक नहीं है, आज से 10 साल पहले आपके नेशनल आर्काइव में सारे अंग्रेजों के जमाने के रिकॉर्ड थे, ये तो एक कहानी कौड़ी किसी को देने को तैयार नहीं है रिकॉर्ड के नाम पे, ऐसे ये लोग घाक किस्म के लोग हैं, बताऊंगा आपका इनका रिकॉर्ड अभी दिखाऊंगा लोगों का, कि जिस देश में कागज का टुकड़ा बाहर नहीं आता था, डीक्लासिफिकेशन किस चिड़िया का नाम है किसी को नहीं मालूम था, हिस्टोरियन उसको सपोर्टिंग करते थे, उसमें हमने ऐसा धमाल करा कि टेलीविजन के सामने फाइलें निकालने का के लोग आए और उस पर से लोगों ने वर्डिक्ट दिए, तो ये पहला काम किया। और जिस बंगाल में नेताजी का नाम पहले पन्ने में नहीं आता था उसका रिजल्ट ये हुआ कि सारे पेपरों में भैया पहले पन्ने में खबर, इससे ये इशू बिल्डअप होना शुरू हुआ, इसलिए हम लोग आज बैठे हुए, और ये कारण था करने से कि उसके बाद हम लोग उसी अक्टूबर 2015 में हम नेताजी के परिवार के लोग, मेरे मित्र और मैं, जनरल बख्शी वगैरह, हम लोग प्रधानमंत्री से मिले, ये सब सब टेलीविजन में दिखाया था, बहुत जबरदस्त प्रोग्राम था, और वो आपके सामने था कि उन्होंने बोला हम कुछ करेंगे, और फिर मोदी गवर्नमेंट ने फाइलें निकलनी शुरू करी, तो ऐसे करते करते इस तरह की फाइलें बहुत बाहर निकल के आई हैं। तो ये जो जो मैंने आपको बताया था, मैं आपको उस मुद्दे पर लेके जाता हूँ कि हमने 2006 में जब ये अपना ग्रुप बनाया मिशन नेताजी का, मेरे दोस्तों मैंने, और हमने कहा कि हम लोग आरटीए फाइल करेंगे, हमने गृह मंत्रालय में एक आरटीए फाइल करी और हमने उनसे कुछ कागज मांगे, 202 कुछ कागज की लिस्ट हमने बनाई, उनको दी, उनको वो लिस्ट सीक्रेट थी बाय द वे, तो उनको लिस्ट थी मैंने, और वो उन्होंने कहा कि हम नहीं दे सकते आपको, नेशनल सिक्योरिटी है। उसके बाद ये मुद्दा चला गया हमारा अपनी सेंट्रल इन्फॉर्मेशन कमीशन के सामने, तो सेंट्रल इन्फॉर्मेशन कमीशन में प्रोफेसर सॉरी डॉक्टर ए एन तिवारी नहीं वो एन तिवारी डॉक्टर नहीं ए एन तिवारी जी जो फॉर्मर रेवेन्यू सेक्रेटरी थे, उन्होंने वो केस हैंडल किया और उन्होंने फिर बोला कि केस बहुत, क्योंकि कुछ घटनाएं घटी वहाँ पे, गृह मंत्रालय के लोग कुछ वहाँ के कुछ गड़बड़ कर रहे थे, तो जब ये कोई केस एक्स्ट्राऑर्डिनरी हो जाता तो जो इन्फॉर्मेशन कमीशन की एक्स्ट्राऑर्डिनरी बेंच के पास चला जाता है कि वहाँ पांचों कमिश्नर सुनते हैं उसको आकर के, तो तिवारी साहब ने उसको, ये सब रिकॉर्ड पर है, गूगल करेंगे मिल जाएगा आपको, तो उसके ऑटम में दिखाई देगा, तो तिवारी जी ने ये केस रेफर कर दिया उनकी फुल बेंच को, तो फुल बेंच मतलब तो एक बगैर वो इन्फॉर्मेशन कमीशन का जो ऑफिस में पूरा जुडिशियल ऑलमोस्ट कोर्ट टाइप होता है कि आपके सारे कमिश्नर बैठते हैं यहाँ पे और यहाँ पे आप बैठेंगे, तो हम लोग यहाँ बैठे थे 3-4 दोस्त और यहाँ गृह मंत्रालय के लोग आईबी के लोग आए थे, यहाँ पे वजात हबीबुल्ला जी ही वॉज दी चीफ इन्फॉर्मेशन कमिश्नर, प्रोफेसर डॉक्टर ओबी केजरीवाल इज अ फॉर्मर डायरेक्टर ऑफ द नेहरू मेमोरियल लाइब्रेरी, ही वॉज द एडिटर ऑफ द गांधी कलेक्टेड बुक्स, वेरी रिनाउंड हिस्टोरियन, तो केजरीवाल साहब वहाँ थे, पद्मा सुब्रमण्यम, वो सब की गवर्नमेंट के टॉप लेवल के रिटायर्ड लोग थे जो पिछली गवर्नमेंट ने अडॉप्ट किए, 2006-07 की बात है, प्रोफेसर ए एम अंसारी जामिया मिल्ला के प्रोफेसर, तो ये सब लोग चारों पांचों कमिश्नर और लेड बाय बजाज साहब और हम लोग यहाँ पे, और वहाँ पे हमारी भिड़ंत हुई है, वो तो हमको ऐसे डील करें जैसे हम लोग के दुश्मन कंट्री होता है, ऐसे आईबी वाले कौन आदमी है, तो यार इनका माइंडसेट वही अंग्रेजों के जमाने का, ये होते कौन है डॉक्यूमेंट मांगने वाले हमसे, ऐसे मतलब उनका मानस। उन्होंने वहां की दो बातें बड़ी अच्छी बोली, रिकॉर्ड पर एवरीथिंग व्हिच आई एम टेलिंग इज ऑन रिकॉर्ड, तो इतना खुल के इसलिए बोल रहे हैं कि रिकॉर्ड पे है, मुझे कुछ चिंता नहीं है, वोट में केस करो कि मैं उठा नचा दूंगा। उसने रिकॉर्ड पे ये बोला है कि गृह मंत्रालय के पास में 70,000 पन्ने हैं जो सुभाष बोस की डेथ से जुड़े, सिर्फ होम मिनिस्टर के पास में, और उसमें से कुछ पेपर ऐसे ही, रिकॉर्ड की बात करो, उसमें से कुछ पन्ने इतने सेंसिटिव हैं कि इफ डिस्क्लोज कोट इट मे लीड टू लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम अक्रॉस द कंट्री स्पेशली इन वेस्ट बंगाल अनकोट, कि कुछ पन्ने ऐसे हैं इतने सेंसिटिव हैं कि अगर रिलीज करेंगे तो देश में लॉ एंड ऑर्डर की प्रॉब्लम होगी, खासकर वेस्ट बंगाल जो सुभाष बोस का ऑफिस थी, उसका होम स्टेट है। तो ये जब बात हुई तो कमीशन हमारी आपस में भिड़ंत हुई है और कमीशन ने हमारे फेवर में जजमेंट दिया, उसने कहा नथिंग डूइंग, आपको ये जो उन्होंने 202 लिस्ट बना के दी है डॉक्यूमेंट्स की, आप इनको वो डॉक्यूमेंट देंगे और ये 70,000 जो आपने एडमिट किया है हमारे पास में, ये आपको छुपा के रखने का मतलब नहीं है, ये जमाना बदल गया, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का जमाना चला गया, आप राइट टू इन्फॉर्मेशन का जमाना है, आप ये सारे डॉक्यूमेंट निकाल करके आप ये नेशनल आर्काइव में ट्रांसफर करो। तो उसके रिजल्ट में उन्होंने 202 में से 91 डॉक्यूमेंट हमको दिए, सेंसिटिव नहीं दिए,
वाकई दे दिए 91, नहीं वो भी अच्छे थे, मैंने कहा जो भी कागज का टुकड़ा मिलता हम तो खुशी से ले लेते हैं, भागते चोर की लंगोटी से। दूसरा ये था कि वो जो 70,000 जो पन्ने थे उसमें से उन्होंने 10,000 के आसपास डॉक्यूमेंट पेजेस को क्लिपेजेस, नॉट फाइल्स, पेजेस, मतलब फाइलें मेरे ख्याल से होंगी 1,000 के पास होंगी, 70,000 प्लस पेजेस थे, तो उसमें से 10-12,000 का मेरा कैलकुलेशन है कि 10-12,000 पन्ने इन्होंने कमीशन के ऑर्डर के बाद में गवर्नमेंट ने क्लियर कर दिए, और ये बात है 2010 की, तो उस टाइम तो बीजेपी पावर में नहीं थी, तो 2010 पे वो क्लियर किया। और आपको पता है कि जब डॉक्यूमेंट आते हैं नेशनल आर्काइव में तो टाइम लगता है, उसको प्रोसेस किया जाता है, कैटलॉगिंग बनती है, तो करते करते 2014 के नवंबर में ये डॉक्यूमेंट पब्लिक डोमेन में आ गया। अब किसी को पता था नहीं, हम लोग ही थे, तो हम मैं जाके चला गया नेशनल आर्काइव में देखने के लिए डॉक्यूमेंट में क्या है। अब होता क्या है जी, जब कोई देखो इंसान से गलती होती है, कोई भी हो चाहे आप हो चाहे गृह मंत्रालय के लोग हो, होता क्या है जी, आप इतने हजारों पन्ने जब रिलीज करते हो तो कई बार गलती से ऐसी चीज निकल जाती है जो आपको निकालनी नहीं होती है। ये गलतियां अमरीकी अमरीकी भी कर चुके हैं एक दो बार, तो किसी का भगवान भला करे गृह मंत्रालय वाले का, वो पूरे जो 10,000 जो फाइलें थी उसमें से उसमें 2 फोटोकॉपी फाइल ओरिजिनली, 2 नकली फोटोकॉपी मतलब फाइल की फोटोकॉपी उसमें लग गई जो उनको निकालनी नहीं चाहिए थी, और वो मेरे हाथ जैसे मैं गया तो हमने तो कि वो पहचानने वाले नजर रखते मेरे को पकड़ में आ गई, यही तो बड़ी सही चीज है। वो जैसे ही मेरे हाथ में लगी मैंने अपने दोस्तों को फोन किया, मैंने ये अपने बताया था वजह थी बुल्ला जो उस टाइम के वो थे, क्योंकि कई लोग मुझे कह रहे हैं कि मैं ये जो फाइलें निकली हैं ये मोदी गवर्नमेंट की चाल है, ये कोई मोदी गवर्नमेंट ने काम किया, क्या बात कर रहे हो, तो कौन उसके हमने मुंह से फाइल निकाली है, ये लोग बोलते हैं, उसका मैंने एग्जाम्पल दिया। तो जब ये फाइल बाहर निकल के आई ये सब आई, तो मैंने देखा यार ये तो इंटेलिजेंस वाले जासूसी कर रहे थे सुभाष बोस की फैमिली पे, तो फाइलें वो जो फोटोकॉपी जो मैंने कहा मेरे हाथ में लगाई नेशनल आर्काइव में, तो जैसी आई मैंने अपने चंद्रचूड़ को फोन लगाया, मैंने कहा भैया ये तो वाटरगेट स्कैंडल है, तो वाटरगेट क्या चीज है, तो अब जो मुझसे छोटे उम्र में उनको बताना जरूरी है कि आपको तो पता है कि वाटरगेट किस चीज का नाम है। वाटरगेट दुनिया का सबसे बदनाम स्कैंडल है पॉलिटिकल हिस्ट्री में, और वो इस अच्छी खूबसूरत बिल्डिंग से उसका नाम जुड़ा हुआ, ये वाशिंगटन के अंदर पोटोमैक नदी के सामने एक बिल्डिंग कॉम्प्लेक्स का नाम है वाटरगेट। इसके अंदर बहुत सारे ऑफिस है, होटल है, बिल्डिंग है कच के, और इसमें उस जमाने में जो उनकी डेमोक्रेटिक पार्टी थी, जो अपोजिशन पार्टी थी, उसके ऑफिस यहाँ पे थे इसमें, और वहां पे 73 के आसपास की बात है, मुझे एग्जैक्ट ईयर हमें 72 उसमें रिचर्ड निक्सन अमेरिका का राष्ट्रपति, उसको बोलते हैं ट्रिकी डिक, उसके नाम बड़ा चालू किस्म का आदमी था, तो वो रिचर्ड निक्सन जो था बड़ा काम अच्छा कर रहा था, कंट्री को उसने अच्छा काम किया, तो उस जमाने में क्या हुआ कि ये यहाँ पे रात को चोरी बर्गलरी होने की कोई घटना घटी कि कुछ लोग रात को दरवाजा तोड़ करके उसका डेमोक्रेटिक पार्टी का उसके ऑफिस में घुसे, और जब वो घुसे तो पकड़े गए तो फिर उनको फिर कोर्ट में ले जाया गया। जब कोर्ट में लेके गए तो देखा यार ये तो शक्ल से तो बड़े जेंटलमैन टाइप लोग लग रहे हैं, तो चोर चा तो लग नहीं रहे, तो शक्ल से तो बिल्कुल डिसेंट से लग रहे हैं। तब उनको पूछा जज ने कि भाई आप हो कौन हो, तो पहले बता नहीं रहे थे, तो क्या करते हो, कहाँ से आए थे, तो कहा जी हम तो रिटायर्ड गवर्नमेंट के आदमी है, तो कहाँ नौकरी करते थे, तो उसने कहा थे तीन ने बोला कि हम तो CIA में नौकरी करते थे, वो समझ नहीं CIA वाले क्या कर रहे, ढूंढने क्या चोरी करने आए थे, फिर पता लग रहा है कि वो चोरी करने नहीं आए थे, वो जो छोटी छोटी डिब्बी होती है ना वो जासूसी करने के लगाते हैं, वो जो ईव्स ड्रॉपिंग डिवाइसेस वो लगाने के लिए आए। तो बेसिकली वाटरगेट स्कैंडल जो इतना बदनाम है कि उसके नाम से जब भी स्कैंडल दुनिया में होते हैं तो गेट लगा देते हैं, जैसे वो पिछले गवर्नमेंट में था ना कोल गेट, मंजन नहीं वो कोल खजाना वाला, वो ये उसी का गेट लगाया उसमें, तो गेट मतलब स्कैंडल, उसके बाद ये बदनाम हो गया बेचारा ये पूरा नाम इस बिल्डिंग का। तो ये है पता लगा कि ये लोग इंटेलिजेंस के लोग थे, रिटायर्ड जो भी थे, ये लोग बेसिकली जासूसी करने के लिए आए थे, और वो वहां पे लगाने गए थे, वो डिवाइसेस थी ताकि उनकी आवाज रिकॉर्ड, आजकल तो साइंस बहुत एडवांस हो गई है, वो जमाने में डिब्बिया लगाते थे कि इसमें लगा दी, यहां लगा दी, आपकी सब, और ये गए पकड़े, जब पकड़े गए तो बात खुली, और बात खुली तो पता लगा कि वहां के राष्ट्रपति को इस बात का मालूम था, उसकी नॉलेज में हुआ है, और उनके बाद फिर अमेरिका की हिस्ट्री में पहली बार आके पूरा वहां का मीडिया, वहां का सुप्रीम कोर्ट उसके पीछे पड़ गया, उस आदमी को बेअब जूते मार के निकाला गया छुट्टी से। तेरी हिम्मत कैसे हुई राष्ट्रपति होकर के अपने देश के लोगों पर जासूसी करेगा, इस बात को, इसलिए ये है ये आपका वाटरगेट स्कैंडल। जब मैं 15-16 में यूएस में था तो उनको मैंने बोला था कि तुम्हारा ये रिचर्ड निक्सन, तुम्हारी ना ऊंचे दुकान फीके पकवान ये CIA वाले, अरे यार तुम हमारे पास भेजते ट्रेनिंग के लिए, हम तुम्हें दिखाते हैं डिब्बियां कैसे लगाई जाती है, पकड़े नहीं जाते हैं, आदमी बच जाता है, ये डिब्बी लगाने में क्या बड़ी बात है,
डिब्बी क्या चीज होती है, और आपको एग्जांपल दूंगा मैं। फिर ये टाइम से हिंदू, ये हमने खबरें डाली, ये इंडिया टुडे की कवर स्टोरी बनी। इसके बाद ये सारे चैनल वैनल में जो 2015 में जो हुआ था उसके बाद ये इशू, इसीलिए हम लोग आज उस 2015 तक मुझे कोई पूछता नहीं था, कोई किसी ने नहीं बुलाया टॉक के लिए। 15 के बाद में चल आप मेरे को दुनिया भर में मैं जा रहा हूँ, क्योंकि आप लोगों को समझना कि इस केस में जान है। तो हमारे उन्होंने 10 साल खराब कर दिए। उसके बाद में फिर ये सारे पन्नों में खबरें, नेहरू गवर्नमेंट स्पाइड ऑन नेताजी फैमिली फॉर 20 ईयर्स, आई बी फाइल एंड ऑल थिंग। पकड़े नहीं गए सर, इसे कहते हैं एक्सपर्टीज। उसे पकड़ा क्या होता है, क्या क्या काम करते हो, हमारे पास आओ ना, हम दिखाएं तुम्हें कैसे टाइपिंग होती है, कैसे करा जाता है काम। एग्जाम्पल दूं आपको, अलग कहानी चला जाऊंगा। बड़ी मशहूर कहानी है, सबको पता है दिल्ली में, तो मुझे कोट करने में कोई वो नहीं है। आपके जनरल जियाउल हक साहब आए थे दिल्ली में, आपको याद होगा 87 में, बड़े मुझसे उम्र में। जनरल जिया पाकिस्तान का डिक्टेटर था, उसी ने वो तालिबान वालिबान ये सब जब लफड़ा हुआ सब उसी ने खड़ा किया। जिया साहब दिल्ली में पैदा हुए थे, जनरल जिया सेंट स्टीफन में पढ़ा था। जनरल जिया साहब आए, जनरल जिया साहब मिलने गए राष्ट्रपति से, हमारे राष्ट्रपति हमारे जयनी जैल सिंह जी। तो वहाँ बैठे बात करने, तो जयल सिंह जी पहले फोन में से रह चुके थे देश के, तो हम मिस्टर नोज व्हाट हैपेंस इन द कंट्री। तो जब वो बात करने लगे तो उन्होंने बोला कि जनरल साहब दीवारों के भी कान होते हैं, राष्ट्रपति भवन के अंदर। उसने कहा अच्छा बाहर चल के बात करते हैं मोदी गार्डन से। सो यू आर एवरीबॉडी नोज कि राष्ट्रपति भवन वॉज बट ये है हमारी एक्सपर्टीज। तुमसे वाटर गेट बिल्डिंग तुमसे टैप नहीं हुई, हम तो भवन को नहीं छोड़ा लोगों ने। अभी आपको एग्जांपल दिखाता हूँ क्या क्या हरकतें इन्होंने करी है। और भी एग्जांपल है साहब, दो ब्रिटिश पीएम को लपेटे में लिया हम लोगों ने, एक्सपर्टीज है हमारी है। अंग्रेज सिखा के गए थे, हम उसके उस्ताद हैं चीजों के। ये आप लोगों को बहुत बड़ा एक दिमाग में है फितूर है कि ये जो घटनाएं घटती हैं कि MI6 में जेम्स बॉन्ड है और वहां पे ये होता है बंकर होते हैं, आपको लगता है कि आई बी राव वाले क्या गांधी जी के भजन गाते हैं? हम नहीं करते क्या? हमारे बंकर नहीं है क्या? आपको लगता है कि आपके व्हाट्सएप के मैसेज नहीं पढ़ सकते क्या? कौन कह रहा है आपका मैसेज नहीं पढ़ा जा सकता? कौन सी दुनिया में रहते हैं? खबर निकली कि बॉस ये तो जासूसी फैमिली की नहीं हो रही थी, जासूसी हर एक उस इंसान की हो रही थी जिसका सुभाष बोस से दूर दूर तक रिश्ता था, चाहे INA के लोग हों, चाहे उसके फॉर्मर कुलीग हों, चाहे कोई गुजराती कोई बेचारा जेंटलमैन था, वो कहता थी नेताजी की मैं किताब लिखना चाहता हूँ, उसकी भी फाइल उन्होंने बनाई है। और ये सारे देश में हो रहा था। ये आपका संडे मुंबई मिरर का वो है कि नॉट जस्ट बोस एंड बॉम्बे टू, ये सब कलकत्ता की बात नहीं है, यहाँ भी हो रहा था। इसकी बड़ी अच्छी कहानी है, फिल्म बन सकती है, सिर्फ इस एपिसोड पर बताने का टाइम भी है, कोई फिल्म बना सकता है कैसे इसको पकड़ में आता। मैं तो ये कहता हूँ कि अगर ये फाइलें निकल के आ जाती ना पहले के जमाने में सन 50 में, तो क्या रद्दी फिल्म बनती थी वो राज कपूर की, आप पूरी आपकी वो शॉन कॉनरी की बनती जेम्स बॉन्ड टाइप फिल्म है। हमने वो काम किया आप फिल्म बना रहे हो बचकानी फिल्म बैठ करके। तो ये सब काम ये लोग कर रहे थे और ये पूरे कंट्री में टैप कर रहे थे, और ये दे वर टैपिंग ईच एंड एवरी बॉडी हु कुड बी लिंक्ड टू नेताजी इवन रिमोटली। सो इट इज नॉट फैमिली विच इज बिग स्पाइडर, हमने मीडिया ने स्पिन दे दिया, फैमिली नहीं है, सब लपेटेड। एग्जाम्पल अभी मैंने दिया और मैंने छाती ठोक करके एग्जाम्पल मैं देता हूँ, फिर जाके दूंगा बाहर के देशों में जाके, भैया तुम दिखा दो अगर वाटरगेट स्कैंडल में ऐसा नमूना होगा तो मैं नाम चेंज कर दूंगा। जैसे ये किसी का इंटरसेप्शन था, उसके रिकॉर्ड्स हैं जो डीक्लासिफाइड हुआ है, गलती से हमारे हाथ आ गए, असली बाल अभी बाहर नहीं आए, ये गलती की जो फाइल निकली उनके रिकॉर्ड्स है। वेरी सीक्रेट सिक्योरिटी कंट्रोल ऑफिस पिटोरिया स्ट्रीट कलकत्ता, दिस इज 10th October 1949, 1949 का जमाना है, और हमारे देश में मतलब इतने बड़े बड़े नेता राज कर रहे हैं, देश पूरा हमारा जो है ना मतलब वो तो आदर्शों पे चल रहा है गांधी जी के। तो ये कोई है द सीक्रेसी ऑफ दिस इंटरसेप्शन में काइंडली मेंटेन्ड, एंड ये है कोई पृथ्वीलाल सब्बा दार्जिलिंग में, इसका उन्होंने रिकॉर्ड बनाया। तो पृथ्वीलाल सब्बा पे जासूसी क्यों हुई थी, तो उसके आगे के रिकॉर्ड देखने के बाद लगता है कि पृथ्वीलाल सब्बा ने सुभाष बोस के बड़े भाई को चिट्ठी लेके पूछा कि क्या नेताजी जिंदा है क्या, और इन्होंने कहा बेटा तुझे बताते हैं आधा लैंग्वेज को, उसकी उन्होंने फाइल बना दी। और ये जो बनाई है फाइल उसके अंदर जाके देखा कि बेसिकली पृथ्वीलाल सब्बा 15 साल का 9वीं का बच्चा था, इन्होंने नेताजी की टीनेजर लड़कियों उनके उनके नीसिस के बनाई है फाइल इन लोगों ने, किसी को नहीं छोड़ा। एग्जाम्पल देता हूँ, अ थॉरो इंक्वायरी हैज बीन मेड अबाउट द राइटर ऑफ द लेटर, हिज नेम इज पृथ्वीलाल सब्बा, एज अबाउट 15 ईयर्स, he's a student of the 9th class Darjeeling higher secondary school whatever, it is learned from the headmaster of the government school Darjeeling that the attendance of the boy in school is irregular, he is not in the good notion of the schoolmaster for his desperate character,
that there is nothing against him politically and otherwise. Intolerance हो रही है देश में साहब, 15 साल के बच्चों के बारे में रिपोर्टर ना रहे इंटेलिजेंस की, there is nothing against him politically and otherwise. और बाद में नीचे लिखा है कि secret copy forwarded for information to श्री पी के बसु IPS डिप्टी कमिश्नर पुलिस स्पेशल ब्रांच. कोई अंग्रेज के जमाने का ये गुलाम होगा. ये दोनों के दोनों अगर दोनों जिंदा हो तो कायदे से इनको हावड़ा के पुल पर जूते मारने से रख करके. बहुत केसेस हैं, तो मैंने आपको एग्जांपल दूंगा तो पूरी रात ही हम लोग बैठ के इंटेलिजेंस की बातें करते रहेंगे. एक और केस, इससे आपको कहानी यही समझ में आ जाएगी, उसके बाद आप चाहें तो आपको केस समझ में आ जाएगा. दो स्लाइड के बाद ही, तीन स्लाइड के बाद ही. आप मुझे बताइए कि मैं तो कल वर्धा में था. अज्यूम कीजिए फॉर द सेक ऑफ द आर्गुमेंट कि कस्तूरबा की डेथ 42 में नहीं हुई थी. अज्यूम कीजिए कस्तूरबा गांधी जिंदा थी सन 55-56 में. ठीक है, अज्यूम कीजिए कि कल एक खबर छपती है इंडियन एक्सप्रेस में कि कस्तूरबा गांधी के लेटर, उसके जो करस्पॉन्डेंट थे अपनी फैमिली के साथ में, भतीजों के साथ, औरों के साथ में, गुजरात का इंटेलिजेंस ब्रांच उसको ट्रैक कर रहा था, ट्रैप कर रहा था और उसको निकाल निकाल के उसकी रिपोर्टें बन रही थी. हाउ वुड यू रिएक्ट? व्हाट विल हैपन इन पार्लियामेंट टुमारो मॉर्निंग? तुम्हारी हिम्मत कैसी सुभाष बोस की बीबी को टैप करने की? अ कैजुअल एजेंट रिपोर्ट्स ऑन 14 जुलाई 1955 दैट वन शिशिर कुमार बोस, नेताजीज नेफ्यू, वुडन पा कम्युनिकेटेड विद एमी शैंकल इन वियना ऑस्ट्रिया. सुभाष बोस की बीवी को पता, उन्हें आंटी को वो चिट्ठी लिख, वो आप सबकी उसने टैप करी है. नॉट टेल मी दिस मूव, फॉरगेट व्हाट की आप स्पाइंग कर रहे हैं. अनदर थिंग, वुड यू टुडे डिस्क्राइब मिसेस सोनिया गांधी जी एज राजीव गांधी जी वाइफ? नो, यू अनफॉर्चुनेटली शी इज राजीव गांधी जी विडो. ये जो डॉक्यूमेंट निकल के आए हैं उसमें एक चीज मैं देख के हैरान रह गया, इसमें तो पूरा पीएचडी किसी से देना चाहिए किसी को बैठ के, पर लेकिन वो जो डॉक्टर नहीं मिलेगा जो मेरा पीएचडी अप्रूव करेगा. वो ये है कि साहब जो डॉक्यूमेंट निकले हैं डीक्लासीफाइड आपके MI6 के, वो जो जेम्स बॉन्ड जो बाप बोलते फिरते हैं बड़ा, वो था जेम्स बॉन्ड काम करता है. MI6 के डॉक्यूमेंट तो नहीं आते, थोड़े से निकले MI5 के डॉक्यूमेंट्स हो गए या CIA के हो गए. अगर आप इन रिकॉर्ड्स को, एंड दे कमिंग फ्रॉम कलकत्ता डिपार्टमेंट, तो लोकल लेवल की रिपोर्ट होते हैं. अभी तो आप तो दिल्ली में गए नहीं जहां आपके उस्ताद बैठे हैं, आपके वो उस्तादों के साथ जो BN मलिक और वो भोलानाथ मलिक और उस टाइप के लोग, ये लोग यहाँ पे इतनी जबरदस्त इनका लिखने का स्टाइल है कि इवन आपके जो अंग्रेजी रिकॉर्ड में ग्रामेटिकल मिस्टेक मिलती है, इनकी तो ग्रामेटिकल मिस्टेक कोई नहीं है, परफेक्ट बिल्कुल ऐसे, बड़ा जबरदस्त. और अगर आप ये एज छुपा दो तो पता चलेगा नहीं कि अंग्रेज लिख रहा है कि देसी आदमी लिख रहा है. पूरे अंग्रेज हो गए थे ये लोग उस जमाने में. तो कोई आदमी क्या आज, क्योंकि इतनी तो आपको समझ है कि सोनिया गांधी जी राजीव गांधी जी की विडो है, कि बिल्कुल राजीव जी नो मोर. तो ये 1955 का रिकॉर्ड है. सुभाष बोस इज डेड फॉर 10 ईयर्स. इस रिपोर्ट के नीचे जो इंटेलिजेंस का डिपार्टमेंट की क्या कर, जो क्लिप जो कमेंट है वो ये लिखा गया, द एड्रेसी इज एविडेंटली द एलएच वाइफ ऑफ श्री सुभाष चंद्र बोस. कि तुझे पता है बेटा कि वाइफ है उसकी, वो कि तुझे पता है कि वो आदमी मरा नहीं है. और ये जो हम कॉमन सेंस की बात है जो आप और मैं समझ रहे हैं, पूरे देश में सिवाय भाजपा के लोगों के अलावा सबको समझ में आ गई. सारे मीडिया के चैनल में ये खबर थी, कांग्रेस वॉज स्केयर्ड ऑफ बोस रिटर्न. इवन भाजपा की बात नहीं करूंगा, कुछ कुछ खास लीडर की बात करूंगा उनको छोड़ के, सारे मीडिया में, मेन स्ट्रीम में यही बात ममता बनर्जी ने बोली है. ये जो आदमी उनके साथ में खड़े हैं उस जमाने में, प्रकाश जी, ही वॉज दी कमिश्नर ऑफ पुलिस, देन ही बिकेम द DGP एंड ही वॉज फॉर्मली वर्किंग फॉर रॉ. तो उन्होंने पढ़ के बोला कि इसका मतलब है कि सुभाष बोस अलाइव. अदरवाइज देखिए, इंटेलिजेंस की ऑर्गेनाइजेशन चाहे वो दिल्ली में हो चाहे पाकिस्तान में हो, वो घोस्ट बस्टर्स नहीं है, वो भूत पिशाच को नहीं पकड़ते, वो मुर्दों के पीछे नहीं जाते, वो सिर्फ प्रेजेंट और फ्यूचर थ्रेट को इंटरसेप्ट करते हैं. They have nothing to do with what happened in history. They only go after what can be a threat in present and future. The very fact they were looking for people linked to Subhash Bose is an obvious conclusion. They knew that he was alive. और अगर जिंदा है तो पहले वो कॉन्टेक्ट करेगा अपनी फैमिली से करेगा, या रिश्तेदार से कॉन्टेक्ट करेगा, या INA ग्रुप से करेगा, तो सब पे आप उस पर घेरा डाल दीजिए. और ये कितनी खूबसूरत बात है वो भी मैंने आप बताई थी लोगों को, आपको बताता हूँ कि जब अमेरिकन ने बिन लादेन को पकड़ने के लिए बनाई थी ना एक CIA में बिन लादेन यूनिट, उसमें 40 अफसर लगाए गए थे. ये अभी की बात है, बिन लादेन ने जब ये 9/11 किया उसके बाद में, तो कहाँ अमेरिका, कहाँ हम, कहाँ राजा भोज, कहाँ गंगू तेली. पर माशाल्लाह क्या हमारा बजट था भी कौन जमाने में, कि फैमिली के लोगों ने काउंटर किया कि सिर्फ कलकत्ता शहर में ही सुभाष बोस की फैमिली को टैप करने के लिए कोई 2 डजन अफसर लगा रखे थे. कितना पैसा इन लोगों के पास था उस जमाने में, फ्री फंड का पैसा यूज कर रहे हैं. और सबका ये कंक्लूजन निकल रहा है कि ये लोग चेस कर रहे हैं. कम से कम बीजेपी के प्रवक्ता ने अकलबंदी की बात की, उसने एडमिट करा पब्लिकली, उसको पूछा इन्होंने. और MG अकबर बहुत पढ़े लिखे आदमी है,
कलकत्ता में रह चुके हैं तो उनको वहां की साइकोलॉजी पता है, रिनाउंड जर्नलिस्ट है, ही नोज थिंग्स वेरी वेल, ही वाज ऑफ कोर्स मिनिस्टर आल्सो. तो उसने बोला कि ये जो जितनी जासूसी हो रही है इसका करने का एक ही रीजन था कि द गवर्नमेंट वाज नॉट श्योर वेदर बोस वाज डेड एंड थॉट इफ ही वर अलाइव ही वुड बी इन सम फॉर्म ऑफ कम्युनिकेशन विद फैमिली इन कलकत्ता. दैट्स द ओनली ऑब्वियस कंक्लूजन एनीबॉडी वुड ड्रॉ. सो द गवर्नमेंट फॉर इट्स पब्लिक क्लेम दैट ही वाज डेड एक्चुअली बिलीव ही वाज अलाइव. And this whole matter is in the remit of the intelligence organizations. Intelligence के record आपको देंगे नहीं वो लोग, और हमारे बंधु मीडिया में उठा के पीने के सोचे चेपते रहते हैं हमारे को. अब जैसे ये ladies के लिए बहुत important है कि हमारे freedom circle में, मैं सुभाष बोस का एक rule था कि उन्होंने women को power को बहुत अच्छे use किया था. और जब हम women power की बात करते हैं, I cannot say this thing for others by the way. Women पे जो हम हमारे दिमाग में आता है वो लक्ष्मी सहगल का नाम आता है. देखिए लक्ष्मी सहगल बिकेम वेरी फेमस बिकॉज ऑफ द INA दैट डोंट रोमांटिक आइडिया कि वो लेडियां सलूट मार रही हैं. एक्चुअली इफ यू आस्क मी द समबडी हु वाज क्लोजेस्ट टू नेताजी एंड हु वाज अ वुमेन फ्रीडम फाइटर में इट वाज लीला रॉय. तो ये लीला रॉय की फोटो पार्लियामेंट में अनवेल कर रहे हैं डॉक्टर मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री. यू कैन अंडरस्टैंड कि पार्लियामेंट में उन्हीं की फोटो लगती है जो बहुत बड़े लोग होते हैं, खासकर जब वो कांग्रेस पार्टी के नाम. तो ये लीला रॉय की फोटो पार्लियामेंट में है, ये उनका वहाँ पे स्टैंडिंग है. और लीला रॉय न्यू सुभाष चंद्र बोस फ्रॉम द टाइम दे वर टीनेजर्स, यू कैन से दैट. ज़्यादातर जो फ्रीडम फाइटर जो रिवोल्यूशनरी काम करते थे वो सारे के सारे मिडिल क्लास या लोअर मिडिल क्लास फैमिली के लोग करते थे. लीला रॉय वॉज एन एक्सेप्शन केस. शी हर फादर वॉज अ राय बहादुर, हर ग्रैंड फादर वॉज अ राय बहादुर. शी वॉज फर्स्ट एम इन इंग्लिश फ्रॉम दैट पार्ट ऑफ द वर्ल्ड. ये फोटो उनके बुढ़ापे की है जब वो यंग एज में काफ़ी सुंदर थी. और शी वॉज अ वेरी अफ्लुएंट फैमिली बट शी चोज दैट पाथ ऑफ फाइटिंग लाइक दिस एंड दे वेरी क्लोज. सुभाष बोस का बहुत वो था करके. और जब उनसे मिली है तो रो रो के बुरा हाल हो गया इनका. तो ये उसके चिट्ठी जब उनसे मिली है तो उसने बोला कि मेरे दोस्त को बताओ, दिलीप को बताओ मेरे बारे में, मेरे बड़े भाई को बताओ मेरे बारे में. मेरा एक और दोस्त है हिंदुस्तान जिंक का मालिक वो आपका मिस्टर गांगुली, उसको बताया गया, उनका फ्रेंड था सुभाष उसका पर्सनल. तो अपने पर्सनल फ्रेंड्स को और भाई को बड़े भाई को बताया कि ही टोल्ड लीला रॉय कि गो एंड टेल देम दैट आई एम अलाइव, आई एम हियर. सो ये लेटर जैसे फॉर एग्जांपल लीला रॉय ने 1963 में आफ्टर मीटिंग को मम्मी पापा ही रोड टू दिलीप कुमार रॉय जो नेताजी का पर्सनल फ्रेंड था बहुत पुराना कॉलेज के टाइम का. तो ये चिट्ठी लिख रही है बंगला में कि प्लीज आई एम सॉरी माई हैंड राइटिंग बिकॉज माई हैंड इज शेकिंग बिकॉज मुझे अभी स्ट्रोक हुआ है तो मेरा हाथ नहीं काम कर रहा है. आई वॉन्ट टू टेल यू समथिंग अबाउट योर फ्रेंड. देन शी राइट्स इन इंग्लिश ही इज अलाइव इन इंडिया. कोई फ्रेंड है तुम्हारा वो जिंदा है और भारत में है. देन शी राइट्स अगेन शी इज कोटिंग गुमनामी बाबा कि दैट ही रिमेंबर्स यू एंड देन शी कोट्स हिज वर्ड्स इन इंग्लिश. इट वॉज दिलीप हु ऑलवेज वॉन्टेड टू मेक मी मिस्टेक. दिलीप मुझे हमेशा मिस्टेक बनाने के चक्कर में था, उसमें था. तो ये कौन ये है सुभाष बोस की फोटो जब वो कैम्ब्रिज में थे. तो ये जो बैठे हुए हैं दिलीप कुमार रॉय वो सुभाष बोस हैं, उनके साथ में सीसी देसाई हैं, बाद में वो ICS से हमारे एम्बेसडर थे. तो ये वहाँ के बैचमेट हैं चारों पांचों जो ICS का उस कैम्ब्रिज में जब इकट्ठे होकर थे. और ये फोटो दिलीप कुमार रॉय की बाद में कि वो साधु बन गए थे. तो यहाँ पे आपके अगर आप पुणे में जाएंगे तो वहाँ एक दादाजी बोलते हैं इनका, पुणे में इनका आश्रम अभी भी है उनके. तो ही वॉज सेटल्ड इन पुणे. तो ये दिलीप कुमार रॉय ही वॉज नेताजी पर्सनल फ्रेंड एंड ही वॉज अ वेरी गुड सिंगर. इनके फादर बहुत लीजेंडरी सिंगर माने आते हैं बंगाल में, DL रे करके. बट ही हिमसेल्फ वॉज ऑल्सो वेरी वेल नोन सिंगर. और MS सुभा लक्ष्मी को भी उन्होंने ट्रेन किया. अगर आप गूगल पे यूट्यूब में जाएंगे तो आपको मिलेगा MS सुभा लक्ष्मी जो है वो गाने गा रही है. तो ये उनके साथ बैठे हैं, मतलब ये उनके उन्होंने कुछ सिखाया था उनको. सो दिस इज दैट थिंग. जैसे मल्टीपल चीजें निकल के आ रही हैं. एक चीज आपको मैं बिफोर आई कम टू दिस पॉइंट ये कि जैसे फॉर एग्जांपल देखिए लेटर को कैसे इंटरप्रिटेशन पढ़ा कैसे जाता है डॉक्यूमेंट्स को पढ़ने का, क्योंकि आपको मैंने कहा कॉन्टेक्स्ट नहीं पता, आपको नाम नहीं पता. जैसे गुमनामी बाबा की हैंड राइटिंग है बंगला में और उसमें ये लिख रहे हैं आई गेव ऑल माई लव एंड अफेक्शन टू सुकृत आफ्टर सेजदा सेंट हिम विद हिज लॉन्ग लेटर. आफ्टर दैट आई कंटिन्यू कॉरेस्पॉन्डिंग विद सेजदा टिल वन मंथ बिफोर हिज डिमाइज. फॉर्चुनेटली ही वॉज एबल टू डिस्ट्रॉय ऑल दोज लेटर्स इन टाइम. तो इसका मतलब क्या है, ये बात लिखी गई है. इसका मतलब यह है कि जिस आदमी को ये सुकृत बोल रहा है उसका नाम है सुनील कृष्ण गुप्तो. सुनील कृष्ण गुप्तो वो आदमी है जिसने 1997 में हाई कोर्ट में केस लगाया जिसके चक्कर में मुखर्जी कमीशन बना है. सुनील कृष्ण गुप्तो की पूरी फैमिली फ्रीडम सर्कल में इन्वॉल्व थी, रेवोल्यूशनरी फ्रीडम फाइटर, पूरी लाइफ डेडिकेटेड टू सुभाष चंद्र बोस. अगर आप कलकत्ता में जाएंगे तो वहां पे वो जो BBD बाग जिसको कहते हैं ना, वो राइटर्स बिल्डिंग जहां से हिंदुस्तान को रूल किया जाता था, आज उसको BBD बाग कहते हैं. पहले राजधानी कलकत्ता थी पूरे देश की. तो उसके पास आपको उसको BBD बाग क्यों कहते हैं कि वहाँ मूर्ति लगी है तीन लड़कों की, बादल, बिनोय, दिनेश. तो ये दिनेश का रिलेटिव था. और इसके बारे में जो रिपोर्ट्स जो मैं आपको दिखा सकता हूँ गवर्नमेंट की रिपोर्ट्स हैं, जैसे गवर्नमेंट की डॉक्यूमेंट्स से बोल रहे हैं
ये उस जमाने में टॉप सीक्रेट इन्फॉर्मेशन है सन 57 की, कि सुनील कृष्ण गुप्त इज वेल एजुकेटेड, पजेसेस कंसिडरेबल कल्चरल अटेनमेंट्स एंड इज इंटीमेटली नोन टू द बोस फैमिली. ऑल द मेंबर्स ऑफ द सुनील फैमिली इंक्लूडिंग टू ग्रोन अप सिस्टर एसोसिएटेड विद द पॉलिटिकल मूवमेंट इन द फार ईस्ट स्पॉन्सर्ड बाय सुभाष चंद्र बोस. तो ये वो लोग जिनका बड़ा क्लोज कनेक्शन सुभाष बोस के साथ था, जिन्होंने अपनी लाइफ कंट्री को दे दी. और वो इससे सुनील गुप्ता ने क्या स्टेटमेंट दिया मुखर्जी के सामने कि सेजदा बोलते हैं बंगला में मंझले भैया से बीच वाला, कि नेताजी का जो सेजदा था उसने मुझे बोला कि मेरा भाई है, जाओ के मिलो से. तो ये सेजदा नेताजी का सुरेश चंद्र बोस, सुभाष चंद्र बोस का बीच का बड़ा भाई. और इसने सुनील गुप्ता को भेजा, आई कॉल सुनील गुप्ता सुनील मामा बिकॉज आई न्यू हिम वेरी वेल, ही डाइड इन 2010 एंड ये तो कोई डिस्प्यूट नहीं है. उसके बाद जो ये जिस चक्कर में लोगों ने मुझे एजेंट डिक्लेयर कर दिया आरएसएस का, वही है कि गुरु गोलवालकर जी की चिट्ठियां वहां से मिली हैं, वो कॉरेस्पॉन्डेंट में था और ये मैंने वेरीफाई की हैं, क्रॉस चेक करी हैं. कोई अगर डिस्प्यूट करेगा तो मैं चैलेंज दिखा दूंगा आपको कि गलत नहीं है. और ये चिट्ठी से देख करके साफ लग रहा है कि माधव गोलवालकर जी गुरु जी चिट्ठी जो लिख रहे हैं उनको, इट इज बींग रिटन टू अ पर्सन हु ही थिंक्स इज मच हायर देन हिम इन स्टैचर. सेवा में शतश प्रणाम, ऐसी कौन सी चीज आगे भी मम्मी बाबा, कि जिस आदमी ने आरएसएस को ये फोर्स बनाया, जिसकी वजह से मोदी प्राइम मिनिस्टर बना हुआ है, जिसके प्रेज में मोदी की किताबें लिखते हैं, वो आदमी मम्मी बाबा के पार पड़ रहा है लिटरली. बता सेवा में शतश प्रणाम, हिम इज लिटरली टेकिंग ऑर्डर्स फ्रॉम हिम, कि जो आपने मुझे काम दिया था ये हो, ऐसे कुछ करके रिस्पेक्टफुली लिखा हुआ है. और ये चिट्ठी उस जमाने की है जब गुरु जी की तबीयत ठीक नहीं थी उनकी, वो ही डाइड आफ्टर कपल ऑफ मंथ्स. इनफैक्ट इसके ये जो ऊपर जो वर्ड लिखा डॉक्टर हेडगेवार, ये गुमे बाबा की हैंडराइटिंग है, इसके पीछे वो गोलवालकर जी की जन्म पत्री में कुछ कैलकुलेशन कर रहे थे. एंड ही डाइड एंड व्हेन ही डाइड गुमनी बाबा कमेंटेड अबाउट हिम कि नो वन विल एवर नो और अंडरस्टैंड व्हाट अ लॉस इट हैज बीन फॉर मी, कि जो मैं मातृभूमि की जो सेवा कर रहा हूं उसमें ये मेरा बड़ा सपोर्ट. एंड ही हैज मेड इनॉर्मस स्टेटमेंट्स अबाउट आरएसएस बीइंग वेरी, ही इज बीइंग इन कांटेक्ट विद संघ परिवार, अलग अलग बातें आ रही हैं. तो ये इस तब ये कि इतना, अब एक बड़ी कमाल की बात हुई कि मुझे कई लोग मिले बीजेपी के संघ के, कह रहे हमने तो कभी सुना नहीं, हमको तो पता ही नहीं इस बात के बारे में. मैंने कहा यार सुदर्शन जी 50 का स्टेटमेंट दिए हैं, बस एक नॉट अ सिंगल पर्सन आई नो इन नॉट अवेयर द सुदर्शन जी पब्लिकली स्टेटेड गुमामी बाबा सुभाष चंद्र बोस, आप कौन सी दुनिया में रहते हो, इतना पर्दा पड़ गया गांधी भक्ति का आपकी आंखों में. तो मुझे वो निकालने पड़े. अगर आपको याद नहीं है कि सुदर्शन जी ने बोला था, तो मैंने कहा मैं आपको बाइट दिखा देता हूं. अयोध्या के आसपास बिजनौर इत्यादि क्षेत्र के अंदर वो गुलनारे बाबा के नाते से रहे, तो कोई नहीं देख सकता था उनको. आपने चलाया नहीं तो मैं उसमें नेताजी बहुत साफ बोला, तो कोई बोलेगा जी आपने नाम नहीं दिया, तो नाम भी है. तो पूरी भाई मैंने बाइट निकाली है. और उसके बाद 1954 में भारत आ गए और भारत, तो ये दिस इज ही सेज वेरी क्लियरली, पूरा कमेंट है आपको मिल जाएगा. मतलब मैं इसलिए दिखा रहा हूँ कि कई लोगों ने मुझे कहा जी हमें तो पता नहीं आप कौन सी दुनिया में रहते हैं, पब्लिकली बोला 50 रुपए का. वो कोई कहता जी वो तो बुढ़ापे में सुदर्शन जी तो ठीक नहीं थे, मैंने भैया ये बुढ़ापे की बात नहीं थी, ये जब वो संघ से चला तभी की बात है, ज्यादा होशियार बनने की जरूरत नहीं है. कहा नहीं है ठीक है, गलत होगा ठोक लगा, लेकिन कहा था उन्होंने, कई बार बोला. मुखर्जी कमीशन 2001 में जस्टिस मुखर्जी वहां पे पहुंचे, उन्होंने ये अपना जो उनको समझ में उन्होंने इंक्वायरी करी और उन्होंने ये बोला कि आई विटनेस अकाउंट जो है वो तो ठीक है. तो जो उनका असेसमेंट था कि आई विटनेस अकाउंट तो क्लियर है कि वो आदमी सुभाष बोस हो सकता है, लेकिन कुछ प्रॉब्लम थी जिसकी वजह से ये गुमनामी बाबा थ्योरी में क्लिंचिंग एविडेंस हम नहीं मान सकते, इसलिए वो सुभाष बोस नहीं हो सकते. तो क्लिंचिंग एविडेंस का मतलब ये है कि एविडेंस है लेकिन क्लिंचिंग नहीं है, इसके लोग इंटरप्रिटेशन गलत करते हैं. और वो क्यों नहीं मानते हैं, क्योंकि सरकारी एक्सपर्ट की रिपोर्ट आई थी हैंड राइटिंग की और डीएनए की कि वो मैच नहीं करे. और ये बड़ी कॉमन सी बात है, बात को लोग सुबह शाम डंडा पीटते हैं कि साहब वो तो कहानियां सुना रहे हैं कि नेताजी थे लेकिन वो तो डीएनए मैच नहीं हुआ था. अब मीडिया में चक्कर वो ये, एक सिंगल बाइट अगर आपने बोल दी और आपका बोलने का स्टाइल बहुत अच्छा है, खासकर अगर अंग्रेजी एक्सेंट होता है तो लोग आपको समझते हैं कि ठीक ही बोल रहा होगा. तो प्रॉब्लम है, अब इतना समय समझाने का नहीं है, दिखाता हूं क्या रिपोर्ट इन्होंने करी थी. देखिए ऐसा होता है कि फिर एक नया मोड़ आया जिसको लोग भूल गए कि 2010 में जस्टिस मनोज कुमार मुखर्जी रिपोर्ट देने के 4-5 साल बाद गलती से किसी से बात कर रहे थे जो उनका बड़ा था, और गलती से उनका रिकॉर्ड हो गया इंटरव्यू. तो उसका एक पोर्शन जो बाद में मीडिया में दिखाया गया, और उन्होंने ये बोला कि मैं 100% कन्विंस हूँ कि वही आदमी सुभाष बोस थे, लेकिन मैं साबित नहीं कर पाया उसको. तो ये बात आप खुद सोच सकते हैं कि अगर कोई और आदमी बोलता तब क्या देश में होता. तो ये उसका एक बाइट आपको दिखा रहा हूं. In 2006, Amlan Ghosh, a documentary filmmaker, caught this shocking confession on camera.
Believe me, Amanjiri personally bought it. It has been to not be quoted gold when I'm talking. I am 100% sure that you have. The problem is that, okay, he's saying that. Now, this comes to the DNA part. Forensic, the report in Times of India, the DNA of Gurnami Baba, there was some teeth were found there and did not match. So, how can we be so unscientific? I mean, what an idiot I am that there's a DNA report saying that, you know, this man is not Subhash Bose. And still, hum is story ko promote kar rahe hain ki koi plan hai badi zabardast. Koi planning kar raha hai ki Netaji ko RSS ki fold mein leke aana hai. यार हमारे पास मतलब मैं इतना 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 अकलमंद हूँ, मैं इतनी मेरे पास में इतनी क्षमता है कि जो सुभाष चंद्र बोस प्लेन क्रैश में मर गया 45 में, मैं उसको जिंदा लेकर के बाबा बना दूंगा फैजाबाद में. मेरे पास में क्या, मैं कोई एमएलए एमपी हूँ? इतनी क्षमता तो मुझे पूरी गवर्नमेंट का सिस्टम मेरे पास चाहिए अगर इतनी नकली कहानी करने के लिए. तो अजीब अगरी बात कर रहे हैं. हम इसलिए सपोर्ट करें कि हमारा कन्विक्शन है, हमारा कन्विक्शन फैक्ट्स के ऊपर है. अलग अलग थोड़ी है. तो पहली बात है कि साहब गुमनामी बाबा सुभाष बोस नहीं हो सकता क्योंकि उसके दांतों का डीएनए टेस्ट होता है, सुभाष बोस नहीं. तो हाउ कैन इट बी सुभाष बोस? एक बड़ा मशहूर डायलॉग है, एक फिल्म है, फिल्म देखिए आप लोग, अगर आपको जासूसी फिल्में देखनी है तो जेम्स बॉन्ड इज नॉट रियल, इट डजंट हैपन लाइक दैट. पहली बात, कितने हैंडसम आदमी को खड़ा कर दो के पकड़ में दो मिनट में आ जाएगा. पहली चीज, जासूस जो होता है वो उसकी शक्ल से पता नहीं सकते कि वो जासूस है. बिल्कुल नॉर्मल सा आदमी खड़ा होगा अंकल जी से करके, आपको कमरे मालूम चलेगा वो है क्या. अजीत डोवल टाइप, बिल्कुल अजीत डोवल सा बिल्कुल नॉर्मल दिखाई देते, कमरे के अंदर पता चलेगा वो क्या चीज है. तो उसका बड़ी मशहूर है टिंकर टेलर सोल्जर स्पाई, बड़ी जबरदस्त स्पाई, रियलिस्टिक में कैसे स्पाई एजेंसी काम करती हैं, दिमाग का खेल है. उसमें बड़ा डायलॉग है, थिंग्स आर नॉट व्हाट दे ऑलवेज सीम, जो दिखाई देता है सच नहीं होता, या इट्स नॉट ऑलवेज ट्रू. मैं अब मुझे मत बोलिएगा मैं नहीं कह रहा हूँ, मेरे शब्द नहीं है, टाइम्स ऑफ इंडिया. इंडिया अमंग मोस्ट करप्ट कंट्रीज सेज अडवाणी. वॉलमार्ट फेयर्स इंडिया चाइनाज करप्ट मिशन, आईबीएन लाइव, बिजनेस स्टैंडर्ड, इंडिया फोर्थ मोस्ट करप्ट मिशन सर्विसेज. कौन सी सरकारी रिपोर्ट की बात कर रहे हैं आप लोग? किस देश की? आपको पता है हमारी हमारी क्या स्टैंडिंग है? हमारी पैसे खा के रिपोर्टें चेंज नहीं होती इस देश में. छोटे छोटे केसेस में आपको एग्जांपल दूंगा, स्पेसिफिक पैसे खा के रिपोर्टें चेंज नहीं होती. हम कब से सरकारी रिपोर्ट में मानना शुरू कर दिया हमारे देश के लोगों ने? कोई छोटा मोटा केस होगा तो तुम लंडन में टेस्ट करो, वैसा सैंपल भेज ना उसका, ये थरूर वाले केस में लंडन में क्यों भेजा था आप लोगों ने? हमारे पास लैब नहीं है क्या? वो पैसे खा के रिपोर्टें चेंज करते हैं. आप किसी चीज में बात मानने को तैयार नहीं, आपको हर चीज में आपको यूरोप की अमेरिका की लैब चाहिए. हमारे पे आप ये देसी लैब चेक करें सब हमारे सुभाष बोस वाले केस में. आप लोगों ने बनाया होगा ये आधार कार्ड. जब आधार कार्ड बनता है तो उसमें पूरा बायोमेट्रिक्स होता है, पूरा साइंटिफिक है, पूरा आपका वो थंब लेते हैं, आई का वो होता है, पूरी साइंटिफिक प्रोसेस है वो करके. बनाया ना आप लोगों ने आधार, बड़े बना था, सबका बना था, साइंटिफिक थी. वो पैसे खा के हनुमान जी का आधार कार्ड बना दिया. बराक ओबामा का ड्राइविंग लाइसेंस अवेलेबल है यहाँ पे. वी कम टू द डीएनए पार्ट, जो आप जो बड़ी साइंस बता रहे हैं, मैं दिखाता हूं तुम्हें साइंस क्या होती है यहाँ पे. अच्छा, मुझे आई बी आस्क्ड टू कंक्लूड बिकॉज टाइम, हम वी आर रनिंग आउट ऑफ टाइम, तो आई विल कंक्लूड इन लेस 10 मिनट्स, ठीक है ना? तो भैया अभी इसमें 10 मिनट लग जाएंगे. मैं क्या, आप मुझे चाहते हो एक्सप्लेन करो तो एक्सप्लेन नहीं कर पाऊंगा मैं. यू वांट मी टू एक्सप्लेन सच अ कॉम्प्लेक्स थिंग? माय चार्ज इज की द डीएनए वाज फर्स्ट, सो यू गिव मी एटलीस्ट एक्सप्लेन दिस पार्ट, लेट्स हैव अ मूव. सो द हैंडराइटिंग एंड डीएनए का मैं टैकल करके छोड़ दूंगा, उसके बाद टाइम का रहूंगा. तो चलिए, ये एक रिपोर्ट है बीबीसी की 1999 के आसपास में. एक कोई पॉल वेल्स नाम का एक भी आदमी नहीं किया, मैं नोट कर रहा हूं. तो एक पॉल वेल्स नाम का एक अंग्रेज टूरिस्ट था, वो कश्मीर में गायब हो गया, मार दिया होगा उसको. मारने के बाद में उसको हड्डियां मिली हैं, तो उन्होंने सीएफएसएल उसका टेस्ट उन्होंने किया सीएफएसएल उन्होंने, और ये कहा जी हड्डियां उसी की. उसके बाद में उन्होंने हड्डियां भेजी लंदन के अंदर, तो लंदन की लैब ने वो टेस्ट किया और उन्होंने कहा जी ये रिपोर्ट नहीं मैच कर रही. तो आपके पास में वही मैंने फॉर्मूला दिया था कि एक रिपोर्ट आपकी लंदन की है, एक रिपोर्ट आपकी देसी रिपोर्ट है. ये रिपोर्ट आपको दिखाएंगे तो कौन सी रिपोर्ट आप लोग मानेंगे? आपका तो मुझे पता नहीं, लेकिन जो दिल्ली में जो बैठे हैं ये बड़े बड़े लोग, वही जिनका बच्चा है हाँ अमेरिका में लंदन में बैठा हुआ, जिनका शरीर यहाँ होता है, आत्मा उनकी सेंट्रल पार्क में होती है, उनमें से कोई आदमी नहीं मानेगा आपकी बात रिपोर्ट. अरे लंदन से रिपोर्ट आई यार, ये इतने समझ कौन पूछता है रिपोर्ट को? उनका तो खानदान सेटल सारा का पप्पा बाहर रखा, तो कोई नहीं मानेगा आपकी बातें. स्पेसिफिक एग्जांपल, दिल्ली हाई कोर्ट ने इंक्वायरी करवा ऑर्डर दिए हैं सीबीआई को कि दिल्ली की लैब में पैसे खा के रिपोर्टें चेंज करते हैं डीएनए के लोग.
अरे कौन सी सेंस की बात आप कर रहे हैं, तो पैसा खा के तो ये साबित कर देगा हटिया जो है ना ये अलाउद्दीन खिलजी की है। सरकारी रिपोर्ट दिखा रहे हैं मेरे को। अरे जिस गवर्नमेंट के बारे में कमीशन की रिपोर्ट में लिखा है पहले दूसरे पन्ने में कि सरकार मुझसे कोऑपरेट नहीं कर रही है, चोर बताएगा मुझे कि चोरी किसने करी है। दो टीर टेस्ट हुए थे सीएडीएफडी हैदराबाद, दांत 5-7 दिए उनको, वहां 7-8 दांत मिले थे, अजम्पशन थी कि दांत उन्हीं के हैं, सबूत कोई नहीं है, अजम्पशन था, चलो ठीक है मान लो उन्हीं के थे, मेरा मानना उन्हीं के थे, प्रूफ नहीं है बाद में कोई इसका कि दांत उन्हीं के थे। तो दांत वो भेजे उन्होंने सीडीएफडी हैदराबाद ने, वहां पर टेस्ट किया तो उन्होंने रिपोर्ट दी कि रिपोर्ट इज इनकंक्लूसिव बिकॉज वो दांत में से हम लोगों ने कुछ निकाला, दो दांतों में से डीएनए, लेकिन वो सफिशियंट डीएनए नहीं निकला। तो क्वेश्चन इज कि अगर दो है तो बाकी दांत यूज कर ले भैया, रिपोर्ट इनकंक्लूसिव। मैंने ये रिपोर्ट दिखाई एक्सपर्ट को डीएनए के, महर्षि डॉक्टर महर्षि कृष्णा देव, ये स्टैनफोर्ड में है कैलिफोर्निया में डीएनए एक्सपर्ट है, तो ही सेड कि दिस इज जोक, वाज दैटली पॉलिटिकल कंजुगेटेड टू ट्रंकेट इज नॉर्मल इन्फेरेंस, ही सेड ही इज नॉट डन प्रॉपरली, दिस इज नॉट अ प्रॉपर रिपोर्ट। इनफैक्ट ये जो रिपोर्ट जिसने एक्सपर्ट ने दी थी उसका नाम अरुषि तलवार केस में इलाहाबाद हाईकोर्ट के वर्डिक्ट में आ रहा है कि इस आदमी ने रिपोर्टें पहले भी चेंज करी है, ठीक है जी, उसका रिकॉर्ड है, इलाहाबाद कोर्ट ऑर्डर कोर्ट किया उसमें भी नाम है। तो पहले तो ये फिर बाद में ये जो बचे 4-5 दांत थे, मैंने कहा 7 के आसपास दांत थे, 2 को इन्होंने कंज्यूम कर लिया, बाकी दांतों को इन्होंने सीएफएसएल कलकत्ता को भेज दिया, वहां पर टेस्टिंग हुई और सीएफएसएल में रिपोर्ट आई पॉजिटिव। उसी को सब लोग साइड करते हैं कि साहब देखो डीएनए टेस्ट किया था सीएफएसएल कलकत्ता ने, वो मैच कर गया। इसके अंदर एक बड़ी सी डायमेंशन है, वो डायमेंशन ये है कि मैं भी पत्रकारिता में रह चुका हूं, शायद और भी पत्रकार कुछ होंगे यहां पर अगर बाई चांस इतना घंटे को बैठा तो, गवर्नमेंट के अंदर क्या होता है, रिपोर्टें जो बनती हैं ये लोगों को मालूम चल जाता है, इंडिकेशन से आपको मालूम था कि 370 में कुछ होगा तो इंडिकेशन मिल जाते हैं, लेकिन ये बात आपको तब मालूम होगी जब रिपोर्ट लिखी जा चुकी है या वो एक्शन पूरा हो चुका है। जो चीज हुई नहीं हो उसको आप पहले नहीं बोल सकते। जैसे कि जून 2004 की रिपोर्ट है जो सीएफएसएल कलकत्ता की, वो दांत मैच नहीं करें, लेकिन ये रिपोर्ट लिखने के 6 महीने पहले, जब ये रिपोर्ट टेस्ट शुरू भी नहीं हुआ था, ये कलकत्ता में अखबार है आनंद बजाज पत्रिका, कांग्रेसी का अखबार है, सबसे बड़ा मीडिया ग्रुप है वहां का, वो तो मोदी जी ने जो टीम आके बोला था ना कि तुम लोग मेरी बायस रिपोर्ट करते, वही एबीपी वाले हैं ये लोग। तो ये कांग्रेस के अखबार में ये घटने के 6 महीने पहले एक खबर छपती है कि साहब डीएनए तो उसका मैच हुआ नहीं, वो सुभाष बोस नहीं था। मेरा प्रॉब्लम उसमें सिर्फ इतना हो रहा है कि जो चीज जो रिपोर्ट साइंटिफिक है, जो टेस्टिंग 2004 में साइन हुए कंप्लीट हुई है, ये 6 महीने पहले तुम्हें कैसे मालूम चल गया? उसके 3 कारण हो सकते हैं। पहला कारण कि ये जो रिपोर्टर है ये कोई बड़ा आध्यात्मिक पुरुष है कोई, क्योंकि उसको पता नहीं पड़ सक गया कि आगे क्या होने वाला है, ठीक है जी। दूसरी चीज जो मुझे बड़ा फैसिनेशन, टाइम मशीन का, टाइम ट्रेवल भी होता है, वो कहते हैं ना वो टाइम के पीछे चला गया कोई आगे चला गया, तो या तो ये टाइम मशीन में आगे चला गया इसने देख लिया। तीसरा कि भैया घपलेबाजी हुई है, अब आप चूज करो किसमें कौन सी बात सच है, बिकॉज साइंटिफिकली यू कैनॉट एक्सप्लेन कि इनको पहले कैसे मालूम चला, क्योंकि मुखर्जी कमीशन ने इनको प्रेस काउंसिल में कंप्लेन करी कि जो डीएनए टेस्ट सीक्रेट था इन्हें कैसे मालूम चला कि ये फाइंडिंग हुई। तो इसके वकील ने जाकर के काउंसिल के सामने बोला है कि हमको स्कूप मिला है, तो भैया स्कूप तुझे तब मिलेगा जब रिपोर्ट रेडी होगी, तुझे पहले कैसे मालूम चल गया ये बता। कोई भी आदमी इसको रिपोर्ट करने को तैयार नहीं है, कोई मीडिया नहीं करेगा डिस्कस, कलकत्ता में कोई मीडिया मेरी कमेंट को कोट नहीं करेगा, क्योंकि या तो आपने नौकरी करनी है एबीपी में या नौकरी करना चाहते हो। Nobody is going to report this news. सुबह शाम कोट कर रहे हैं कि साहब वो तो डीएनए टेस्ट आया था, अरे धांधलबाजी हुई डीएनए टेस्ट के अंदर। जब एक अगर आप में से कोई डीएनए को जानता हो, जब आप डीएनए टेस्टिंग करते हैं तो उसमें ह्यूमन इंटरवेंशन नहीं होता, मशीन के अंदर कुछ डालते हैं सैंपल और एक चार्ट निकल के आता है उसका नाम, मतलब मैं अपनी लेमन की लैंग्वेज में सुधार रहा हूं, मुझे साइंटिस्ट वगैरह ने बताया था, जो मेरे मित्र हैं, मेरे मित्र भी तो लैब में काम करते हैं, हमें भी तो पता है ना इन लैबों में क्या होता है, तो उसने बता कि चार्ट जाता है, चार्ट निकल के उसको बोलते हैं इलेक्ट्रोफेरोग्राम, उस इलेक्ट्रोफेरोग्राम की रीडिंग पे डीएनए रिपोर्ट बनती है। इसका इन्होंने रिपोर्ट का चार्ट ही गैप करा हुआ है। तो हमने कहा जी वो रिपोर्ट का चार्ट तो दो, अब हमने आरटीआई डाली, अभी की खबर है हमको, जो मालूम चला कि इन्होंने चार्ट गायब कर दिया, इन्होंने कुछ गड़बड़ करी है उसमें, ये रिपोर्ट तो दे दी लेकिन चार्ट नहीं दिया, तो हमने उनको आरटीआई में पूछा इनसे कि भैया उसका चार्ट कहां लोगों के पास। अब अगर आप ये साबित कर चुके हैं डीएनए की रिपोर्ट में कि गुमनामी बाबा वाज नॉट नीता जैसिंग फॉर द टॉम डिक एंड हैरी, देन व्हाई डू यू बॉदर अबाउट हिम, बट उन्होंने हमको साफ मना कर दिया कि हम आपको चार्ट नहीं देंगे, जब चार्ट मुझे मिल जाएगा इसको चार्ट को लो अमेरिका की टेस्टिंग पे।
अमेरिका से क्या कहा था आपको दिखाता हूँ अभी. हैंड राइटिंग इज ऑल्सो ऑफकोर्स आपके कोर्ट कचहरी में सब चलती है, इट्स वेरी पावरफुल एविडेंस. हैंड राइटिंग जब दी जाती है रिपोर्ट, तो आपको जो एक्सपर्ट है वो ये कन्वो आपको एक दिखा, आपको रीजनिंग देता है कि मैं क्यों मानता हूँ कि हैंड राइटिंग मैच कर रही है. तो तीन रिपोर्टें थी, एक रिपोर्ट दो सरकारी एक्सपर्ट और एक प्राइवेट एक्सपर्ट. तो सरकारी रिपोर्ट जो शिमला की रिपोर्ट है जो जी होम मिनिस्ट्री की, इसने मतलब छोटी सी रिपोर्ट है, इसने एक पन्ने में थोड़ा सा मतलब आधा पन्ने में उसने कुछ ये 24-25 डिफरेंस दिखा रखे हैं. बिल्कुल एक पन्ने की बात है, आधा पन्ना भी नहीं होगा कि देखो उसका ए नहीं मिल रहा, उसका बी नहीं मिल रहा, तो ये गुमामी बाबा हैंड राइटिंग सुभाष घोष से नहीं मिलती. जो रिपोर्ट आपकी जो लोकल गवर्नमेंट की रिपोर्ट थी, जो FSL कलकत्ता की रिपोर्ट, उसके अंदर वो डॉक्टर मंडल ने बिना रीजन बताया रिजेक्ट कर दिया कि मैं तो मैच नहीं करता, कोई रीजन नहीं दिया, सिर्फ एक सिंगल पन्ने में रिजेक्ट कर दिया. जो प्राइवेट एक्सपर्ट थे मिस्टर बीलाल कपूर जी, लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड इन फॉरेंसिक साइंसेज 86-87 इन सेंट कांग्रेस, बिफोर रिटायरमेंट ही वॉज द गवर्नमेंट चीफ एग्जामिनर ऑफ क्वेश्चन डॉक्यूमेंट्स, इंडिया नंबर वन हैंडराइटिंग एक्सपर्ट, इन सबका बॉस, फादर, गुरु. उसने दी रिपोर्ट बांग्ला की अलग मोटी बना के, इंग्लिश की अलग, और 460 फोटोएं लगा के दी कि अल्फाबेट ए इंग्लिश में, अल्फाबेट बंगला में, गुमनामी बाबा और सुभाष चंद्र बोस इज द सेम पर्सन, डिटेल में समझा के दे. ऐसे रिपोर्टें दी जाती हैं. और उन्होंने कहा भी था, मुझे बताया था उन्होंने कि 40 साल की जिंदगी एज ए एक्सपर्ट बर्बाद है कि याद में कोई और निकल जाए. तो The handwriting samples did not match, and independent handwriting expert appointed by a leading English daily surprised everyone with his findings that these two writing coincidentally cannot match with each other until they belong to the same person. So I will again say that they belong to one and the same person, and this, according to me as an expert, this is a very important evidence and cannot be ignored. This was before commission. हमने तो ये लाल साहब ने बताया मुझे दिखा मतलब he explained it to me also because I had got him for the first time for Hindustan Times and he was independently hired by the Mukherjee Commission also. वो कह रहा इतनी जबरदस्त सिमिलरिटी है कि 30-30 साल का डिफरेंस के बावजूद, जैसे ये नेताजी का हैंडिंग सैंपल है, केयर दया भाई पी ए सरदार पटेल के लगे का नाम लिखा है इधर से, और ये केयर संतोष ये गुमामी बाबा का हैंडिंग सैंपल है, इतना कॉमन. उन्होंने और बातें बताई, उन्होंने बोला कि जैसे फॉर एग्जाम्पल एक्सप्लेन किया उन्होंने, ये ऊपर जो है वो सुभाष बोस की हैंडराइटिंग का सैंपल है नेशनल आर्काइव से, कि जब भी नेताजी कोई 1936 का ये बात का है, 70s का होगा मुझे पता नहीं, उसमें वो लिखा कि जब भी नेताजी कोई इंसर्ट मार्क करते थे तो आप देखिए वो पिक्यूलर मार्क कैरेट का मारते हैं. उसने कहा ये आदमी भी एग्जैक्टली वही सेम मार्क मारा. तो ऐसे वो एक्सपर्ट पकड़ते हैं कि आपकी अगर आदमी बुढ़ा हो जाए, कई बार हैंडराइटिंग चेक करेंगे तो हैंडराइटिंग बिल्कुल मैच नहीं कर रही. क्यों? क्योंकि ये आदमी की उम्र है 85 साल, वो है आपका 30 साल का, तो हाथ शेक कर रहा है, फिर आपको काउंट करना पड़ेगा कि हैंडराइटिंग उम्र के साथ आपका हाथ हिलेगा, लेकिन 18 साल के बाद आपकी हैंडराइटिंग कभी चेंज नहीं होगी, अनलेस अंटिल आपका कोई तगड़ी चोट दिमाग में लगी हो, एक्सीडेंट ना हो. हाँ, आपका हाथ शेक करेगा, आपका हाथ हिलेगा, हैंडराइटिंग वेरिएट करेगी आपकी, लेकिन हैंडराइटिंग एक्सपर्ट उसको पकड़ देते हैं. तो ये उन्होंने सारा एक्सप्लेन किया. हम लोगों ने रिसेंटली जब मैं अमेरिका गया तो मैंने वहां जाके फिर हमने कहा कि ये लोग मान नहीं रहे, तो इसको फिर से टेस्टिंग, क्योंकि डीएनए हमारे हाथ में नहीं है, हमारे पास में सैंपल नहीं है, लेकिन हैंडराइटिंग के सैंपल हमारे पास में थे. तो वहां जाके मैंने अपने दोस्तों से बातचीत की, तो दीपक निजावन जी कंटकी में है और अभिषेक मैरीलैंड में, उनको बोला यार कुछ एक्सपर्ट ढूंढो अमेरिकन कोई, तो किसी इंडिपेंडेंट आदमी को पकड़ाते हैं जिसको किसका पता नहीं है. तो हमने कर्ट बैकेट, वहाँ पे एक लीडिंग एक्सपर्ट है हैंडराइटिंग के, तो कर्ट को दिया. मैं पिक्चर में नहीं था, ही डज नॉट नो, ही वाज नॉट इवन टोल्ड व्हाट दिस केस इज ऑल अबाउट. देयर वर टू सैंपल्स, वन फ्रॉम गुमनामी बाबा, वन फ्रॉम सुभाष चंद्र बोस. कर्ट हैज गिवन अ डिटेल्ड रिपोर्ट 49 पेजेस, दिस इज सैंपल ऑफ गुमनामी बाबा हैंडराइटिंग, एंड ही हैज गिवन अस अ डिटेल्ड रिपोर्ट. जैसे ये जो ये गुमनामी बाबा की हैंडराइटिंग है, इसमें क्या लिखा हुआ, ही हैज नो रैंकर फॉर बापू, दिस इज गुमनामी बाबा टॉकिंग अबाउट हिमसेल्फ. He, that means me, he has no rancor for Bapu, though Bapu Congress thought otherwise. Your dead man has no rancor because Bapu at last turned world face and he preached fighting for freedom and honor, and because hearing and becoming stimulated and emboldened by the radio exhaustions of your dead man. Unida ji radio ke lecture diye the Berlin se ja karke. He softly opposed partition and during the last fateful meeting he wept like a child before them.
सो ही जस्ट मेकिंग सम स्नाइट कमेंट अबाउट द कांग्रेस वर्किंग कमेटी एंड ऑल दैट. सो ये देखिए सैंपल हैंडराइटिंग का हमने उसको दिया तो कर्ट को कुछ नहीं पता. कर्ट बैगेट इज नॉट नॉट रिलीज इन टेक्सास, ही इज नॉट अवेयर अबाउट दिस थिंग, हमें पता भी नहीं कौन है. तो ये उसने सारा डिटेल में समझा के अपनी रिपोर्ट में उसने बोला कि ही इज द सेम पर्सन, आई एम विलिंग टू टेस्टिफाई बिफोर कोर्ट ऑफ लॉ कि एज फार एज आई एम कंसर्न ही इज दिस मैन एंड दिस दिस सैंपल इज सैंपल बी सेम. देन ही हैज सिंस देन For both joining us this evening, but first I want to go across to Kurt Baggett. Kurt Baggett, the handwriting expert, joining us from Texas. Kurt, this is Anand here. I hope you can hear us and hear me clearly. Thank you. I can hear you clearly. Yes. Thank you for joining us live. You were sent. You were sent. You were sent two sets of questions, two sets of handwritings, Q1 and Q2. Yes. Did you know that one of them belonged to Netaji Subhash Chandra Bose? I did not know anything about the handwriting. How long did you take to analyze? No, I did not. How long did you take to analyze the handwriting? Oh, it took me several days. I didn't record my timing, but it spent about a week on it off and on. I do about 25 cases a month, so I worked on it and worked on it some more. And it took me several days to come to a conclusion. And do you, beyond doubt, claim that the handwritings were the same, of the same person? Yes. Yes. I have three opinions. My opinion is yes, no, or I don't know. If I form an opinion, then I feel like I could go to court and prove it, which is what I do most of the time. I go to court regularly to tell the courts my opinion, and so my opinion is that the same person. Now, since then, we have another expert, Ashok Kashyap, again a very seasoned man. उसके पिताजी भी उनके रनिंग एक्सपर्ट थे, बहुत एक्सपीरियंस आ रहे आदमी है. और अशोक कश्यप जी को भी हमने सेम सैंपल दिखाया, उन्होंने भी डिटेल रिपोर्ट हमको पढ़ा दी है. गवर्नमेंट की रिपोर्ट में वो डिटेल नहीं है, वो ऐसे ही पन्ने में लिख देती है, मैच नहीं करता वो डिटेल में चार्ट बना बना के. तो ये भी कश्यप साहब ने भी हमको रिपोर्ट दी थी, उनका भी बाइट इस पे आ गया था. तो अशोक कश्यप, हु इज अशोक, ही इज आल्सो टेस्टिफाइड की द सेम पर्सन एज कॉमन टेलीविजन. फैमिली ऑफ फोरेंसिक एक्सपर्ट्स हु हैव बीन इन दिस बिजनेस सिंस 1935, टॉप हैंडराइटिंग एक्सपर्ट, एक्सपर्ट इन एग्जामिनिंग फिंगरप्रिंट्स. So all the private experts, वो सारों को तो मैच नजर आ रहा है, सरकारी को नजर नहीं आ रहा, रिपोर्टें भी दो तो पन्ने की. तो मेरा मानना है कि अगर वो डीएनए के वो डॉक्टर फेरोगाम निकल जाता है, आप उसकी टेस्टिंग करवा दो किसी फॉरेन की इंडिपेंडेंट लैब से, जहां देसी आदमी नहीं होना चाहिए. बस ये गलत क्वेश्चन है ना, पता नहीं कितने कांग्रेस के बच्चे वहां बैठे हैं ग्रीन कार्ड लेकर के, वो रिपोर्ट ही चेंज कर देगा, कहते मेरा चाचा फंसेगा इसमें, इसको रिपोर्ट चेंज करो. तो ये चक्कर है कि इसको ये नहीं होगा. तो आप ये यहाँ पे, आप जो मैं आपको यहाँ लाके छोड़ दूंगा, बिकॉज ये कहानी बहुत लंबी खिंच जाएगी, वो मुझे नाराज हो रहे हैं मुझसे वो लोग. जो मैंने आपको पहले चार्ट दिखाया था कि ये भारत सरकार का व्यू है नेताजी की डेथ के बारे में, कि बेसिकली स्टोरी नेताजी डाइड इन अ प्लेन क्रैश बिकॉज इट इज सर्कमस्टेंशियल एविडेंस इन फेवर ऑफ इट. और वो है तो हम जो कह रहे हैं कि हमारे पास में सर्कमस्टेंशियल भी है, ओरल एविडेंस भी है. अगर आप कहते हैं कि साहब वो थे तो हमारे पास भी एविडेंस अकाउंट है. Why should somebody like Sunil Kutto tell a lie? Why would Pavitra Mohan Roy be fooled by somebody like Baba or Leela Roy for that matter, who knew Subhash was very pretty well right from time they were teenagers, and then so many things. So you, we not only do we have all this, we also have the direct forensic evidence. You don't have any postmortem report, no DNA. You are not willing to do the DNA testing and all that. So मेरा मानना है कि हमारा जो evidence है, the story of Gumnami Baba is more powerful than the government thing. आपने सारे केस को हाइजैक कर रखा है सिर्फ एक लाइन पे कि अगर वो नेताजी से तो निकल के क्यों नहीं आए. और वो ऐसा इशू है कि वो समझाने के लिए आपको घंटे का लेक्चर ना पड़ेगा, वो किताब पढ़िए आपको समझ आए कि वो बहुत कॉम्प्लिकेशन थी. बट दिस इज हाउ आई वुड यू नो सम अप द केस, वी आर रनिंग आउट ऑफ टाइम, कि दैट द ऑफ द थ्री थ्योरीज दैट वी हैव ऑफ द प्लेन क्रैश एंड द रशियन एंगल एंड द गुमनामी बाबा, एज फार एज आई एम कंसर्न, चंद्रचूर घोष एंड आई आर कंसर्न, द स्टोरी इज डेफिनेटली हेडिंग फॉर द गुमनामी बाबा इशू. But because it has got a lot of implications, I would try to touch upon them when we have question and answer session. The government, who has clearly played a very negative role in this case right from the day one, for very clear reasons that we know that a particular narrative has been imposed on people of India because that narrative sells in the Western countries. जो तुमको हो पसंद वही बात करेंगे कि जब मैंने बच्चा ही वहाँ सेटल करना है, जब मेरा खानदान ही वहाँ घूम जाएगा,
मैं आपको गारंटी लेकर दे सकता हूँ कि जितने हमारे बड़े बड़े नेता थे पुराने जमाने के 50s के, उनमें से एक का पोता पोती अगर मिल जाए भारत में, नाम चेंज कर दूंगा। आपको बोलते हैं हिंदी पढ़ो, हिंदी मीडियम में जाओ, मराठी मीडियम में जाओ, खादी पहनो, हमारा तो ऑक्सफोर्ड में जाएगा। तो ये सर, तो ये जो नैरेटिव है और ये उसको रूलिंग एलिट को ये सूट करता है। देयर आर सर्टेन थिंग्स यू कैन सेल इन अमेरिका एंड यूरोप, इट कैन इज सेलेबल, ब्रांड है, बड़े हिट हो गए वहां पे। कितने अच्छे अंग्रेज थे कि उनको बोला चलेगा चलेगा प्यार से, कितने अच्छे लोग हैं, देखो 200 साल तक खून चूसा, कितने अच्छे आदमी चले गए। तो ब्रांड चलता है वहां, वो चीजें चलती हैं, वो स्टोरियां चलती हैं, इसका नाम कौन लेगा, ये तो गलत आदमी के साथ में गया था। और वही लोग जिनके बाप दादाओं ने गद्यारा की थी, वही जाके सीट में बैठ गए होम सेक्रेटरी फॉरेन सेक्रेटरी बन करके। तो दिस इज द स्टोरी, तो दिस इज हाउ इट्स आई सी। तो सो फॉर एज माई नॉलेज कंसर्न, गुमनामी बाबा थ्योरी दैट ही वाज सुभाष चंद्र बोस एंड दिस इशू मस्ट बी लुक्ड इनटू, द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इज रनिंग अवे फ्रॉम इट। तो उसकी अलग कहानी है कि ये लोग उसे भाग रहे हैं किसे बच करके। अब मेरी प्रॉब्लम ये हो रही है कि कब तक आप लोग 2-3 घंटे जैसे आप लोग बैठ के सुन रहे हैं, जब तक ये अटेंडेंस नहीं होगी ये केस सॉल्व नहीं होगा। अनफॉर्चुनेटली जो बड़ा आदमी है, बड़े साहब लोग हैं, जो किसी पार्टी के हों, उनके पास टाइम ही नहीं 2 घंटे बैठने का। मैं क्यों बैठूंगा, तू है कौन? या तो हम किसी अंग्रेज को पकड़ के ले करेंगे, तू बोल भैया इनको समझ में आएगा अंग्रेजी में चमड़ी देख करके, वो नहीं सुनेगा। तो कोई किसी के पास में 2 घंटे का समय नहीं है, किताब लोग नहीं पढ़ते हैं। मेरी आपको पर्सनल जो बच्चे हैं जो किताब लिखना चाहते हैं, अगर आपने किताबें लिखनी है और आप पैसा कमाने के इच्छुक हैं, तो सब्जेक्ट मैटर है डॉन, गैंगस्टर्स, लव स्टोरीज, ये बिकता है। फ्रीडम फाइटर पे किताब नहीं बिकती है। तो ये जो कहानियां फ्लोट कर रहे हैं ना कि हम पैसा कमा रहे हैं, मैं इतना पागल नहीं, मैं जर्नलिज्म में रह चुका हूँ, अगर पैसा कमाना होगा तो मैं बैठ करके बौद्ध धर्म पे किताब लिखूंगा, वो पढ़ता है लोग, ये कोई नहीं खरीदता। तो इसलिए हम लोग मार खा रहे हैं कि एविडेंस हमारे फेवर में, लेकिन हमारे फेवर में कोई पार्टी कोई सपोर्ट सिस्टम नहीं है। इसीलिए आप लोग का बैठ के सुनना है 2-2.5 घंटे सुन के, कि कम से कम आप ही कम से कम, जैसे आज मैं यहाँ हूँ, परसों अकोला में था, सॉरी लातूर में था, कल कहीं और होगा, तो मैसेज हम करने का। चलिए, थैंक यू वेरी मच, ये टाइम दे। Detailed insight into the issue. And I hope कि जितने भी लोग हैं यहाँ पे वो घर जाके सिर्फ इसको सुन के घर नहीं जाएंगे, but they'll do something about it. आप sorry, एक दो काम कर सकते हो, जो जो young लोग हैं, Facebook पे Twitter में मुझे follow करें, और जब भी आपका मन करे तो आप मेरी पोस्ट को रीट्वीट करें या शेयर करें, वो बहुत फायदा होता है। और जो किताब पढ़ने के इच्छुक है, वो मेरी किताब Amazon में मिल जाती है, पहले बोलते मिलती नहीं है, सब जगह मिलती है, Amazon में जाइए, बहुत अच्छी रैंकिंग है, बहुत अच्छे रिव्यूज मिले, आपको पढ़ाना जाएगा। Also, we have his books available in Marathi outside the hall. So, आपको जिसको भी खरीदनी है तो बाहर books available है। Also, thank you everyone for being here on a weekday and we have had a footfall, a head count of over 533 people. That too on a Sunday. So, that too on a Thursday, जो हमारे Sundays के program होते हैं, उसके करीब करीब ही आज का program था। So, I guess we are running really out of time, so we'll have to skip the question answer session, but however he is still available. Yes sir, please go ahead. I have one question. Don't ask me why he did not come out, because you have to give me 2 hours of presentation at least. Haan ji, abhi jaise aapne bataya ha ki jo papers release kiye gaye, haan ji, classification kiye gaye, to usme se 10,000 papers mein se kuch उसके दिमाग में 2 चीज बड़ी क्लियर है कि जब जून में गर्मी आती है तो लंदन में हवा खाने जाते लोग, बच्चा पढ़ने कहाँ जाता है, उसमें कोई पार्टी वार्टी का चक्कर नहीं। तो वो बड़े क्लियर है कि जो वहां तुमको हो पसंद वही बात करेंगे। जो चीज वेस्टर्न कंट्रीज में एक्सेप्टेबल नहीं है, हमारी इलीट क्लास को वो एक्सेप्टेबल नहीं होंगे। पावर उनके हाथ में, आपके मेरे हाथ में नहीं है। जो जाके वहां साहब बन गया, वो साहबों वाली बातें करेगा, इसमें कोई पार्टी वादी का चक्कर नहीं। लेकिन एक फर्क है कि आप कुछ लोगों को आप प्रेशराइज कर सकते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जैसे कांग्रेसी है, वो कभी नहीं खोलेंगे इसको। ऑल्सो आप सबको एक फीडबैक फॉर्म दिया गया है, सो प्लीज मेक श्योर आप वो जाते टाइम सबमिट करिए, एंड
like thank you everyone for being here. We'll conclude with a vote of thanks and Rashtragan. So please be seated. It will just take a few moments. So belief is not evidence unless it is of those who having direct or inside info. Starting on this note, आज अनुज जी ने हमें बहुत सारा ज्ञान दिया. Like I still remember, in 8th we had history of Indian independence, and in that सुभाष चंद्र जी का जो पूरा portion था, that was just covered in one page, and concluding कि he died in a plane crash. So आज मैं I am very overwhelmed listening to this कि कैसे हमें हमारे ही इतिहास से अपरिचित रखा गया इतने सालों तक. So next, I would like to, I'd seriously like to thank Anuj ji for like such a great session. He deserves a great applause. As Ankita ji said, ki aaj Thursday hone ke baawajood bhi aapne itna acha turnover dikhaya. So thank you everyone for that. And also the organizations that helped us spreading the word. We believe in organic growth. So thank you everyone जिन्होंने भी आज ही इतनी audience हमको मिलाने के लिए मदद किया. The media आप हमेशा हमारा बहुत अच्छा coverage देते हैं, and I hope आप इस बार भी हमारी ऐसी ही मदद करेंगे. The tech support of Chitnavis Center, you support us every time. And finally, I'd like to thank the team Manthan, हमारे संयोजक है सतीश जी सारडा, उन्हें भी for organizing such a good program. अभी राष्ट्रगान के लिए सब खड़े हो जाएंगे, ऐसे मैं निवेदन करती हूँ. मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता, पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड उत्कल बंग, विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्छल जलधि तरंग, तव शुभ नामे जागे तव शुभ आशीष मागे, गाहे तव जय गाथा जनगण मंगलदायक, जय हे भारत भाग्य विधाता, जय हे जय हे जय हे जय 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 हे भारत माता की जय।